All right, hi, good evening. Whatever, I don't know what it is, man. Is it morning? Yeah, good afternoon. Good night. Sleep tonight. Okay. Hi, everybody. अभी लेट ओपी वगैरह शुरू होने वाला है, तो आई विल जस्ट एक्सेप्ट माय फेट ऑफ लेट ओपी एटसेट्रा एटसेट्रा. सॉरी फॉर लेट ओपी एंड यू नो व्हाट, आई हैव गिवन अप अपोलोजाइजिंग टू माय सेल्फ. जस्ट वांट टू से टू एवरीबॉडी हाय टू जीत धोरियानी. नमस्कार दोस्त. Also, a few people gave on InstaMojo and PayPal to keep this thing going. Hiren Sodha, dude, Hiren Sodha is a hero on PayPal. Thanks a lot, Hiren Sodha. I will mention your name 6 times for the amount you gave. Hiren Sodha, Hiren Sodha, Hiren Sodha, Hiren Sodha. That was Om Puri. Okay. Vishnu Rajagopalan Nair, thanks a lot to you too. And thanks to Ashutosh Zinjarde, who gave twice. Thanks, man. Kajal Agarwal says cap OP. Thanks, man. Late OP says Ronak Chaudhary. Sanchi Kumar says hellos. Hey, man. Good morning says Vamsi Kiran. Thanks to everybody. It's usual. So, no late OP says Kajal Agarwal. See, she's caught up. She's understood what kind of mentality she's dealing with. Parag KR Bora says hi, love from Assam. Heart. I hope you're okay in Assam, man. I hope everything's fine there. Okay. So, if you've never watched this, whatever this is called, podcast, something. We have guests because I have nothing worth saying, and the guests are entertaining, and I just listen. And what's going to happen is that we have 3 guests who are super fun, and we are going to have them. And I will try and take as much top chat or super chat as I can. वैसे टॉप चैट होता है यहाँ पर, लोग मेरा मजाक उड़ाते रहते हैं, बट टॉप चैट है. देयर इज समथिंग कॉल्ड टॉप चैट. ओके, आई एम जस्ट सेइंग. ओके, स्टॉप कॉलिंग मी बॉमर, बूमर. Gornu Huncho says Adarsh Singh. I don't even know what that means. Anyway, so we're going to do that. I'll tell you what's happening on. We're now doing Tuesday, Thursday, Saturday, Sunday. I will figure out the Saturday, Sunday, this thing. Thursday, we have Veer Sanghvi and Kumar Varun and one more person. I'll try and see if we can get Biswa once more to keep that combination going, which is fun. Anyway, so that's going to be on Thursday. Tuesday, Thursday, Saturday, Sunday, every morning, 11 o'clock. Also, lots of shows coming up. First August, I have a show which is Traveling Pants or Rant of the Pant, and second, I have Traveling Pants or Rant of the Pant. Just fucking check it out for yourself. I'm also doing a workshop on 2nd of August for Coalition. If you want to subscribe, if you want to know how to, if you want to subscribe, fuck, I'm damn sleepy, dude. If you want to learn how to write a book, then 90-minute talk on that, which is on 2nd August, and 8th August, also something else is happening. So go to saurabpant.com for that shit. Devik Varadharjan says, I subscribe from 5 accounts. Devik, I will have you arrested, okay, for impersonating other people, but I appreciate it. Thanks a lot. Chalo, let's begin. Without further ado, let's bring on Vijeta of Comic Star 2, Akash Gupta. Hello, friend. कैसा है? किधर गया? आ रहा हूँ, 1 सेकंड। आ गए आ गए। यूएस गुड मॉर्निंग, नेशनलिटी बेटा, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग। तेरा कमरा ये लाइक, ये पीछे क्या, व्हाट इज दैट लाइट एट द बैक? अरे यार हद हो गई है, मैंने इतना महंगा बल्ब खरीदा है बैकग्राउंडिंग के लिए जिसमें कलर बदलते हैं, और सब पूछते हैं कि ये है क्या, ये देख रहा। वाह। अब प्रत्युष क्या था, देखो पीछे कुछ जल रहा है तो इट लुक्स लाइक अ सिगरी काइंड ऑफ थिंग। मस्त है। ओके, लेट्स ब्रिंग ऑन। एंड बाय द वे, जस्ट वांट टू क्लेरिफाई दैट मैंने बस जोक के लिए लिखा था कि प्रतीश चौबे इज द विनर ऑफ कॉमिकस्तान 3। आई डोंट नो हु इज इवन क्वालिफाइड और इफ ही इज इवन देयर, सो वी विल आस्क हिम। प्रतीश चौबे इज हियर। हाय प्रतीश चौबे, क्या हाल है? तो तू जीत गया कॉमिकस्तान 3 की नहीं? अरे मुझे मैसेज आया कल की, कहां पड़ा है आपका वाला एपिसोड अमेज़न पे? तो नहीं है कहीं नहीं है भाई, कहीं नहीं। And also, winner of Comics on 5 is the joke. I don't know why this joke is still fucking, fuck it, whatever. Vikramjeet Singh, hey! You see, I like, gave up on my own premise. Saurabh Pagal mail aaya hai Amazon se ki, listen, let's not do this, it sends out the wrong message. अरे नहीं, do you know what I was thinking? I was thinking कि if by chance, okay, if by chance Pratyush goes to Comicstan 3 and wins Comicstan 3, then लोग बाद में बोलेंगे कि भाई सब fix था, क्योंकि सौरभ का ये पोस्ट था यहाँ पर। सो आई वाज थिंकिंग दैट, वेयर आई एम लाइक, आई डोंट वांट एनीबॉडी टू थिंक दैट आई एम अ इनसाइडर इन कॉमेडी, नोबडी टेल्स मी एनीथिंग, आई हैव नो फकिंग आइडिया व्हाट्स हैपनिंग। हाउ आर यू गाइस डूइंग यार, क्या चल रहा है? प्रत्युष हैज अ वेरी क्रूकेड लैंप बिहाइंड हिम एंड आकाश हैज अ वेरी
enlightening lamp behind him. Yeah. Vikram ji, what do you have? I have headphones that look like earpods. ये मैं clarify कर दूँ, credit दे दूँ ये आकाश का joke था जो अभी हम sound check के time पे. Thank you. इतना भी अच्छा नहीं था कि आपने live पे सुना दिया और फिर मुझे credit भी दे दिया. तू winner है यार, तुम winner लोग afford कर सकते हो ये. अरे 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 यार. Comic Sans season 2 वाले जीत afford कर सकते हैं. यार तो तुम लोग ने अभी तक ये लॉकडाउन के टाइम में कितने लाइव्स किए हैं कॉमेडियंस के साथ? लाइव नहीं किया मैंने, भी नहीं किया लाइव. ओह मैंने ये 3-4 किए हैं. वो समय वो चेस्ट स्ट्रीम पे किया एक बारी, और मतलब वो कॉन्सेप्ट शोज पे किया, ऐसे रैंडम लाइव नहीं किया जैसे कुछ भी चलो बकचोदी करते हैं अभी. नितिन गुप्ता के वीडियोस देख रहा था एंड आई मैसेज्ड हिम ऑल दीस ओल्ड क्लिप्स. ओके प्लीज गो एंड सर्च फॉर दीस क्लिप्स. आपने विक्रमजीत को नहीं देखा उन वीडियो में मेरे साथ एक स्केच में? नहीं, कौन सा स्केच है ये? उसी में वो गैंग्स ऑफ गालीपुर वाला जो स्केच था, एक सेंसरशिप वाला. ओह शिट, ये देखना पड़ेगा. वर्ल्ड वाला. So I was playing this guy who's offended by galis. Aur Akash, mashallah, meri maar leta hai us scene mein. So Rivaldo wo censor board minister bane hote hai aur main unka secretary hota hu. He had the author back role. That's why he could kick ass. Pratyush, have you never done a video with Nitin Gupta and why? Explain to us. Nahi kiya, kabhi nahi kiya. Reason kya, aisa kuch baitha hi nahi kabhi. Plus mujhe utni acting honestly pasand hai nahi. मतलब अगर मेरे को कोई ऐसा स्क्रिप्ट मिला जिसमें आई कैन प्ले माइसेल्फ, आई कैन बी माइसेल्फ, अदरवाइज मुझे एक्टिंग ऑनेस्टली बहुत इरिटेटिंग काम लगता है. कि हम जब खुद बोल सकते हैं तो मैं दुग्गल साहब क्यों बनने जाऊं कि आज दुग्गल साहब नहीं. जो है यही है, मुझे एक्टिंग थोड़ी इरिटेटिंग लगती है. यार आई डोंट थिंक एनी ऑफ अस कैन गो बैक टू इट. नो लाइक जब मैं वीरदास से बात कर रहा था, लाइक यार हाउ डू यू वेट, लाइक हाउ द फक डू यू वेट फॉर सो लॉन्ग. 12 घंटे के लिए वेट करो, फिर कोई बोलता है कि भाई आज बस 1 मिनट का शॉट है और 6 घंटे का मेकअप, एंड देन यू फक ऑफ, एंड देन यू आल्सो हैव टू डू फकिंग प्रमोशंस एंड ऑल दिस बुलशिट. इट्स टू मच वर्क मैन. स्टैंडअप एक्टर्स को किक वहां से आती है ना, कि जब वो फाइनल चीज रेडी हो जाती है, फिर चाहे वो प्ले हो या वो मूवी हो या स्केच हो, जब वो उसको देखते हैं तो उनको लगता है ठीक है वो 12 घंटे का जो शूट किया हमने और वो सब किया वो वर्थ इट है. वो वाली बात है. जैसे हम लोगों को ओपन माइक्स करने में, अब लोग जो बाहर से देखते हैं वो यही बोलते हैं ना, यार तुम कितने इतने एक एक साल कैसे लगा देते हो कंटेंट बनाने में, इतने ओपन माइक. पर हमें वो मेहनत नहीं लगती क्योंकि हमारा वो प्रोसेस ही है कि हमें आदत हो गई और हमें ठीक लगता है. प्लस स्टैंडअप, सॉरी स्टैंडअप ग्लोबल आता है ना कि मैं ही बात कर रहा हूँ तो वो दोस्तों वाला वाइब एक तो बड़ा रियल लगता है, तो मजा आता है उसमें ना. बाकी अपना अपना इंटरेस्ट है तो. हाँ यार स्टैंडअप ने बिगाड़ दिया, पता है. इट मेक्स इट, इट्स टू थिंग्स, टू इजी एंड टू मच फन. मतलब कभी जैसे कोई कॉर्पोरेट शो भी होता है, दे आर लाइक कैन यू राइट 10 मिनट्स ऑन आवर सीईओ, वो सबसे इजी काम है. पर उसमें भी फिर मेरे को लगता है यार नहीं ना. जो मेरे पास है मैं वही करता हूँ ना. एंड आई रिमेम्बर आई वाज वाचिंग सम साइनफेल्ड का इंटरव्यू वेयर ही एक्चुअली सेड दिस. ये सिर्फ हम निराले नहीं है, ये सब जगह कॉमेडियंस बिगड़े होंगे. ही सेड व्हेन ही वाज कास्टिंग फॉर साइनफेल्ड, ही सेड मैं कॉमेडियंस को तो नहीं ही लूंगा एक्टर, क्योंकि उनको पता है उनको वो अपना 4 साल पुराना कॉन्टेंट आधा घंटा करके पैसे मिलेगा, वो मेहनत नहीं करेंगे. तो मैं एक्चुअल प्रोफेशनल एक्टर्स को लेके आऊंगा जिनको काम चाहिए, जो मेहनत करेंगे. हाँ, और साइनफील्ड में लगता भी था कि साइनफील्ड ही सबसे कम एफर्ट मार रहा है एक्टिंग करने में. लाइक वो मतलब वो ही इज जस्ट प्लेइंग हिमसेल्फ, वो थोड़े बहुत सीन कर लेगा, बाकी लोग लगे हुए हैं एकदम. बट टॉकिंग अबाउट एक्टिंग, आई एंजॉयड आकाश गुप्ता's परफॉर्मेंस एज बेयर ग्रिल्स. मुझे समझ में नहीं आया वो वीडियो. I was like, हाँ, this, I don't understand why this is funny, but something is happening. आप लोगों ने Man vs. Wild हिंदी में नहीं देखे क्या? नहीं देखा है. मैं देखा. तो वो उसका एक तरह से स्पूफ था, क्योंकि वो हिंदी में फनी इसलिए लगता था, एक तो वो जो हरकतें कर रहा है वही जो होती थी, फिर वो हिंदी वॉइस ओवर और हिंदी डबिंग होती है ना, तो वो डिस्कवरी और फनी लगती है. हे ईश्वर, ये तो मेरी जान ही ले लेगा. तो वो सब मेरे को बड़ा फनी लगता था यार. तो मैं अभी WWE का हिंदी वर्जन देख रहा था, and it was the most laziest fucking thing I've seen, because एक बंदा जो भी खेल, like whoever is क्या मैच बोलते हैं उसको, whatever the match is happening, fight हाँ fight, तो चारों की voices वही कर रहा है. so it's like क्या कुत्ते के पिले, नहीं मैंने तो बोला नहीं कुछ. it's just the same voice. like, this is so lazy and funny at the same time, dude. But Javed Jaffrey wins that hands down. Oh, कोई better dubbing है ही नहीं. अगर हो रहा है तो वैसा हो.
Fuck dude, I should get Javed Jafri, man. Takeshi's Castle तो बहुत जबरदस्त है. क्या उनके चीफ का नाम क्या होता था? वो कुछ भी वो स्लैंग ही बना देता था कुछ. अरे ये गिर गया, अरे मैं गिर गया, अरे वो ये मेरे पापा आ गए, अरे मम्मी से डर लग रहा है, all that. He would just go on. And I'm sure it was all impromptu. I was doing one. एक फोगो ने decide किया कि हम लोग भी उसका कुछ version करेंगे. I think Takeshi's Castle was on. पता नहीं जो भी. Pogo पे आता था. Pogo पे था गया. So I think Pogo realized कि भाई ये सब लोग देख रहे हैं क्योंकि it cuts through age groups. Like mainly जो Pogo पे आता था the programming is either watched by kids. So they're like अचानक there's a thing which is being watched by everybody. So they tried to do another version of it. तो उन लोगों ने पता नहीं कुछ और Japanese show था. तो they tried to make me do the dubbing for it. And it was so fuck all, dude. Like, and I thought ki mera wala fuck all tha. Then they got, I think, Sahukar and ek aur koi actor tha us time pe. I don't know whether it was Sharman Joshi, some big shot they got us time ka. And they were like, yeah, we can't replicate it. Javed Jafri fucking set the tone. You can't reach that level. So yeah. By the way, Pratyush Chaubey looks like he should be in Gangs of Ghalipur. Like. Yeah. अरे लॉकडाउन में कौन बार बार बाल कटाने जाए, तो मैंने एक बार कटा लिया, अब नहीं जाना, दिसंबर में निकलेंगे सीधे बाहर. ये तो गैंग्स ऑफ वासीपुर में भी हो सकता है, वो जो एक दिन में चार बकरा काटते थे और वो अपना सुल्तान था ना कैरेक्टर का नाम सुल्तान. अच्छा पंकज त्रिपाठी वाला. पंकज त्रिपाठी कसाई घर में रहता है. लुक भी वैसा है, ऑटोमेटिक वाला मिल जाता थोड़ा. और प्रत्युष वो होगा, प्रत्युष आके बस गोली मारेगा, ये बोलेगा नहीं पहले. पहले बस ऐसे माई बाप करके आएगा, उसके बाद सीधा नेक्स्ट सीन में गोली मारेगा. यार बट फकिंग इमेजिन दिस गाइस, वो जो बंदा जिसने हथौड़ा त्यागे का रोल प्ले किया था, लाइक इफेक्टिवली इट्स लाइक द एंटायर सीजन यू आर क्वाइट और फिर तुम्हारी चार लाइनें हैं एंड यू आर डन एंड फकिंग एक्सप्लोजन एंड आई एम लाइक ग्रेट परफॉर्मेंस, पर यू आर वॉचिंग स्मॉल स्मॉल ओल्ड शोज एंड यू आर लाइक फक ये तो यहाँ पर भी था, लाइक रैंडम, लाइक अरे बहुत चीजों में यार. वो he was on Vipul show also, no? No, who's थोड़ा क्या गया? I haven't. अभिषेक बनर्जी नाम है उनका शायद. ओह अच्छा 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 अच्छा. वो ह्यूमरसली उसमें भूषी बने थे. अरे वो तो बहुत मूवीज में आते हैं. हाँ. अरे उनका उसमें भी थे शायद, रंग दे बसंती में भी एक ऑडिशन सीन में थे वो, मैंने देखा. अच्छा वो नहीं, ये यार ये जो इसमें थे स्त्री में, वो स्त्री में गजब गजब स्त्री देखी है मैंने. तो उसमें वो नहीं था जो गायब हो जाता है, फिर वो एक दिन सड़क पे नंगा मिलता है, तुमको लगता है वो मरन वरना गया हो, पर वो फिर एक दिन वो अच्छा वो वाला. So I think comedians on the side also produce shows and actors on the side also become casting agents. हाँ. Like it's roughly the same thing where it's like मतलब मुझे मालूम है कि ये कैसे चलता है, तो might as well do it. Okay, let's talk. I'll just take three things that have come on. क्या बोलते हैं? Chat. अच्युत सिंह से प्रत्युष भाई प्लीज ब्रिंग बैक स्केच ऑफ जहरीला सीरीज. जहरीले जीजे लॉकडाउन के बाद ही हो पाएगा मुझे लगता है, वो थोड़ा खुले तब. क्या यार गाड़ी में कर लो ना यार, गाड़ी में तो बैठ के कर लो. गाड़ी में एक्चुअली मैं दो तीन महीने तो नोएडा था मम्मी के यहाँ, उसके बाद यहाँ आए तब बैठ ही नहीं पा रहा सीट, तो अब लग रहा है लॉकडाउन खुले तभी इत्मीनान से करेंगे अच्छे से उसको. तो हम लोग जूम पे भी ट्राई किए थे, जूम पे यार आवाज लैग होती रहती, मैं कुछ बोल रहा हूँ तो जूम पे बैठ ही नहीं रहता माहौल. आजकल गाड़ी में वैसे भी गाली देनी पड़ती है. ओ हाँ, इन लोगों ने गाड़ी के अलग तरह के स्केचेस निकाले. गाड़ी में बैठ गए. हाँ यार ये जब आ रहे थे ना तो मुझे लग रहा था कि हम लोग थोड़ा मिस यूज कर गए अपॉर्चुनिटी को. ओ फक यार डूड सेड यार, पर वो तो तुम दोनों साथ में बैठे थे ना उसमें. हाँ. So that is the problem. See, you guys should have just cut your budgets by half. It would have been fine. But my question is, जब ये लोग shoot करते हैं, तो कोई बाहर से तो मतलब सुन रहा होगा कि what the fuck is happening in this guy's car? Like मैं सोच रहा था कि I wanted to do a spoof and then I gave up because I realized the idea was like you know कई बार you wake up in the morning and you're like fuck यार ये है. So I thought I'll do a character called भारतीय भाई who just gets angry about random bullshit. And then I realized that people had created that fucking spoof 12 times already. I'm like, fuck this. So I was trying to figure out ki main building mein kahan shoot karunga. Because there's no fucking place. Somebody, they, like, the buildings are anyway so tight. Mera watchman sochega ki ye pakla gaya main. So yeah. I think ye problem Gurgaon ya Delhi mein nahi hoti. Yahan itni sunsaan aur khali sadke hain. Yahan maidan hai, maidan bade bade. Gaadi laga ke, shaam tak karte raho shooting.
और गालियां भी कोई आउटरेजियस नहीं है. अच्छा तूने बोला ना. यहाँ अगर गाड़ी के अंदर सिर्फ बातें कर रहे हैं तो बहुत ही अच्छी बात है, वरना तो यहाँ तो गाड़ी के अंदर सब चल रहा होता है नॉर्मली, चल ही रहा है वैसा तो, बस कैमरा नहीं लगा. यार मैं एक बार दिल्ली एयरपोर्ट की तरफ जा रहा था, वो इन गुड़गांव, एंड आई डिस्टिंक्टली रिमेम्बर दिस, एक साइड पे कोई गाड़ी बहुत धीरे चल रही थी, एंड देयर वाज अ गाय गेटिंग लाइक फकिंग क्रेजी हेड. Like this is like full, like fucking, and I'm like, so I'm literally, सुबह के 9 या 9:30 बजे थे, and as comedians we don't wake up this early. मैं ऐसे देख रहा हूँ, like what the fuck, ऐसे this guy getting a blowjob on the side of the road, I'm like this is great, dude. so that's my image of what happens anymore. That's why we don't come to Bombay. हम सब इसीलिए दिल्ली में रहते हैं. सुबह 9 बजे. Shivam Prasad has made a joke that I'm assuming Akash has heard 12,000 times. If I goodbye to Akash, can I say him? Tata's guy. Avinash Thakur says, man, Pratyush is love, big fan, and what an underrated comic he is, and a great singer. Tu gaata hai kya? Oh, yes. Ho jai, bhai, ho jai. Udit Narayan ji ho jai. Do. Do ho jai. Yaar, abhi to aisa. धीरे धीरे खुलेंगे तब ना. मैंने देखा लंबा चलता है इंटरव्यू. चलते रहता है शुरुआत के 30 मिनट के लिए. वी आर ट्राइंग टू फिगर आउट व्हाट दिस इज एंड देन. अरे आकाश भी गाता है उदित नारायण पे बहुत प्यारा. मैं स्पूफी गाता हूँ ना. तू तो जेन्युइनली अच्छा गाता है यार. अबे अच्छा थोड़ी ना गाता हूँ. साथ में करेंगे धीरे धीरे. मतलब ऐसा पागल है. इतना तो हम लोग ने जुनिता गांधी को नहीं गाया था. ओके दिस वन मोर. प्रखर श्रीवास्तव थैंक्स. बिग डॉग सेज यो यो यो. थैंक्स बिग डॉग वंस अगेन. मोनालिसा चौधरी से सो आकाश का शो इन कैलकटा दिस जैन ग्रेट शो इट वाज. डू यू हैव एन आफ्टर मूवी फॉर कैलकटा एज वेल. लव यू. आफ्टर मूवी बना रहे हैं क्या लोग? यार इसका आफ्टर मूवी गजब है. मजा क्या प्राउड फील हुआ था लॉन्डे को देख के ना. इतना बढ़िया लगा. बहुत प्यारा था भाई. थैंक्स भाई. नहीं वो कैलकटा की आफ्टर मूवी नहीं है. बेसिकली मैंने ऐसे ऑल ओवर इंडिया नहीं शूट किया था, कुछ सिटीज में शूट किया था. तो मैं आफ्टर मूवी में जैसे नॉर्थ इंडिया के बहुत सारे सिटीज थे, दिल्ली, गुड़गांव, नोएडा, चंडीगढ़, बट कैलकटा का नहीं था. ऐसे बॉम्बे बैंगलोर का भी नहीं था. बट हाँ मतलब उधर आफ्टर मूवी नहीं शूट की. बट मैंने वो जो आफ्टर मूवी डाली थी वो एक तरह से पूरे टूर की बातें थी उसमें. बस शॉर्ट्स जो थे वो कुछ ही शोज के थे. नहीं बहुत अच्छा यार वो. आफ्टर मूवी इज लाइक अ 20 मिनट थिंग क्या? नहीं नहीं मैंने एक एक्चुअली जो टूर किया था ना लास्ट ईयर अभी, तो उसका मैंने एक आफ्टर मूवी टाइप बनाया था. आफ्टर मूवी ना तो बिहाइंड द सीन्स टाइप उस तरह से. सो इट्स कितना 8 मिनट की वीडियो है शायद. अच्छा. तो मैंने यूट्यूब पे डाली थी. तो उसमें मैंने पूरा ऐसा जर्नी बताया था कि क्या क्या हुआ था टूर पे, किस तरह शोज किए और प्रॉब्लम्स आई थी और ये सब जो था. तो और उसमें ना आकाश पूरा, जैसे हम लोग तो जानते हैं आकाश को, तो आकाश पूरा आकाश है उसमें. पूरा मतलब प्योरेस्ट फॉर्म. मैं देखा नहीं. तू आकाश बता रहा था मेरे को, उसके बाद देखा, देखने का करके बात. हाँ उसे बनाने में बहुत टाइम लगा, बहुत ज्यादा. 2-3 महीने लगे. मतलब उसको एडिट करने में 2-3 महीने लगे कम से कम. तो मतलब लेते क्या 6-7 घंटे का फुटेज होगा उसमें? एंड यू हैव टू कट. अरे 6-7 बहुत ज्यादा फुटेज था. पर प्रॉब्लम ये हो रहा था कि जैसे मैंने ना गुजरात में एक आफ्टर मूवी बनाई थी, तो वो एक सर्टेन तरह से बन चुकी थी. वो 3 सिटीज के शो ने, तो गुजरात में आप जाते हो, एक दिन अहमदाबाद, एक दिन बड़ौदा, एक दिन ऐसा करके. तो वो ऐसे थोड़ा वीलॉग टाइप का था. वो भी है मेरे यूट्यूब पे. तो उसमें क्या था कि खाना पीना भी हो रहा है, चलो भैया अहमदाबाद में खाते हैं, फिर शो भी कर रहे हैं, फिर गाड़ी में ट्रैवल कर रहे हैं. तो जब दिल्ली वाला शो हो रहा था ना, श्री फोर्ट वाला शो, तो वो मेरे लिए सबसे बड़ा शो था मेरे लिए. तो मैं वो सब कैप्चर करना चाहता था उसमें हमारे पास. लेकिन मुझे वो था कि हम बस शोज कैप्चर करेंगे, हम और ऑफ शो चीज़ें नहीं करेंगे कि होटल में क्या हो रहा है, हम खा खा रहे हैं, हम घूम फिर कर रहे हैं. तो उसमें बस ये सीन हो गया था कि जब वो सब शूट हो गया तो कोई नैरेटिव ही नहीं था हमारे पास. हमारे पास मतलब बहुत घंटों की फुटेज थी, पर उसमें क्या था कि ऑडियंस शॉट्स थे, मेरे शॉट्स थे, मैं ऑडिटोरियम में आके टेक चेक करा रहा हूँ, ये सब थे. सो वी हैड टू फाइंड अ नैरेटिव. उस टूर में इतना कुछ हुआ था. एक्चुअली मैं बनाना चाहता था जेन्युइनली इसको 20 मिनट की बनाना चाहता था, क्योंकि दे आर सो मेनी थिंग्स जो मैं अभी भी नहीं बता पाया. तो बट उसको फिर हमने किसी तरह वो ऐसे छोटा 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 करके उसको 8 मिनट का बनाया, जिसमें एक इमोशन भी कन्वे हो गया कि हाउ आई फेल्ट कि इतना बड़ा टूर जो पहली बार किया, वो टूर लगाने में कितनी मेहनत लगी. और फिर उसमें एक के बाद एक के बाद एक क्लेश होते जा रहे थे. शो कैंसिल हो जा रहे हैं, पोस्टपोन हो जा रहे हैं, कुछ ना कुछ हो जा रहा है. तो इसलिए मतलब इवेंचुअली जो नैरेटिव बनाने में बहुत टाइम लगा. तो ऐसे अलग अलग ड्राफ्ट्स बने और बिल्कुल ही अलग अलग आफ्टर मूवीज बनी पहले 3 तरह की. फिर उसमें से एक चूज करी कि ये वाली सही लग रही है. फिर वो वॉइस ओवर किया, म्यूजिक ढूंढा, काफी एकदम जैसे फिल्म बनती है ना उतना टाइम लगाया एकदम अच्छे से. नहीं तो तू जब ये एडिट वगैरह करता है तो तू सोचता है कि भाई इतने मिनट का होना चाहिए या जस्ट कि जब कहानी मतलब दिख जाए तो आई एम डन?
एक्चुअली मैं ना एक बैलेंस ढूंढने की कोशिश करता हूँ. मैं उस एम से तो नहीं करता हूँ कि यार 15 मिनट की चीज तो लोग देखेंगे ही नहीं, पर मैं ये भी नहीं करता हूँ कि एकदम ही कैची बनाना है तो एकदम 6 मिनट ही बना देता हूँ. तो जैसे पहले जब ये बना था तो ये 11-12 मिनट की थी शायद. तो फिर हमने खुद ही रियलाइज किया कि कुछ चीजें अगर निकाल दे तो कुछ मिस नहीं हो रहा है मूवी में से. तो फिर हम उसको, फिर मैंने 8 मिनट तक के एम पे लाके, फिर हमने आई थिंक 7.5-8 मिनट की मूवी है ये, तो वो मुझे इनफ लगी, लंबी भी लगी, ठीक ठाक. मतलब कई बार ये होता है कि आप छोटा करने के चक्कर में ना चीजें मिस कर देते हो. तो मैं वो नहीं करना चाहता था कि एकदम कुछ कुछ मिस ही हो जाए, कि क्योंकि बीच में मुझे भी ये बार बार, जब मैं इतने महीने लगे रहा हूँ ना तो आप बोर हो जाते हो मूवी से, तो आपको लगने लग जाता है कि यार मुझसे नहीं देखी जा रही 12 मिनट की, तो लोग क्यों देखेंगे. और फिर आपको वो थॉट्स आते हैं कि यार हमारा तो कॉमेडी वाला चैनल है, ये तो वैसे कोई नहीं देखेगा. तो इसलिए मैं बहुत खुश हूँ इस मूवी से, क्योंकि इस मूवी में एक दिन में 1 मिलियन व्यूज आ गए थे, ठीक है. और अभी इस मूवी को डाले 2-3 हफ्ते में अभी तक 2.1 मिलियन व्यूज ही हैं. पर मैं उस एक दिन के मिलियन व्यूज से इसलिए खुश हूँ क्योंकि वो उन्होंने देखी जिन्होंने देखनी थी, और सबने सिर्फ अच्छी बातें करी. लाइक जैसे प्रत्युष ने मेरे को मैसेज किया, ऐसे मेरे को बहुत सारे कॉमिक्स के व्हाट्सएप पे मैसेज आए, जो जनरली आप स्टैंड अप वीडियोस डालो तो कॉमिक्स एक दूसरे को ऐसे कंग्रेचुलेट नहीं करते हैं. तो ये वाली पिक्चर देख के मेरे को बहुत लोगों के मैसेज आए कि यार हमने देखी, बड़ी अच्छी लगी, नए नए ओपन माइकर्स क्या है, बहुत पुराने थिएटर के दोस्तों के मैसेज आए. तो मेरे को ऐसा लगा, अरे यार ये तो रीयूनियन टाइप भी हो गया कि सब लोगों ने देखी जिन जिन के साथ काम किया है, और बड़ा अच्छा लगा था. और मतलब मुझे वही लग रहा था कि लोग लिखेंगे कि अरे भाई जोक सुनाओ ना यार, ये क्या डाल दिया आपने, ये क्यों डाल दिया. बट लकीली उस पर कॉमेंट्स भी सारे इतने अच्छे आए कि मतलब मुझे तो बहुत अच्छा लगा. मुझे था कि जितने व्यूज आए पर कम से कम अच्छे व्यूज और अच्छे लोग अच्छे कॉमेंट्स आए इस पर. तो उस मामले में वो सारी मेहनत फिर ऐसे लगा कि सही रही. नाइस मैन. पर ये ऑडियंस का फीडबैक तो इज अ डिफरेंट थिंग. कॉमेडियंस फीडबैक इज अनदर थिंग ओनली समटाइम्स, वेयर इट्स लाइक एंड इट्स ऑलवेज द अनएक्सपेक्टेड थिंग, वेयर यू आर लाइक हां मैं कोशिश कर रहा है 2 साल का स्पेशल निकालने के लिए, पीपल आर लाइक हां ठीक है देख लिया, वी अंडरस्टूड व्हाट यू ट्राइड टू डू, वेल डन. बट टू गेट दैट लाइक हैव विक्रम एंड प्रत्युष, लाइक व्हाट मैटर्स मोर, आई मीन ऑब्वियसली ऑडियंस मैटर्स मोर, बट व्हाट इज द थिंग दैट यू हैव डन वेयर यू आर लाइक फॉर किसी कॉमेडियन ने कुछ बोला एंड यू आर लाइक शिट. विक्रम पहले आप बताइए, मैं भरा यही बोलने वाला था कि तू बता. अच्छा नहीं सौरभ, व्हाट आर यू, अच्छा चल तू बोल. नहीं हाँ पापा, नहीं मैं तो क्वेश्चन भी भूल गया इसलिए मैंने कहा दोबारा पूछूं. अरे नहीं नहीं, अरे आप बोलो यार पहले. नहीं नहीं प्लीज नहीं, अरे नहीं यार, अरे प्लीज, अरे कोई तो पूछ. नो द क्वेश्चन इज, देयर इज नो क्वेश्चन, जस्ट आंसर व्हाटएवर यू थिंक इज द क्वेश्चन. द क्वेश्चन इज अबाउट कॉमेडियन फीडबैक, लाइक इट ऑलवेज कम्स फ्रॉम अनएक्सपेक्टेड प्लेसेस. Right, like अभी मैं वो राजू श्रीवास्तव का जो ये podcast डाला, it's like a fun thing for me and I got a lot of people messaging me saying great it was, and I didn't expect that, you know what I'm saying, because I'm like it's just a fun thing that I did. So, उसमें हाँ इसमें राजू श्रीवास्तव constantly funny भी हैं, वो 1.5 घंटा वो हंसा ही रहे. नहीं एक मजा आता रहेगा, अरे वाह जो एक एक छोटा छोटा वो क्या anecdote सुनाते जा रहे हैं, बड़ा मजा. कितने ठहराव से, मतलब कोई अर्जेंसी नहीं है, कोई कुछ वो नहीं है, अपना आराम से एकदम. यार एंड में वीडियो के एंड में आई गॉट वेरी पिस्ड बिकॉज़ वन गाय सेड बोरिंग एएफ एंड आई एम लाइक चूतिए, वो लिटरली 80 मिनट स्टैंड अप करके गया लाइक व्हाट द फक. ना छोटे छोटे सुना और इतने मजे में, मतलब उनको मजा यही करना ही उनको यही दिन भर. तो मैं उनसे तीसरी बार मिला हूं, एवरी टाइम इट्स बीन द सेम. वो लिटरली 40 मिनट का स्टैंड अप करते हैं बैठ के, यू लाइक यू कैन सी दैट ही स्ट्रक्चर्ड इट इन हिज हेड कि इसमें बिट कैसे आएगा. लाइक इवन द आई आस्क्ड हिम अबाउट बिग बॉस, क्योंकि बिग बॉस के बारे में ही इज नॉट बीन आस्क्ड मेनी क्वेश्चंस, आई एम लाइक चलो इस पे तो नहीं होगा, एंड देन ही स्टिल फिगर्ड आउट समथिंग. आई एम लाइक दिस इज अ स्किल डूड टू फिगर आउट स्टैंड अप इन एवरी आंसर. मैं इस समय पॉडकास्ट सारे बर्तन करते समय या किचन का काम करते समय सुनता हूं पॉडकास्ट. तो राजू श्रीवास्तव को मैंने शुरू किया, उसका मिला नहीं भाई ये डिजर्व्स बेटर, तो मैंने बियर के साथ देखी है बैठ के राजू. वर्थ इट था, बहुत प्यार. आई थिंक ये राजू श्रीवास्तव वाला, और बहुत पहले जो जब एआईबी ऑडियो पॉडकास्ट करता था ना साउंडक्लाउड पे, इट वाज वन विद जॉनी लीवर, दैट वाज आल्सो, आई रिमेंबर मीटिंग सुमित एट एन ओपन माइक दैट इवनिंग एंड वी वर बोथ लाइक फक मैन मजा आ गया जॉनी लीवर, बिकॉज़ यू डोंट यू एक्सपेक्ट जॉनी लीवर टू बी मोर बॉलीवुड. But he was more comedian and like talking about joke and the insight and the emotion. We were like, but तब तो था भी, हम तो we were 5 open mics old, so we were all years, तो वो भी बड़ा सही लगा था मेरे को. Comedian feedback के फिर क्या रहा बात? हाँ, मेरे लिए comedian feedback the okay, मेरे पिछले वीडियो में views नहीं आए थे, लेकिन comedians को बड़ा अच्छा लगा था, तो मुझे उस केस में important हो गया comedian feedback. हाँ. So that is literally what sustained me. ठीक है मेरे peers को अच्छा लगा ये video. There's that. But otherwise, यार obviously by now nobody really works to please comedians. But like all things in comedy, if someone's laughing
obviously they think you're funny. So even now when I'm saying doing a show and if there happens to be a comedian in the room and if he's laughing, I get very happy. इसको समझ आ गया मैं क्या करने की कोशिश कर रहा हूँ. एंड दैट इज व्हाट आई मिस क्योंकि सब लोग सोलो शोज कर रहे हैं तो इकट्ठे परफॉर्म हो नहीं पाता. इसीलिए जहां भी तीन चार कॉमेडियंस परफॉर्म कर रहे हैं समवन ट्राइंग आउट न्यू स्टफ वगैरह दैट इज माय फेवरेट काइंड ऑफ शो बिकॉज़ ओह या वहां पे समबडी इज लाफिंग एट यू बॉम्बिंग और एक्चुअली लाफिंग. हमें उस लाफ्टर का भी डिफरेंस पता है ना कि ये कौन सा लाफ्टर है जो हंस रहा है क्योंकि मैं बॉम्ब हुआ और कौन सा लाफ्टर एक्नॉलेजमेंट में है कि भाई अच्छा जोक लिखा. तो इट्स important but I don't really like any of you work towards it ki acha theek hai aaj pratyush ko acha lagega to main waisa joke likhta hu jo isko acha lagega to main basically is loop mein phas gaya tha pehle 1.5 saal ke baad na kyunki apna koi process hai hota nahi hai na shuru mein writing ka ya mere ko kya kehne mein maza aata hai wo samajh nahi aata hai to acha wo has diya kya to rakh lete ho usko aur jaise comma tha to comma bhi rakh liye eh kiye to eh bhi likh liye usme main basically utne बकैत लूप में फंस चुका था. तो अब मेरे को समझ में धीरे धीरे आया ना कि चाहे ऑडियंस हो चाहे आर्टिस्ट हो किसी भी इंसान को अगर आप 24 घंटा फॉलो करो ना इंस्टाग्राम पे भी उसका यूट्यूब पे भी और हर जगह भी तो एक साइन वेव होता है. आप 7 दिन 8 दिन उसको डेली देखोगे ना आप चट ही जाओगे चाहे वो आर्टिस्ट हो चाहे आप ऑडियंस हो. फिर उसको छोड़ दोगे हटा दो अनफॉलो कर दोगे फिर कुछ दिन उसका ठीक सा कुछ आ जाएगा तो फिर आपको ठीक लगने लगेगा. तो आर्टिस्ट है चाहे ऑडियंस है वो साइन वेव रहेगा ही रहेगा. आप इसलिए ना ही प्लीज करें किसी को भी तो अच्छा ही है. अरे प्रत्युष का मुझे याद है जब मैंने स्टार्ट किया था तो प्रत्युष को स्टार्ट किए 2-3 महीने हो गए थे तब तो तब ये बिल्कुल ऑब्जर्वेशनल बिट्स करता था एकदम और वो भी किल होती थी और वो सब मतलब ऐसा नहीं था कि बॉम्ब होता था इसका तरीका होता था एक सुनाने का एकदम अच्छा हाथ ले आके ना ऐसे नीचे चला जाता था इसका जगह. अरे तो वाघा बॉर्डर पे ही बुला लो ना और बहुत फनी होता था. फिर धीरे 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 ये ऐसे आई थिंक कैनवस हम लोगों को तो बहुत हेल्प किया यार दिल्ली में जितने भी बिल्कुल. जब खासकर जब नोएडा वाला खुल गया था तो ऐसे हो गया था कि एक हफ्ता गुड़गांव हो रहा है एक हफ्ता नोएडा हो रहा है कोई शो मिले ना मिले मतलब घर पे खुश वाली बात हो गई थी. आज मेट्रो लेके गुड़गांव जा रहे हैं आज मेट्रो लेके नोएडा जा रहे हैं कभी कोई नहीं भी है तो भी चले जा रहे हैं फिर रोहित प्लीज 5 मिनट दे दो यार 5 मिनट दे दो तो वो वाला हिसाब हो गया था वहां पे. तो उससे मतलब इतना ज्यादा स्टेज टाइम मिला कि ये जो एक्सप्लोरेशन का प्रोसेस है ये मेरे को लगता है मेरे लिए तो एटलीस्ट थोड़ा फास्ट हो गया था कि मैं क्या करने में कंफर्टेबल हूँ और अब मुझे अब आ गया है कंफर्ट ये चीज करने में तो मैं यही अब ज्यादा करना चाहूंगा. डूड मैं पता नहीं किससे डिस्कस कर रहा था ये बात वेयर इट्स लाइक ड्यूरिंग द लॉकडाउन व्हाट आई एम मिसिंग इज लाइक एक तो मतलब हाँ ट्रैवल लाइक आई लव ट्रैवलिंग सो यू हैव ऑल दीस बिग दिस थिंग्स ऑफ लाइक कि लंदन में चलना या यहाँ पर कुछ करना बट व्हाट आई एम मिसिंग मोर देन एनीथिंग एल्स इज दैट वॉक फ्रॉम व्हेन यू रीच वो जो भी मॉल है गुड़गांव वाला एंड दैट वॉक व्हेन यू आर गोइंग इनसाइड एंड यू आर लाइक क्या ये मेरे शो के लिए आ रहा है ये मेरे शो के लिए आ रहा है समबडी इज लाइक दिस गाय एंड देन दैट वॉक इवन व्हेन जब ये अपना कैनवस मुंबई वाला था दैट व्हाट आई यूज्ड टू डू इज आई डोंट नो इफ यू गाइस हैव दिस कि मेरा हर शो के लिए आई हैड अ प्रोसेस ऑफ एंटरिंग द वेन्यू वेयर मैं एस्केलेटर से आता था नेवर यूजिंग द लिफ्ट. जब भी मैं कैनवस लाफ क्लब जाता था ऑलवेज द एस्केलेटर एंड आई हैव टू वॉक अ सर्टन रूट and then I reach there and it's not a superstition it's just that I used to feel happy that I've sab soaked in atmosphere soaked in ho gaya and then I had to see the box office and say kitna bika just for no reason even though I know and then you go back and that's what I'm missing more in the lockdown than fucking traveling abroad and all that shit. I don't know that that's happening to you. हाँ मतलब क्लब में अगर आप बैक स्टेज से घुसो और फ्रंट डोर से घुसो तो फीलिंग तो अलग ही होती है. मतलब जिस दिन खासकर आप परफॉर्म कर रहे हो तो जैसे कैनवस में भी कई बार होता था वो पीछे का दरवाजा लॉक हो जाता था एक पीछे दरवाजा था एक साइड में तो सामने से जाओ तो हाँ ऐसे उधर टीवी पे आपका पोस्टर लगा हुआ है और फिर ऐसे 2-4 लोग होते थे यही है क्या ये हमारे सामने से जा रहे तो हाँ वो अच्छा लगता है फिर ऐसे ऑडियंस के बीच में से जाना. और विक्रमजीत के साथ तो शो शेयर करने में इतना मजा आता था ना. विक्रम जी तो बेस्ट है आज ये खाएंगे आज ये खाएंगे ये खाएंगे खाना खाना विक्रम जीत से मिल लो तो जिंदगी में आपको लगता है कि यार ऐसे मतलब बन जाना है एक दिन हमें भी मतलब मजा आता है बेसिकली एनर्जी सी रहती है सही लाता है कोई नेगेटिविटी नहीं है कोई नेगेटिविटी नहीं है यार इस बंदे में कोई नेगेटिविटी नहीं है अच्छी बातें होती रहती हैं पॉजिटिव नेगेटिव बात भी करते हैं तो लगता है नहीं ठीक पॉजिटिव हां हां यार मैं एक बार इनके पास दुखड़ा लेके गया अपना. मैं कहा कि लास्ट ईयर की बात है बनीत की शादी पे मिले थे हम शायद ठीक है तो मैं कहा यार कह रहे हो यार बड़ा सही जा रहा है तेरा मैंने देखा तेरे टूर वूर हो रहा है. मैं कहा हाँ थैंक यू भाई मैं कहा यार पर बोर हो गया हूँ अब ये मतलब वही शो बार बार करना पड़ रहा है यू नो और
अब वो उस चीज से भी एक्साइटमेंट नहीं हो रही कि ऐसे इतने लोग बैठ के चेयर कर रहे हैं आपके लिए एंट्री पे, वो तो मैं उस जोन में जा चुका था और ये हाँ तो ठीक है ना, तुझे भी तो आदत हो गई है ना यार अब तो तू चार शो में अच्छा लगेगा, पांचवे पे नहीं अच्छा लगेगा, मतलब इसमें कौन सी वो बात है। तो मैं कहा सही बात है यार, मैं बॉम्ब होके उतर रहा हूँ कैनवस में तो अरे यार खराब हो गया। ये तू दुखी बहुत रहता है तेरा वैसे भी, तो मतलब वो भी ऐसे बोलेंगे आदमी लोग, हाँ नहीं ठीक तो कह रहा है यार ये कुछ गलत। और पता है ये सब कहते वक्त ना विक्रमजीत के हाथ में हमेशा विस्की का ग्लास होता है, तो आप उनको और सीरियसली लेते हो कि यार आकाश दिख ये जो तो निकले जाते तो आप ऐसे हो जाते हो यार हाँ ये कह रहे हैं कुछ, इनकी बात सुन लेते हैं। लेकिन ओवरऑल इनकी जो वाइब है ना इतनी एनर्जेटिक वो रहती है कि आदमी को लगता है चलो ठीक ही हो रहा है सब। फिर उसके बाद आकाश को मैंने आइडिया दिया कि जो तू टूर कर रहा है ना इसकी आफ्टर मूवी बनाना। Yeah, but it's like sometimes you need like not sometimes actually all times you need like some positive people around you. इनका पॉजिटिव नहीं, इनकी जो आउटकम है वो पॉजिटिव है, बातों में तो सब कुछ रहता है इनके। अच्छा इनफैक्ट प्रत्योष ना, प्रत्योष जब शुरू किया था लाइक थोड़ा नर्वस जैसा हर कोई होता है, और प्रत्योष वैसे भी कम बोलता है, सो हिज आइस ब्रेकर विद मी ओनली वाज कि आई थिंक बाय द टाइम वी वर परफॉर्मिंग चौथी पांचवी बार एक साथ, लाइक यहाँ पे पास में कचौड़ी बहुत अच्छी मिलती है, शो के बाद चलोगे? हाँ हाँ, इसको पता है कचौड़ी को तो मना करूंगा नहीं। तो शुरू में मेरे और प्रत्योष की बातें यही होती थी खाने के ऊपर, गेटिंग इनटू डीपर स्टफ। Yeah, because like I think like sometimes what happens in this open mic scene is that that negativity and jealousy. Abhi I think bahut hi kam ho gaya, but I think there was a period where 2 saal ke liye where people were just like really really stupidly bitchy. But after a point, like joke likhna, like what the fuck is this like this negative? Like and you, the most exciting thing for me as a comedian is to see people destroy. Like fuck, that is so exciting. Like Pratyush ke saath mein dekha. So I had seen Pratyush doing like. I think chote chote shows like Canvas and wo 70, 80, 100 seater or not. And you opened for Zakir in Calcutta. Fuck dude, main itna hasa. And that was the show itself. Tathastu was a great show. Aur kya fucking amazing opening diya. And I was like, this is what a great set that was, man. It's really, thank really funny. Thank you so much. Yaar, main iska Pratyush ka Kavad Yatra wala joke to abhi bhi, jab wo moments hote na, ki, and I saw that joke build in and build kya matlab, wo to ek joke hai. Wo open mic mein isko karte hue dekha hai maine. अभी भी जब होता है कि हाँ खाना खाते हुए क्या देखूं मैं, कुछ है नहीं, मैं वो वीडियो चला के कावड़ यात्रा वाले पे हंसता हूँ यार। Who says you can't laugh at the same joke twice? You can. Okay, let's take a few more questions because people are like, हमारा सवाल क्यों नहीं रह रहे? मोनालिसा चौधरी से, we've already done that. मोनालिसा चौधरी, yes. हाँ, वो जिसने बोला था कि I loved your after movie. भूखे प्यासे हैं सर आकाश भाई, नेक्स्ट जूम शो का कोई अपडेट? आशीष महाजन, नहीं यार अभी तो होगा तो कुछ इंस्टाग्राम पे डाल दूंगा, अभी कुछ प्लान नहीं है। अभी मैंने 3 shows किए थे लास्ट वीक, तो अभी मैं थोड़ा फिगर आउट कर रहा हूँ कि क्या करूँ, क्योंकि मुझे वो पुराना शो करने में इतना था ना ज्यादा मजा था नहीं आ रहा, सो आई एम फिगरिंग आउट कुछ नया करके फिर जूम शो करूंगा, क्योंकि थोड़ा अच्छा भी लगा करके। आप में से आप लोगों ने किया सबने जूम शो? मैं तो कर रहा हूं यार, मैंने नहीं किया, मैं करूंगा ऑगस्ट एंड में शायद करूंगा। अच्छा तुम लोगों को कैसा लगा? मैं तो मतलब नहीं करना चाहता था, पर फिर मैंने कहा चलो करके देखते हैं, क्योंकि कुछ हो नहीं रहा है, हो सकता है शायद जैसा भी फॉर्म ऑफ स्टैंड अप है करके शायद अच्छा लगे, तो अच्छा लगा भी, बट फिर मुझे लगा कि वो इट्स जस्ट कि वो मैं पुराना वाला शो कर रहा था अपना, तो उसकी वैसे अब एक साल से करते हुए टाइम हो गया, तो उसकी एक्साइटमेंट वैसे कम थी, फिर उसको अडेप्ट करना नए ऐसे मॉडल के हिसाब से, तो वो मेरे लिए मतलब ज्यादा मजा नहीं आया। आई थिंक अगर मैं नया कुछ मटेरियल करूँ, या मैं ओपन माइक करूँ, या मैं कुछ 20 मिनट नए बना के ऐसे ट्रायल शो की तरह करूँ, तो मैं शायद ज्यादा एंजॉय कर पाऊँ। मेरा भी सेम थिंकिंग था कि इट मेक्स सेंस टू स्टार्ट विद समथिंग न्यू, क्योंकि अब एक्सपीरियंस एनीवे जब स्टैंड अप वाला नहीं है, तो आई माइट मतलब मैं थॉट्स ही लेके चला जाऊंगा फिर अगर कर ही रहा हूं तो। आई थिंक इट्स द सेम थिंग एज लाइक डूइंग लाइक द सोलो शो, नो इज जस्ट टू मच प्रेशर, एंड आल्सो आई रियलाइज दैट लाइक एक जगह पे खड़े होके बोलना एक घंटे के लिए इज फकिंग एग्जॉस्टिंग डूड, लाइक इट्स मोर एग्जॉस्टिंग देन गेटिंग लाइक गोइंग टू अ सिटी विदाउट स्लीप एंड परफॉर्मिंग फॉर 2 hours। बट मैं कुछ किया, आई डिड वन हॉलीवुड पॉप अप शो व्हिच इज इंटरेस्टिंग बिकॉज दे वर लाइक 12 कॉमेडियंस इन द लाइनअप, आई थिंक अमित वाज देयर, नीति वाज देयर, अनु मेनन वाज देयर हु फकिंग किल्ड, और कोई, एंड इट दैट वाज एन इंटरेस्टिंग शो टू वॉच बिकॉज फिर वो थोड़ा वो जो कॉमेडियन हैंग आउट वाली फील होती है वो आई उसमें, and abhi I did some mic with Sonali Thakkar, so I think those shows are more interesting than doing the solo concept one. Shows oh yeah. Concept shows
अच्छा वन फ्यू मोर क्वेश्चंस आर देयर तेरे को कैसा लगा प्रत्युष? हाँ, ज़ूम शो करके मुझे अब धीरे धीरे ठीक लगने लगा क्योंकि बहुत टाइम से स्टेज तो मिल नहीं रहा तो और रात में करो ना तब क्योंकि सुबह अगर करो या दोपहर में शाम में 8-9 बजे तक करो लोग अगर कुछ ना कुछ हसल होता रहता है घंटी बज रही है कोई आ रहा है रात में करो बड़े शांति से लोग सुनते हैं लोग भी वेल मजा आता है बेसिकली और Zoom corporate shows are very interesting because I realized, I did one of those. How did it go? It was confirmed pehle before the lockdown, so they were just like ab online hi kar lo wagera. So it was okay. Everyone knew it was a compromise, so us hisab se theek chala gaya. Yeah, but Anubhav Pal told me this, which I still think is damn funny. Where he's like, the big advantage of doing Zoom shows is you can see how much everybody's earning. It's like, अरे ये नया फ्रिज खरीदा था. किधर गए? कहाँ? अलाप पांड्या जिसे अभिषेक बैनर्जी इज द कोफाउंडर ऑफ अ कंपनी कॉल्ड कास्टिंग बे. कास्टिंग बे हैज डन सम अमेजिंग मूवीज. थैंक्स फॉर दैट इनपुट. गौरव पूरा, माय फर्स्ट स्टैंड अप शो वाज सौरभ पंत एंड आकाश ओपन्ड इट इन दिल्ली. द नेक्स्ट शो वाज ओन एट अलियंस फ्रांसे. आई थिंक टू शॉर्ट टू फनी. कौन सा शो था यार? आप एनसीयूआई में शो करने आए थे. वो माय बेबी थिंक्स आई एम फनी. तो जब आप टोपी पहन के शो करते थे तो तब मैंने ओपन किया था और सोनाली ठक्कर भी थी. वो यार अर्जुन ने शो कराया था आपका. तो कितने एनसीयूआई कौन सा था? एनसीयूआई के साइड पे. ओ दैट. अच्छा दैट प्यारेलाल. नहीं प्यारेलाल नहीं नहीं एनसीयूआई नाम है. ग्रीन पार्क. अच्छा इवन आई डोंट रिमेंबर. अच्छा चलो थैंक्स फॉर दैट फीडबैक. फिर ये जो जिस शो का नाम ले रहा है ये फिर मैंने सोलो शो किया था थोड़े दिनों बाद वहीं पे ऑडियंस ट्रांसफर में. वो मेरा पहला सोलो शो था और वो मैंने करते ही रियलाइज कर लिया था कि मैं अभी रेडी नहीं हूँ. फिर मैंने एक साल तक सोलो शो नहीं किया था. अरे वो बेस्ट होते हैं. ये टू शॉट टू फनी करके मैंने एक सोलो शो किया था अपना जो मेरा पहला शो था और उसमें आ गए थे. उस टाइम यार उस टाइम मेरे को वो चीज बड़ी सही लगती थी जब कोई वीडियो कॉन्सेप्ट नहीं था पर फिर भी आपको हर जगह 50-60 लोग टिकट खरीद के आ जाते थे. हाँ यार. और वो कैसे आते थे? मतलब वो न्यूज़पेपर आर्टिकल पढ़ के आते थे या वो बुक माई शो से? मतलब अब तो लिटरली वो चीज हो गई कि वीडियो डालेगी तो टिकट बिक रही है. मतलब वो मेरे को बहुत वियर्ड लगता है ये चीज. नहीं यार एंड आई आल्सो मिस नोइंग अ कॉमेडियंस जोक्स. अब क्या होता है जब कोई वीडियो डालता है तो मुझे पता चलता है वो पिछले एक साल में इसने इस पे काम किया है. पहले था कि एवरी टाइम वो वीडियो वुड कम आउट यू वुड हैव बिकॉज़ यू वर परफॉर्मिंग टुगेदर और वाचिंग. अब तो देख भी नहीं सकते ना सबका क्योंकि सैटरडे को तुम्हारा भी शो है उसका भी शो है. I just miss that, the whole process of being a part of सुन रहे हो देख रहे हो क्या कर रहे हैं. और ओपन माइक में पहले कितने कम लोग होते थे तो सब मिल ही लेते थे मोटा मोटा हफ्ते भर में. अभी तो एक ओपन माइक के बाद 3 महीने बाद उसी कॉमिक से. मुझे याद है जब कामरा पॉपुलर हुआ था नया नया मैं बॉम्बे कैनवस कर रहा था तो अब कामरा नहीं आता था फिर ग्रीन रूम में. मैंने मैसेज किया मैंने कहा डूड आई लाइक्ड यू मोर व्हेन यू वर अनसक्सेसफुल मैन. तू एटलीस्ट आता तो था. तो कह रहा था ये क्या हग रहा है गंदा का. हां यार मुझे वही चाहिए. मुझे बिचिंग करनी है. मैं वही तो कह रहा हूँ ना विक्रमजीत बिचिंग भी कर जाते हैं और पॉजिटिविटी भी लगती है. वो तो बहुत यूजफुल इनफॉरमेशन है. बिचिंग तो भी लगता है मुझे इसको यूज कर इस्तेमाल करना चाहिए. अरे ओके प्यासे इज गोइंग मैड. आकाश भाई इतना प्रोफेशनल बातें मत किया कर. कैरेक्टर के साथ मैच नहीं करता है आशीष महाजन. आई लाइक हाउ एंड्स दिस थिंग. ये कैसा कॉमेडी? ये कैसी बेइज्जती है? ये कमेंट क्या कैरेक्टर है इसके दिमाग में मेरे लिए? प्रभोदय सिंह से शाउट आउट टू माय अजय देवगन. आई थिंक इट्स फॉर चौबे. आई डोंट वी डोंट नो चौबे जी. बस तेरी धूमधाम है. क्या था मैं? I'll just take this and then I have a lot of questions about you guys starting out together. भूखे प्यासे आकाश भाई विस्की ओपी थैंक्स. वैभव सेटिया इन द चैट. क्या बोला वैभव सेटिया ने? आई डोंट नो व्हाट ही सेड. ही मस्ट हैव सेड समथिंग. गितेश खुरानी से आकाश व्हाट इज हिज एक्सपीरियंस वर्किंग विद ह्यूमर बीइंग्स एंड नितिन गुप्ता. आकाश हम भी सुनना चाहते हैं तो भाई. अरे बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस था. इतनी सारी वीडियोस की मैंने और कम से कम आई थिंक 7-8 स्केच किए थे. और तब और मैं रिवाल्डो से जब मिला था तो वो गैंग्स ऑफ गालीपुर वाला जो सेंसरशिप वाला पहला स्केच था जिसमें जसप्रीत है मानिक है विक्रमजीत है बहुत सारे कॉमिक्स हम सब एक्टिंग कर रहे हैं उसमें. तो तब हम लोगों ने 2-3 वीडियो बनाए थे. फिर रिवाल्डो इज लाइक कि हम और आइडियाज हैं उनके पास और बनाना चाहते हैं. सो मैंने अपने थिएटर फ्रेंड्स को उनसे मिलवाया था. तो मैं दिल्ली में जब थिएटर करता था तो फिर काफ़ी लोगों ने उनके स्केचेस में एक्टिंग करी थी. फिर वो धीरे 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 मैं स्टैंड अप ज़्यादा करने लग पड़ा और फिर मेरी भी वीडियोस आ गए बाहर. तो और फिर उन लोगों ने जैसे रिवाल्डो ने थोड़ा काम कम करना शुरू कर दिया था उसके बाद.
तो फिर वो स्केच बनाने बंद हो गए थे बेसिकली, तो फिर मैं भी सिर्फ स्टैंड अप करने लग पड़ा, वो भी स्टैंड अप करने लग पड़े। तो काफी बनाए थे यार हमने, दो सेंसरशिप वाले थे, एक वो रेस्टोरेंट वाला था, एक वो पोल्यूशन वाला स्केच था, उसके भी दो एपिसोड थे, वो हवा होना हो तो सही था, काफी टाइम काम किया था, मतलब आई थिंक ऑलमोस्ट 7-8 महीने किए थे हमने स्केच। बस फरीदाबाद जाना पड़ता था शूट। हां फरीदाबाद भी बहुत दूर जाना पड़ता था, बहुत अंदर। नहीं क्यों फरीदाबाद क्यों? रिवाल्डो फरीदाबाद रहते हैं ना, तो वो सारी शूटिंग वहां होती थी। His estate is in Haan. So we had to go there. अच्छा, so you guys started out together क्या? मतलब बिल्कुल एक ही टाइम पे? विक्रम सर तो शायद थोड़ा थोड़ा सीनियर। विक्रम तो सर है, हाँ, विक्रम तो सीनियर है। सर आप तो क्या बोल रहे? ये पॉजिटिविटी ऐसे ही नहीं आई है। शुरू पहले किया था मैंने इसलिए। आई थिंक मैं तो नहीं। मैंने शायद 1-1.5 साल पहले शुरू किया होगा तुमसे। ऐसा कुछ। मुझे याद है मेरा जो पहला ओपन माइक था ना, तो महीप सर कराते थे, वी डिक्लेयर द माइक ओपन अक्षरा थिएटर में, ठीक है? तेरा पहला भी था? हाँ तेरा भी पहला हुआ था। हाँ तो आई थिंक तू, मैं, शाश्वत, मानिक, मयंक पांडे, और हम सबका, हाँ मानिक भी था, हम सबका पहला था, और अभिषेक, मनु और प्रखर, इन लोगों ने कुछ 2-3 महीने, माधवेंद्र, इन सबको 3-4 महीने हो गए। हाँ करने के बाद पता चला कि वो खराब है। मेरे ऑफिस में तो मैक्सिमम जनता वही लोग घूमती थी, क्या बात है, क्या करना। प्रत्युष का स्टांस ऐसे होता था, एक पैर आगे होता था और ऐसे बोला, अगर प्रत्युष के आप उस टाइम की ओपन माइक की फोटो देखो तो बिल्कुल लग रहा है कि बंदा गा रहा है कि जोक सुना रहा है। मेरे ऑफिस में अपूर गुप्ता आए थे कॉर्पोरेट शो करने, तो फिर उन्होंने बताया था कि मेरे को कीड़ा था कॉलेज से, तो मैंने पूछा था, उन्होंने बताया ऐसे ऐसे होता है जाओ, और इतना मजा आया था ना पहली बार लाइव शो, क्योंकि राजू श्रीवास्तव वगैरह देखा था लाइव में, और वो फट अपनी वाली बातें कर रहा है सिगरेट के ऊपर, इसके ऊपर, उसके ऊपर, बड़ा फील आ गया था एकदम। मैंने ऐसे सौरभ को देखा, सौरभ भाई सॉरी बट वन बोले वर्ड मैन, वो नीति वाला वेन्यू जो था, तो मैंने तो आई वाजंट डूइंग कॉमेडी एट ऑल, मैं तो मैं ट्विटर पे नया नया आया था, तो मैं इन सबको, ये नीति, रजनीश, सीजे, इन सबको मैंने फॉलो करना शुरू किया। देन नीति स्टार्टेड पोस्टिंग, देन आई फॉलोड यू आल्सो, सारे जो, यू नो हाउ व्हेन यू फॉलो वन पर्सन यू फॉलो फाइव मोर। एक बार वन बोले वाट मैंने देखा था, सो एग्जैक्टली व्हाट ही फेल्ट वाचिंग अपूर्व, आई फेल्ट वाचिंग नीति एंड यू ऑल टुगेदर, लाइक ओह ये तो मस्त चीज है लाइव, ओह। एंड उस टाइम पे जोक्स भी सबके नॉर्मल वाले थे, बट आई वाज जस्ट लाइक ओह फक दिस इज, ये सीधे सीधे बोल जा रहे हैं यार, साफ बोल जा रहे हैं, तो सीधे उसके बाद of course the jokes came and I laughed at that also, but I was just like, this is great, this is just a great vibe. Dude, I remember like, because I started in 2008, right? I genuinely apologize to everybody I've met till 2017 for a show. I'm sorry for all the content that you saw. Because hum log ka kya tha ki, we were releasing videos before we were even honing them. Like hum log ek bit ko zyada se zyada 25 baar kar rahe the and we were releasing it online, which is like not even close to enough. So I enlisted like 27 videos recently. Are you serious? Yeah. Oh, YouTube ka paisa uska? Haan ji. YouTube ka paisa? Abhi kama liya yaar, wo purane videos se kitna milne wala hai. Maximum I did the maths. I'm like zyada se zyada 27 videos se kuch zyada se zyada, I'm not exaggerating, I would have made some $30,000 at a maximum. So I'm like, jab bola na ki abhi kama liya, aise Pratyush ke aise ho gaya. Acha log kama bhi rahe, theek hai, matlab. A4 साइज नहीं लगा रहे पीछे फोटो के लिए। कलर प्रिंटर लगाया पीछे। अब प्रत्युष के फैंस को एक्चुअली पता चलेगा कि अरे तेरे नाम ओपी लिख रहे हैं प्रत्युष लोग चैट में। और वैसे किसी ने बहुत ही, मैं बता दूं, तेरे नाम सच में अच्छी थी ये, मतलब बाकी फिल्मों का नेम ले रहा मैं ठीक का, लेकिन तेरे नाम वाकई बहुत एक्टिंग वाइज और ठीक थी, मतलब अस्तित्व शर्मा हजदास सबसे गांडू कॉमेडियन कौन है? This is a very relevant question, but I don't think there's one nominee. There's a lot of us. हर एक का देना आता है। जिस दिन हम kill कर रहे हैं उस दिन सब गांडू, जिस दिन हम bomb हो रहे हैं वही गांडू है, बस वही चलता है। Dude, is there anything funnier than watching a comedian tanking and then still making it funny?
like that is the fucking best dude. Kisi like uski phat rahi hai. Like I remember the funniest I've ever seen Biswa. Okay, I love Biswa. So ek pata nahi koi show tha where I think what's his name? Yeah, the guy who went to the US and came back. And he used to do morning show, Sunday morning ka show tha uska Mumbai mein. Oh, Deep Chhabria. Deep Chhabria. So, was it Deep or maybe Ronak? So they announced a show which is an open mic and they didn't keep a ticket cap. So us open mic ke liye 250 log aaye the. Ye wo Cuckoo Club wala? Nahi, Cuckoo Club nahi, some place in Parel. Aur mic nahi chal raha hai usme. So literally fucking 250 people screaming and shouting, mic is not working, sabki gaand lag rahi hai. And Biswa is doing his set which has worked every time. The one about him, I think, having a band or whatever the fuck. And then he tanked and it was even better, man. Wo kya literally 7 minute ke liye usne kya gaad mari, bahut maza aaya. I'm like, this is what I watch stand-up live for. It's just to see people fail and then recover. Okay, here's a question. What is the, to, jab log, jab to log ki shuruaat hui thi, what is the scene like? What is the moment that you knew ki bhai, ye karne ka hai? Like, and I mean not karne ka hai, like you were already in the middle of it, that you are like, this is something that I'm going to do for fucking long. Okay. मैं थोड़ा लगेगा आपको कि बकचोदी कर रहा हूँ, बट फैक्ट यही है. मैं कर तो 6 साल से रहा ही हूँ. मैंने तीसरा वीडियो निकालने के पहले टैरो कार्ड रीडर को दिखाया था. कसम से, मैं आई एम नॉट ट्राइंग टू, मतलब जोक ना आने की कोशिश नहीं हो रही. उनसे मैंने पूछा कि सच सच बताइए, बस मुझे और कुछ नहीं जानना. तीन क्वेश्चन पूछे थे. मैंने बोला एक ही चाहिए कि मैं पूरी जिंदगी ये करने वाला हूँ या मैं कुछ और, जो आप में फंसूंगा. तो कहीं नहीं, तुम्हारा ऊपर नीचे चलेगा, तुम करोगे. हुआ कि नहीं. बेस्ट पार्ट ये, हम नहीं सोच रहे कि वो जोक है. आई कैन एक्चुअली इमेजिन तू गया होगा. वाइब है विक्रमजीत का, देख लीजिए. तो जोक वाली बात नहीं बोलता हम. टैरो कार्ड नहीं, तो टैरो कार्ड ने कौन सा, वो कार्ड कौन सा निकाला? इतना तो याद ही 2017 की बात है, बट उन्होंने बोला कि तुम यही करोगे. तब मुझे एक्सटर्नल वैलिडेशन लगा, ध्यान नहीं ये कह रही है. तो तुमने सेकंड ओपिनियन नहीं लिया? मेरे को ये करना था, मुझे तो वो बस चाहिए था ना, कोई हाँ बोल देगा तुम यही करो. नहीं तो अगर वो बोलती या बोलता कि ये नहीं चलने वाला, देन व्हाट वुड यू हैव डन? तो ऑब्वियसली मैं वीडियो नहीं निकालता तीसरा वाला, तो मैं नहीं निकालता. उन्होंने बोला, हाँ उन्होंने बोला था निकाल दो, और उसके अगले दिन मैंने निकाल दिया था. 4 फरवरी को वीडियो निकाला, 3 फरवरी को मैंने दिखाया. अंधविश्वासी नहीं हूँ मैं क्या बोलूँ इसमें, मतलब मैं अंधविश्वासी ही है वैसे तो. ठीक है, नहीं तो तू सच में नहीं निकालता वीडियो अगर वो ना बोलती? मतलब निकालता, कल नहीं निकालता, 6 महीने बाद निकालता, 3 महीने बाद निकालता, बट वो फ्लो में था, निकल गया और वो चल भी गया था. वही वीडियो चला है मेरा, बाकी तो सब ऐसे हैं कि ठीक कर रहे हैं आप. कौन सा वाला है? ये वाला सिगरेट वाला यार. अच्छा अच्छा, तो वही एक्चुअली हुआ था कि हफ्ते भर में 2 मिलियन ऐसे ऐसे गया था, बाकी तो सब रो रो के अपना धीरे धीरे. सिगरेट वाला बेस्ट जोक तो तेरे वो जहरीले वाले वो सीरीज में था. अरे कौन जाए शहर के बाहर सिगरेट पिए, वो जोक देवेश देवेश ने लिखा था शायद. वो बहुत सही था यार. आकाश तू तो बहुत श्योर था ना कि यही करना है? नहीं भाई, मैंने तो किसी को, मैं तो जब स्टैंड अप करना देखा, तो जैसे आप लोग कह रहे हैं अपूर्व को देखा था किसी ने किसी को, मैंने तो किसी को देखा नहीं था. तो मुझे तो पता भी नहीं था कि स्टैंड अप होता है, कहाँ होता है. ऑनलाइन मैंने कुछ कॉमिक्स को देखा था, जैसे तब आई थिंक EIC और रिवाल्डो ये सब लोग ऑनलाइन कुछ ना कुछ आते थे. तो स्टैंड अप का मेरे को कोई नॉलेज नहीं था. मैं तो इम्प्रोव सीख रहा था और 1 साल हो गया था मुझे इम्प्रोव करते, 1 साल नहीं कुछ 7-8 महीने हो गए थे, और मुझे इम्प्रोव में बहुत मजा आ रहा था. तो एक बार ही रजनीश ने एक शो कराया, सो जो मेरे इम्प्रोव का टीचर था वो इन सबको जानता था, महीप सर, रजनीश वगैरह ना. तो वो शो हुआ था पियानो मैन, जो वसंत विहार में नहीं होता था पुराना वेन्यू. तो वहां पे क्या था, आधा घंटा हमारा शो हुआ, आधा घंटा किसी कॉमिक ने परफॉर्म किया था. तो तब मैंने रियलाइज किया कि अच्छा स्टैंड अप होता है ऐसे, लाइव जगहों पे लोग देखने आते हैं और ऐसे अपना लिखना होता है, क्योंकि इम्प्रोव में कुछ लिखना नहीं होता है. तो फिर मैंने ये वी डिक्लेयर द माइक ओपन वाली जो चीज थी, मैंने इसके लिए रजिस्टर किया, और फिर मैंने खुद से पहली बार खुद सोचा कि क्या खुद से क्या लिखना होता है. तो मेरा कोई वो ही नहीं था, मेरे पास कोई टेम्पलेट ही नहीं था, मेरे पास कोई इंस्पिरेशन ही नहीं था कि ये कैसे किया जाता है, या मैंने किसी को, मुझे ये किल बॉम्ब कुछ पता ही नहीं था मुझे ये सब. तो जब मैंने एक ओपन माइक किया, फिर लकीली उसके 2 महीने बाद क्या हुआ, तब मैं नौकरी भी करता था, वो मैं छोड़ चुका था उसके बाद, ओपन माइक के बाद ऐसे ही थिएटर वेटर कर रहा था. मानिक ने सडनली ऐसे 4 ओपन माइक शुरू कर दिए एक हफ्ते के. हाँ, मुझे याद है, एक दिन खान मार्केट, एक दिन GK, एक दिन कनॉट प्लेस. तो वो जो पहले 15-20 मिनट बन गए ना, वो इतनी जल्दी बन गए ना 6 महीने में, क्योंकि दिन के 5 दिन ओपन, हफ्ते के 5 या 4 दिन ओपन माइक हो रहे हैं. तो जब वो करने लगा तो फिर मजा आने लग पड़ा था, और फिर उसके बाद ऐसे ऐसे हो गया था कि जैसे
अमित टंडन, जाकिर भाई, ये सब लोग कभी बोल देते थे अच्छा हमारे लिए ओपन कर ले तो थोड़े पैसे मिल जाएंगे ओपनिंग एक्ट के। तो फिर मैंने कहा यार ये तो पैसे भी मिल रहे हैं, और उस टाइम इतना ही चाहिए होते थे, जितने वो दे देते थे वो बहुत होता था। मेट्रो में घूम लिए, समोसे वसोसे खा लिए और हो गया काम, ठीक है। तो फिर मुझे लगा कि यार ये मजा तो देखो आ रहा था, ठीक है, और मैं साथ साथ इम्प्रोव थिएटर और चीजें करता रहता था, तो मेरे को सब चीजें करने में बहुत मजा आता था। तो फिर स्टैंड अप से हुआ कि थिएटर जैसे मुझे समझ आ गया था कि मैं पैसे नहीं कमा पाऊंगा ये करके, तो मुझे कुछ तो और लुक्रेटिव करना पड़ेगा, तब मुझे स्टैंड अप मिल गया लाइफ में। तो इसलिए मेरा वो बैलेंस बड़ा अच्छा चलता रहता था कि मैं दोपहर से शाम रिहर्सल्स करता था किसी प्ले की और फिर आगे ओपन माइक कर लेता था। ये पैसे की भूख, हाँ अरे बहुत बहुत मेहनती है आकाश, सही में बहुत ज्यादा। अब क्यों कर रहे हो मेहनत, मतलब मैं तो आराम ही करता इसके बाद। बट अमित टंडन के लिए ओपन करना बेस्ट होता है क्योंकि उसके बाद वो तुम्हें पैसे देते हैं। हाँ। और वो ऐसे देते हैं बिल्कुल लेजिटिमेट काम के, हाँ लेजिटिमेट काम किया तुमने। अमित टंडन इतने शेडी तरीके से पैसे देते हैं ऐसे कोई देखता है। मैंने उनके लिए ओपन किया था एक बार, वो एपिसेंटर में शो था उनका पहला, कुछ सोलो शो टाइप था और मैं लेट हो गया था। अब ही वांटेड एक तो ओपनिंग एक्ट और ऑल्सो टू वो साउंड वाउंड चेक करना वगैरह सब कुछ, और मैं ट्रैफिक में फंस गया गुड़गांव, मैं 25 किलोमीटर दूर से आ रहा हूँ, मैं फंस गया ट्रैफिक में, लेट हो गया। ही वाज सो एंग्री, बट बिकॉज इट्स अमित टंडन द जेंटलमैन, हिज एंगर वाज आल्सो लेट हो गया यार तुम, बट आई कुड सी ही इज वेरी एंग्री अंदर। तो मैं अभी तक माफी मांगता रहता हूँ, सर वो जो 5 साल पहले हुआ था माफ कर दो प्लीज। वन कॉमेडियन वाज ओपनिंग फॉर मी, तो ये शो पता नहीं किसी कहां किसी नई वेन्यू में हो रहा था, हुआ ट्राइंग टू स्टार्ट ऑफ कॉमेडी, व्हिच लाइक when you know that they are like we'll start off comedy, they come with all these expectations ki har show ke liye 400 log aayenge and they'll buy this crazy amount of booze and that's not the reality. So I think this guy found out that the show is not good kyunki main set up kar raha tha wahan par, and like it's a very weird room, I don't want to tell the name or whatever, but the audience is straight, it's a box, aur is side pe bar khula hai, is side pe dusra bar khula hai, aur piche pata nahi pinjde ya kuch hai, and they are fucking birds making, I don't know what the fuck. And this guy finds out because I think a friend of his was waiting for him, and randomly I get a call from him saying, "Arey sir, main nahi aa paunga, meri gaadi breakdown ho gayi hai." I'm like, "Abhi what to do? No problem." And then I found out he was at another open mic. Like, at least if you're lying, like try. यार आप तो नाम जानना ठीक था और जाग गई है, नाम पूछेंगे अकेले में फिर। Okay, one says Pratyush bhai, love your content. Bhavin said says Chaube ji super fan, every punchline of yours is apt to be used in a meme. Is that the ultimate compliment? Thank you, bhai. More love and power. Thank you. Mihir Joisha says Devish, Pratyush or Garibo, Vipul Rivaldo. Just kidding, big fan. Garibo, Vipul Rivaldo, kaun hai? Akash, is that the insult? Pata nahi, main hi hunga shayad. Aur acha. Achyut Singh asks, Vikramjeet, what are your views about stereotypes in comedy? Oh, ho, ho. I'm releasing a research paper on that soon. Stereotypes to yaar kya hi hai? Achyut Singh bhi sardar hoga, toh he's, I'm guessing, naam se. So I'm guessing he's, that's his lived experience and that's why he's asking me. Hey yaar, chalte bhi hai, logon ke dimaag mein bhi hai, toh. कॉमेडियन है कि तुम्हें कितना यूज करना है कितना नहीं करता, मैं करता हूँ कन्वीनियंटली यूज, जब करना होता है, जब फन नहीं होता तो नहीं करता यूज। बट दिस इज अ रूल। ओके आकाश मेहता आस्क अ वेरी गुड क्वेश्चन, कुछ भी मेहता आस्क अ वेरी गुड क्वेश्चन। ओ बाय द वे जाकिर हैज अपीयर्ड एंड जाकिर हैज सेड प्रत्युष प्लीज सिंग। हो जाए भाई, हां ये तो जाकिर ने बोला है ना, हे हे तो गाए गाना तो पड़ेगा लेकिन ऐसे थोड़ा ऑफ पॉइंट हो जाएगा। गंदा सा है यार, प्रत्युष जेन्युइन अच्छा करता है यार, मतलब वो ये भी जो करता है वो एकदम अच्छा कर लो ना, दोनों उदित नारायण वाला साथ में कर लेते हैं ना, ऐसा कर लेते हैं। अबे यार मेरे को भी बस आ रहे साले, मैं जो गाने गाता हूँ ना वो एक्चुअली मैं अपना वीडियो नहीं डालता हूँ, मैं सामने डालता हूँ कि गाते समय ना बहुत गंदा मुंह बनाता हूँ, तो बंद कर देंगे आप लोग खुद लाइव में, पता इतना ज्यादा वो आता है अंदर से ना कि तो ठीक है ना, तेरे नाम ही है, इट्स ऑल योर कंफर्ट लेवल यार, इट्स नो प्रॉब्लम। गाना गाना प्लीज।
मैं पक्का कर दूंगा, बीच में अचानक से बात होती रहेगी कुछ बेहतरीन ओपिनियन वाली, मैं बीच में जाना शुरू कर दूंगा। ठीक है, नहीं गए तक तो कल डेड एंड का आर्टिकल आ जाएगा, कॉमेडियन रिफ्यूजेस टू सिंग। नहीं नहीं मैं पक्का गाऊंगा, मैं पक्का गाऊंगा इस लाइव में, पक्का चाहे जो हो जाए। और जाकिर भाई बोलिए रुकिए थोड़ी देर, ऐसे नहीं। हां वो है ना वहां पर। अच्छा तो कुछ भी मैं था आज आकाश में था आज क्वेश्चन फॉर द पैनल, दिस इज अ गुड क्वेश्चन, व्हाई डू यू थिंक दिल्ली कॉमिक्स हैव सच यूनिक वॉइसेस एज़ कंपेयर्ड टू अदर सिटीज, मुंबई माइक्स में एवरीबॉडी साउंड्स द सेम ओनली। आई डोंट थिंक एवरीबॉडी साउंड्स द सेम, बट इट्स अ गुड क्वेश्चन, आई थिंक देयर आर मोर यूनिक वॉइसेस। डू यू थिंक, डू यू एग्री और नो? मैं सच बताऊं तो अभी लोगों ने ना सिर्फ दिल्ली मुंबई देखा है, अब जूम ओपन माइक छोड़े ना दूसरे सिटी के भी लड़के सुनिए आप, अलग ही मतलब ऐसा लगेगा नहीं कि ये जोक आ सकता है, होता है ना सुनना कॉमेडी कर करके आप ये बोलेगा, बोल ही नहीं रहे वो। तो आप भुवनेश्वर के कॉमिक्स देखिए, रायपुर के कॉमिक्स देखिए, जयपुर के कॉमिक्स देखिए, वो दिल्ली मुंबई हो गया, मतलब होता रहेगा, मैं मना नहीं कर रहा, मैं चट गया हूँ ऑनेस्टली थोड़ा सा। मुझे बस एक चीज ये लगती है, जैसे मैंने बॉम्बे में अब थोड़ा टाइम रहा भी मैं, कि दिल्ली में एज अ सिटी एक कल्चर और फ्लेवर इतना ज्यादा है जो बॉम्बे में मुझे इतना नहीं दिखा, या तो मतलब मैं ज्यादा टाइम रहूं तो शायद मैं एक्सप्लोर कर पाऊं, बट जैसे और देखो हम पले बड़े भी दिल्ली में हैं तो, लेकिन अगर आप ये इधर एक मार्केट में खड़े हो जाओ आपको इतनी चीजें और इतने तरह के लोग दिख जाएंगे ना, आप बस खड़े होकर ऑब्जर्व भी करो ना, इतने तरह तरह के कैरेक्टर, इतने तरह के लोग, तरह तरह की हरकतें कर रहे होते हैं, सो इट्स जस्ट कि वो बैक मतलब हमारे बैकड्रॉप में बैकग्राउंड में इतना कुछ चलता रहता है यहाँ पे कि आई थिंक वो इन्फ्लुएंस भी करता है कि फिर हम किस तरह की बातें करते हैं या किस तरह से बातें करते हैं। जो मुझे बॉम्बे बहुत मेरे को थोड़ा पॉलिश शहर लगता है, जो दिल्ली थोड़ा उस मामले में थोड़ा सा रॉ है, विच इज व्हाट आई फील, बट हो सकता है वो बॉम्बे जो इफ यू गो टू प्लेसेस यू नो साउथ, वो बाइकला वाइकला, अब हम तो रहते हैं अंधेरी बैंड्रा में घूमते रहते हैं ना यार, तो अब उधर का क्या कल्चर है वो मुझे भी नहीं पता, पर मुझे एक बस ये दोनों शहरों में डिफरेंस ये लगा जिसकी वजह से शायद जो लोग जहाँ पले बड़े हैं, जैसे प्रत्युष कह रहे हैं कि जयपुर भुवनेश्वर, अब उन सिटीज के अपने कल्चर हैं तो वो कॉमेडी में निकल के आते हैं आपके। तो एक मुझे ये चीज लगती है कि दोनों शहरों के इस डिफरेंस की वजह से शायद लोग जो कॉमिक्स होते हैं उनके उसमें भी ये डिफरेंस होता है। एक हर जगह की एक लोकल बकचोदी होती है ना, वो जब आती है धनिया पत्ती की तरह तो मजा ही आ जाता है सुनने में, तो वो आ रही है छोटे छोटे दूसरे सिटीज से जो आ रही है, तो बड़ा मजा आता है सुनने में। और जैसे मुझे एक चीज ये भी लगती है कि ये हर कॉमिक के लिए, बॉम्बे दिल्ली वाली बात नहीं है, कि आप स्टैंड अप करने से पहले कितनी कॉमेडी देख चुके हो, तो फिर वो कई कई लोग बहुत इन्फ्लुएंस होके आते हैं, जैसे अब मैं ओपन माइकर्स को देखता हूँ, वो ऑलरेडी इतने इन्फ्लुएंस होके आए हुए हैं कि उनको 3-4 महीने तो ये डिस्कवर करने में लग जाते हैं कि वो ये तो हम कर नहीं पाएंगे यार, ये तो हम, और वो ऐसा नहीं होता कि आप कॉपी कर रहे हो, वो आप सबकॉन्शियसली इन्फ्लुएंस्ड हो चुके होते हो। बिल्कुल, वो तो अपने साथ भी होता है, जब बहुत साथ किसी के साथ परफॉर्म कर लो, कई बार ऐसे 24 स्टाइल में मुंह से जोक निकल जाता है में से, क्योंकि इसके साथ इतना परफॉर्म कर लिया है या इसको इतना देख लिया है, इसकी वीडियो कर ली हमने आपस में, तो तो वो वाली चीज भी होती है। और यार एक सिटी का कैरेक्टरिस्टिक भी है ना अवे फ्रॉम कॉमेडी, मतलब एक दिल्ली में वो जो जिस चीज से लोग दिल्ली से नफरत करते हैं ना, वो एरोगेंस, रूडनेस, ईगो, वो कॉमेडी में बड़ी अच्छी चीज बन जाती है, बिकॉज देन यू आर लाइक मैं तेरा बाप हूँ, मैं तुझसे बेटर कर लूंगा, एक हल्का सा वो है, नॉट इन अ नेगेटिव वे, बट एंड यू सीन इन एवरीवन हुज पॉपुलर टुडे, तू जाकिर ले ले, अभिषेक ले ले, जो भी है, सबने शुरू में कुछ ना कुछ डिसीजन ऐसे किए हैं, वे लाइक आई एम गोइंग टू डू दिस माई वे, जो होगा देखा जाएगा, और वो सबको है, इवन द वंस टुडे हु आर नॉट वेरी पॉपुलर, जो अभी भी जो जितने कह ले यार, जो भी ओंकार कह ले, आशीष सोलंकी कह ले, सबने वो है यार कि मैं अपने स्टाइल में कर रहा हूँ, एंड आई थिंक दैट्स अब That's because they don't look up to any of you guys or me or anyone कि इनसे काम मिलेगा, because एक तो कर सब stand up रहे हैं, at the most opening act मिलेगा, so they एक तो वो है कि हमें अपने दम पे ही करना है जो करना है, and plus city में वो है, बॉम्बे में यार cooperative housing societies भी है, लोगों को cooperate करके इकट्ठे चलने की आदत है, which is a very good thing, हमारे यहाँ पे सब कुछ सब अपने बाप है ना, कि नहीं मैं अपना show करूँगा, बस अपना venue चलाऊंगा, ये मतलब बॉम्बे की सड़क पे लड़ाई होती है, लोग रुकवाने आ जाते हैं। ये बॉम्बे है मतलब, और लोग ऐसे अरे लड़ो मत, सब एकदम सुलह करा के सबको घर भेज देते हैं 10 मिनट में, यहाँ भीड़ लग जाएगी, लोग वीडियो वीडियो बनाएंगे, फिर ये सब होता है, तो यार इतना कुछ हो रहा होता है ना आसपास। और वो फनी एक्चुअली सिंस आकाश इज द वन हु आस्क्ड दिस, मैं आकाश से ही बात कर रहा था, आई वाज टेलिंग हिम द मैन ऑन द स्ट्रीट इज मच फनियर इन दिल्ली, हां एनी डे, ऑटो वाला कह ले, दुकान वाला कह ले, हर कोई फनी है। अरे मेरे दोस्त सब गजब। But I also think it's because like itne saalon ke liye, right? I was thinking about the stand-up boom in general. Itne saalon ke liye, for literally years and years, there were very few stories coming from
cities barring Mumbai. Like, so there's so many stories already been told about Mumbai. So logon ko malum hai ki ha Mumbai mein aisa hota hai. And now as Pratyush also said, Bhuvaneshwar ka koi comedian, literally I remember there was some comedian in Bhuvaneshwar who opened for me and his set was okay. And then there was one punchline where I was like, what the fuck was that? That was great. I just think that's because of I think till about 2008 or whatever, the stories that we heard were largely Bollywood stories which were scripted, which were convoluted about what we think happens, not what actually happens. And now suddenly there's people directly telling you ki bhai aisa nahi hota, aisa hota hai. So I think that entire floodgates have opened on those stories of people being directly able to tell people ki yes, this is our point of view. I don't know if there's any validity to that. Okay, people are very excited. Abhi Akash Mehta is also saying sing sing. Zakir Khan says it's because of Canvas Laugh Club. Okay. Vivek Tajuja says, Akash, I loved you on Comicstan. Vivek Tajuja is a very nice man. Akash, loved you on Comicstan. Had so much fun watching when you would perform. Thank you for all the laughter. Yeah, so ek baar pata. Thank you, bhai. One of the comments that kept coming, and I'm sure you're used to this, is that I thought this is very funny, and I'm sure you read the comment. It's like, how can a person perform when this person has more followers on YouTube than three of the judges? I was like, yeah, and that time you still have way more followers than I do, but it's a relevant thing. So, but I think that it's a sign of strength to go like, yaar, this is a step up. So what was the decision that you are like, nahi yaar, mujhe karne ka hai. I have to go through the audition. Haan, ye meri kaafi dimaag aise ja raha tha us time. To season one ke liye audition ke liye call aaya tha, to maine mana kar diya tha. क्योंकि तब मैंने अपनी YouTube पे वीडियोस डाले थे और मैंने पहली बार खुद से एक टूर अनाउंस किया था जो मैंने खुद ही सेटअप किया था कि पुनीत पांड्या के साथ यहाँ पे बैंगलोर में किसी के साथ ये हो सो आई एम लाइक ये क्या शो है यार मुझे नहीं करना मुझे अपना टूर करना है मैंने वीडियो निकाले हैं उस पर 1 मिलियन व्यू आ गया है ये सब ना तो फिर जब सीजन वन बहुत अच्छा गया तो जब सीजन टू आ रहा था तब तक मेरी 3 वीडियोज थी यूट्यूब पे ठीक है बट मेरे साथ यही होता था कि जब वीडियो आती थी तो ऐसे 200 टिकट बिक जाते थे 250 टिकट बिक जाते थे फिर 3 महीने में कुछ नहीं होता था सो आई एम लाइक कि अब मैं यहाँ से ऊपर जाऊँ कहाँ कि मतलब हाउ डू आई रीच आउट टू मोर ऑडियंस सो ऑब्वियसली दीज OTT प्लेटफॉर्म्स आर एक स्टेप अप ही होता है आपके लिए क्योंकि उससे एक नई ऑडियंस आपको एक्सप्लोर करती है तो फिर मैंने डिसाइड किया कि मैं करता हूँ फिर मैंने बहुत कॉमिक्स से बात करी काफ़ी कॉमिक्स ने मना किया काफ़ी विक्रमजीत वॉज देयर ऑल्सो समर हाउस के बारे में डिस्कशन हो रहा था काफ़ी कॉमिक्स ने मेरे को बोला कि क्यों नहीं जाएगा जैसे सूरी ने ऐसे बोला कि क्यों नहीं करेगा पागल है क्या सोच भी क्यों रहा है जा तो ऐसे ऐसे ये थॉट्स आ रहे थे देन आई डिसाइडेड कि मैं जाऊंगा एंड आई एम वेरी हैप्पी कि मैंने वो डिसीजन लिया क्योंकि मुझे मुझे अगर कोई चीज़ रोक रही थी वो यही थी क्योंकि मुझे पता था लोग जितना बोलेंगे उससे ज़्यादा कॉमिक्स बोलेंगे लाइक मुझे वो कॉमिक्स जजमेंट वाला हो रहा था कि मैं वहाँ जाके बॉम्ब हो गया तो कॉमिक्स भी लाइक बताओ 2 मिलियन व्यू लेके गया वहाँ बॉम्ब होके आ गया तो यू नो वो वाली चीज़ बहुत बॉदर कर रही थी फिर मैंने कहा भाड़ में जाओ यार मैं करके आऊँगा और मैं अच्छे से कर तो पहले 2-3 एपिसोड जो थे ना अगर आप देखो भी वो शो लाइक पहले एपिसोड में मेरे को बहुत अच्छे नंबर मिले हैं और मुझे कोई आइडिया नहीं है मैं क्या कर रहा हूँ इट्स जस्ट कि मैं गया हूँ स्टेज पे मैंने परफॉर्म किया है मुझे नंबर मिले हैं मैं उतर के आके बैठ गया हूँ मुझे कोई मेमोरी नहीं है उस चीज़ की वो फीलिंग ही याद नहीं है मुझे कि जब मुझे नंबर मिले थे मैंने पहली बार उस स्टेज पे परफॉर्म किया था और ऑडिशन का अगर आप राउंड देखोगे मेरा हाथ ऐसे से कांप रहा है क्योंकि आई हैड टेकन सो मच प्रेशर ऑन माई सेल्फ कि भाई मैं फेल नहीं हो सकता वरना मेरी तो वाट लगा दी जाएगी मैं वापस कैसे जाऊँगा उन ओपन माइक्स में क्या मुँह दिखाऊंगा लाइक मेरे को ये सब थॉट्स आते थे तो इट टुक मी 2 या 3 राउंड उसके बाद आई एम लाइक फक इट अब मुझे करना है अब मेरे को कोई फर्क नहीं पड़ता है और वहां से फिर मेरा कॉमिकस्तान अगर आप 3rd राउंड के बाद देखो तो फिर मेरा वो शुरू हुआ कि मेरे को 2 बार या 10 मिला और मेरे राउंड्स बहुत अच्छे जाने लगे तो वहां से एकदम मैं फ्री हो गया था और कॉमिकस्तान की एक बहुत अच्छी बात है कि उस स्टेज पे ना इतना कंफर्टेबल फील हुआ कि मतलब मुझे जो करना था मैं वो कर सकता था मुझे कोई रोकता नहीं था मुझे जो चीज चाहिए होती थी वो मुझे दे दी जाती थी समझ रहे हो कि अगर मुझे कोई रिक्वायरमेंट है किसी चीज की सो इट फेल्ट लाइक जैसे मैं वो 2 महीने इतने अच्छे थे ना कॉमिकस्तान के इट्स लाइक कि आप कोई ऐसे प्रोजेक्ट में गए हो कॉलेज के या किसी बिजनेस के कि जो आप मन से करना चाहते हो आपको सब चीजें प्रोवाइड की जा रही है और आपको सिर्फ काम करना है तो मतलब कोई टेंशन नहीं वहां ना खाने की ना इधर उधर जाने की ना मतलब आपको कोई स्ट्रेस ही नहीं लेना है कि प्रोडक्शन में क्या हो रहा है आपको बस अपना काम करना है सब चीजें आपको प्रोवाइड की जा रही हैं और आपको जाके बस मस्ती करनी है तो वो 2 महीने मतलब ऐसे निकले थे इतनी अच्छी मेमोरीज हैं 2 महीने की बहुत मजा आया था मुझे शो में और मैं इसलिए भी जान जाता था जो हुआ मेरे साथ फिर कि जब इवन सेट पे क्या होता था मुझे याद है एक बार कुछ टेक्निकल फक हो गया था
तो अभीश ने ऐसे बोला कि ऑडियंस से पूछा कि आप में से हमारे कंटेस्टेंट्स को किस किस ने पहले कभी देखा हुआ है. किसी ने मेरे लिए हाथ नहीं उठाया, लोगों ने सुप्रिया के लिए हाथ उठाया, लोगों ने रौनक के लिए हाथ उठाया क्योंकि वो बॉम्बे के लोग थे. सो लॉट ऑफ पीपल, इवन इफ आई हैड व्यूज ऑन यूट्यूब, लॉट ऑफ पीपल स्टिल हैडंट डिस्कवर्ड मी. वो अभी भी है, लेकिन अगर अभी 10 मिलियन व्यूज है अभी भी 50 हो सकते हैं ना. तो इसीलिए वो अमेजोन पे जाने से ये हुआ कि सडनली एक नया, क्योंकि जब मैंने अमेजोन कॉमिकस्तान के बाद टूर किया तो उन लोगों ने मेरा यूट्यूब नहीं देखा हुआ था. तो जब मैं शोज करने गया तो दया लाइक कि हमने, वो बस मेरे उसके रेफरेंस मार रहे हैं शो के, उनको कोई आइडिया नहीं है मेरी दिल्ली मेट्रो की भी वीडियो है या मेरी कोई और भी वीडियो है यूट्यूब पे. तो फिर जब मैंने डॉग्स वाला वीडियो डाला तो वो अमेलगमेट हो गया सब. कि फिर मेरी अमेजोन और यूट्यूब ऑडियंस एक साथ होगी. फिर मेरे यूट्यूब पे कॉमेंट्स आने लगे, वी आर हेयर आफ्टर सीइंग यू इन कॉमिकस्तान और ये सब. तो मतलब वो हु इज वॉचिंग इन 2020. तो मतलब मेरे को तो बहुत अच्छा लगा था वो शो करके और मेरे लिए काफी फ्रूटफुल भी रहा. Vikram, why were you telling him not to go? Dude, it was obvious. In fact, the first thing I told him was ki dekh, I'll only tell you from my perspective. So, us hisab se le. So, I just like the whole indie vibe of doing things. You have all the control, all the things that we just spoke ki stand-up kyun achha lagta hai. And he was already doing well. Main to us hisab se keh raha tha. But I think wohi hai na, iska daulat, shohrat. So he was that, and I was like, dude, you're already filling up rooms. 200 log aa rahe hain tere, tujhe 400 chahiye, wo YouTube se bhi aa jayenge agle 2 saal mein, 1 saal mein. But it's a good thing he didn't listen to me. Uske baad usne kabhi advice bhi nahi li mujhse. But still I like you, Vikramjit, still. No hard feelings. Khosla saab, tu seedhe sandy kar deta yaar. Oh, ye to humne kiya hi nahi yaar. Yeah, but it's a good point about like ki sab arranged hai wahan par. You just have to come and do the show. That's a very good point. And I never thought of it that way. Ye bas tumhara jo 10 minute ka set hai us din ya whatever the 6 to 8 mein kitna 6 minute hai na kitna? Nahi 3.5 minute hota tha. 3.5 minute ha. So you just have to focus on that. Par maine saath mein ye bhi kaha tha, maine kaha dekh agar tu ja raha hai because obviously reasons jo hain jo phatega wo phatega baad mein, but then you have to win. Like, then you have to give it your all. You can't just be a Comicstan contestant, which is probably why he's saying is pe pressure bahut tha. Because obviously na pura everyone likes your jokes, you're already doing well, you're already filling 200 seaters at like what 500 rupees wagera, to tu ja raha hai to bhancho jeet gaya. Mere sath ek scene ye hota tha ki agar main hug dun, theek hai, agar main kharab kar dun to fir ye hota tha ki are isne ye 3 million wala ये इनके नए नए बच्चों के साथ ये ऐसे ऐसे ये कमेंट आते थे और मैं बहुत अच्छा कर दूं, हाँ तेरा तो पता ही था. तो मतलब मुझे कभी वो ही नहीं था कि लाइक अच्छा कर दे तो हाँ पता, ऑब्वियसली 3 मिलियन व्यू, और गंदा कर दे हाँ 3 मिलियन व्यू. मेरे लिए वो दोनों तरफ एक्सट्रीम्स में काम कर रहा था. तो I'll read out something interesting for you, which is that सुनील पाल, एहसान खुरैशी एंड राजू श्रीवास्तव. Like, I mean, if you were to rank those three comedians, you wouldn't rank them in that order. Or Laughter Challenge mein results to yehi aaye the na, which was like Sunil Pal was the winner, Ehsaan Qureshi was second, and Sarajit was third, which is highly unlikely. Like, I think anyone who watches enough stand-up is like, yeah, those two are good comedians, but not compared to Raju Srivastava. So, no, audience ko to pata hi tha, lekin. Haan, audience ko pata tha, but I'm saying just like that the format of the judging plus audience and it on the day also na like ha wo finale wale din bas finale wale din wali baat hai fir piche ka matter nahi karta na ha oho conspiracy ha ye dono roommates ki aapas ki par Pratish tu kar raha hai kya, tu karega kya? Pakistan nahi acha मैं करूंगा. अरे ऐसे बोलना नहीं चाहिए प्रतीश, नहीं यार एक्चुअली हालात बदल जाते हैं जिंदगी में. मेरा लाफ्टर चैलेंज जाने का नहीं जाने का भी वही वजह था और इसका भी. मैं क्या बताऊं, मैं यहाँ पे ना मेरा पूरा परिवार है, मेरे भाई भाई पापा मम्मी सब कोई बीवी सब कुछ, और मैं 3 महीने नहीं रह सकता ऐसे छोड़ के. मतलब लाफ्टर चैलेंज भी यही था कि आपको रहना पड़ेगा वहां, और कॉमिकस्तान में भी था आपको कुछ दिन वहां रहना पड़ेगा. मैं वीकेंड जा सकता हूँ, मैं शोज भी इसलिए ना इतना हफ्ते हफ्ते 10 दिन वाला नहीं लेता कि मैं नहीं कर सकता, मेरे को चाहिए कि घर आऊं, मेरी मतलब हो सब कुछ परिवार के, मेरे को मजा आता. मैं 3 महीने ये होता है जब सीने में दिल हो, दिल नहीं अभी मेरा ही अपना है, मैं मुंबई रह नहीं सकता 3 महीने. डूड आई रिमेंबर तो रह लेंगे वैसा है अभी तो मन. डूड आई सी अनदर थिंग आई मिस इज जो शुरुआत में 2013-14 वाले सीन थे, प्रवीण कुमार यू नो ना बैंगलोर कॉमिक, सो
मैं एक बार प्रवीण से पूछा, मैं कहा आप कैनवस क्यों नहीं करते, व्हाई डोंट यू कम टू कैनवस, एंड वेरी स्वीटली ही जस्ट लुक्ड, ही इज लाइक सर आई कांट लीव माय वाइफ एंड गो नो, आई गॉट वाह यार. प्लस आकाश ने भी YouTube से तो ऑडियंस बनाई ली थी ना, कॉमिकस्तान से वो एम्पलीफाई हो गई, बट तो YouTube से बन जाएगी जल्दी, क्या है वैसे मैं उतना मेहनती आदमी हूं भी नहीं कि एंबिशन लगे. मेहनती तो ये बिल्कुल नहीं है, मैंने जब मैं दिल्ली में रहता था मैं इसको इतनी बार मैंने इसको बोला भाई स्केच करते हैं, लिख लिख के भेजे हैं, हाँ देखते हैं, थोड़ा ऐसा हो गया है, थोड़ा आज वाइफ आ गई. जब मैं टीसीएस में था ना तब मुझे लगता था मुझे ऑफिस का काम शायद नहीं पसंद है, स्कूल में था तो लगता शायद मुझे पढ़ाई नहीं पसंद, अब मुझे समझ में मैं आदमी ही डीट हूँ. अरे गोली दे देता है यार, ये गोली दे देता है, ये पहले मिलके तारीफ कर देगा एकदम कैनवस में. अरे सुन तो क्या हुआ अभी ना, जैसे जब यहाँ आ गए थे गुड़गांव, तब अब शिखा का क्या आईबीएम में है वो, तो उसको वर्क फ्रॉम होम चला, वर्क फ्रॉम होम में कंपनी वाले बहुत काम कर रहे हैं, 12-12, 14 तो 4-4 बजे तक सुबह काम करती है, मैं अपना पिक्चर देख रहा हूँ, मलयालम मूवीज एक्सप्लोर कर रहे हैं आजकल, और बढ़िया 4 बजे तक पिक्चर देख के सोते हैं, और ये डेली चल रहा है, किस दिन मैं साइकिल खरीद के ले आ रहा हूँ, किस दिन मैं कुछ ले आ रहा हूँ, ये बहुत जरूरी है, मुझे लगता है एक माइक की जरूरत है, हमें माइक खरीद के ले आ रहा हूँ. या एक दिन ये बाल कटाने के लिए, बाल मैंने कटा लिए थे जाके, फिर बाहर आके थोड़ा स्टाइलिंग करा लेते हैं 1-2-3 वाला, तो यहाँ अर्बन क्लब वाला आया इसी रूम में लगा के बैठ रहा है बात कर रहा है, फिर मेरी मम्मी का फोन आया था शिखा को, मेरी वाइफ को, तो मम्मी पूछी कि गोलू क्या कर रहा है, तो कह रही देख लीजिए 3 महीने से ऐशो आराम की जिंदगी जी रहा है आदमी, बात करो बहुत प्रेशर यार लॉकडाउन में ना करियर खराब कर दिया, तो मैं तो हूँ मान चुका हूँ मैं ढीट मोटी चमड़ी हो चुका हूँ. विक्रम जी तू करेगा क्या? मैं करूंगा, अब मुझे दौलत शोहरत चाहिए, मैं कंटेस्टेंट भी बन जाऊंगा. भाई आप तो ऐसे बोल रहे, हम तो बिक ही गए जैसे कॉमिकस्तान में जाके, हमने तो कुछ अच्छा किया ही नहीं. क्या लग जाकिर भाई? अरे आवाज नहीं आ रही, आवाज नहीं आ रही, क्या आवाज नहीं आ रही जाकिर भाई? आवाज नहीं आ रही, आएगी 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 कह रहे हैं. हाँ आएगी. अबे नहीं तूने आफ्टर मूवी बनाई है, तू बिक कैसे सकते है? इतने व्यूज हैं ये वो, एंड देन इट्स लाइक यू फील दैट यू आर टेकिंग अ स्टेप बैक, एंड इफ इट हैड नॉट वर्कड आउट maybe, but I don't think if it had not worked out, like as you said, I still go by these every time I go through the ranking of a great laughter challenge, I'm like it there's so many things that matter. Hello Zakir. Hello can you hear me? Arey hello chal bas first class yaar, mere ko bahut maza aa raha tha aap logo se baat karke, matlab sun ke aap logo ki baat, to mere ko laga ki are join hi kar lete hain, matlab और सारे तो दिल्ली गैंग तो एकदम इंडिया हैबिटेट सेंटर बन गया आज. यही हमारा आईएचसी है. क्या चल रहा है, क्या चल रहा है, कैसे सब? मेरा पहला ओपन माइक था कैफे राठी में, तब 2 मिनट मिलता था, तो जाकिर भाई भी थे उसमें, और तब जाकिर भाई थे, मतलब पता तो था ही ना मोटा मोटा, वीडियो नहीं आया था बट पता था. तो मैं जाके जबरदस्ती आइस ब्रेकर करने के लिए इवेंट के बाद, जाकिर भाई आप और मैं तो एक ही कॉम के हुए. मुझे याद है. आप भी कॉमेडियन, मैं भी कॉमेडियन, यहाँ तो पोएट भी है, उन्हें क्या भाव देना. मैं आपका नाम क्या हुआ भाई साहब? मैं कहा नहीं वो नहीं, मतलब मैं भी कॉमेडियन, कैसा तुम कॉमेडियन हो? तो मुझे याद है इसका कोई तो वो ऑफिस कॉर्पोरेट में ज्यादा इसका जोर होता था कि मैं बड़ा, मतलब मुझे याद आ रहा है, बट ए ग्रेट कन्वर्सेशन गाइस, आई एम ऑलरेडी लाइक लविंग इट. यार पर 2 मिनट का ओपन माइक क्या होता था? 2 मिनट देते थे क्या लोग? जाकिर भाई बताएंगे क्या बात कर रहा है. 2 मिनट भाई तो वो कैफे राठी का एक फॉर्मेट था, तो उसको कॉमेडियंस के लिए बना भी नहीं था, वो था मतलब पोएट्री स्टोरीज या आपको कुछ कहना है तो उस टाइप के लिए था. और उस टाइम पे तो देखो लोगों को लगता है कि पोएट्री वाले अभी आए, पर एक्चुअली पोएट्री वाले पहले आए थे कॉमेडी के साथ. ये एक बड़ी खूबसूरत बात है कि हम ना बहुत जल्दी ओवरटेक कर लेते. तो वो उनमें हमने शुरू में घुलना मिलना चालू किया कि अरे थोड़ा सा हमें भी जगह दीजिए साहब, ये वो. और दूसरा क्या है कि कॉमेडी 2 मिनट में हो भी पाती है ना, और कविता के अलावा कोई और फॉर्मेट ना फेल हो जाता है 2 मिनट से कम टाइम में.
तो पर ये कि हमको उसमें ये सीखने को मिला कि खटखट अपना कैसे और दो मिनट मिलते नहीं थे, तो ये नया था, मतलब आप अगर अच्छा करते हो तो आपको करने देते लोग, वरना कविताओं में तो लोग ऐसी मनुष्यत फैला देते हैं और मैयत कर देते हैं, मैयत कर देते हैं बिल्कुल। और शुरू में तो दो मिनट भी कितना ज्यादा लगता है यार बनाने में, मतलब चार जोक मोटे मोटे लिखने हैं आपको, और कहां लिखा रहा है चार जोक शुरू में। और डूड तब तो वो भी था ना कि कैनवस में पहले 10 मिनट करो फिर 15 करो, और टाइट तो होना ही था वो 10 मिनट भी, तो एवरीवन एट दैट टाइम एवरीवन्स फर्स्ट 30 मिनट्स वाज वेरी टाइट, बिकॉज़ पहले 2 मिनट किए फिर 5 मिनट किए फिर 10 मिनट किए, वो अच्छा गया तो 15 मिला, आजकल शायद वो नहीं है ना क्योंकि सब सोलो ही करते हैं। नहीं नहीं ऐसा नहीं है, अभी भी है, हमें नहीं पता है बस। क्या बुड़ों वाली बातें कर रहे हैं। हाँ नहीं मुझे एक जो बॉम्बे दिल्ली वाला डिस्कशन था जो कि मेरा फेवरेट डिस्कशन है, गोइंग बैक टू दैट, मतलब दिस मेरे को वही लगता है कि यहाँ पे एक तो प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे एक आदमी जिसने मान लो कि अपनी जॉर्ज कार्लिन, सेलिब्रेटेड जॉर्ज कार्लिन को भी उतनी ही इज्जत है जितनी एक किसी नए बच्चे ने 5 मिनट लिख दिया है, ठीक है, उसको इतना चढ़ा देते हैं ये 5 मिनट लिखने वाले को, उसको इतना चढ़ा देते हैं, इतना चढ़ाते हैं, उसका करियर खराब कर देते हैं। उसको कॉमेडी नहीं करने देते बेचारे को, बिकॉज फॉर टू मेक योर हाफ एन आवर यू विल हैव टू राइट लॉट ऑफ शिटी जोक्स टू कंसोलिडेट दैट इनटू 30 मिनट्स। उसका अगर पहला 5 मिनट अगर थोड़ा यूनिक आ गया है फॉर एग्जाम्पल, तो उसको इतना एप्रिसिएशन, इतना एप्रिसिएशन, इतना एप्रिसिएशन मिलता है कि वो बेचारा अपना आधा घंटा ही नहीं लिख पाता। तो हमने मतलब कि जो दिल्ली बॉम्बे में जो मेजर फर्क है कि हमारे टू बी स्टार्स सब या तो टू बी स्टार्स अभी भी हैं या हो चुके हैं, ठीक है, यहाँ पे बैचेस बदल रही है टू बी स्टार्स की और उनमें से ब्रेकआउट नहीं हो पा रहा है कोई भी, क्योंकि इतना ज्यादा एप्रिसिएशन भी थोड़ा सा जो है वो कई बार वो बहुत नेगेटिव, मतलब वो एक होता है ना पौधा होता है उसको थोड़े पानी की जरूरत होती है, इन्होंने पूरी बाल्टी भर भर के पानी डाल देते हैं उसके ऊपर। और दिल्ली में तो एप्रिसिएशन होता ही नहीं है ना, दिल्ली में कोई किल कर दे आप स्टेज से उतरो खुशी खुशी और ऐसे 6 सड़े हुए चेहरे खड़े हैं आपके सामने। किसका था? अच्छा पाकिस्तान जीत जाए जो भी है, तो दिल्ली में जिसको तू चूतिया लगता है वो उसके बाद भी लगेगा और जिसको तू अच्छा लगता है वो तब भी वैसा ही लगेगा, वो ये बिल्कुल परफेक्ट बात है। और बाकी सिटीज जो हैं, बाकी सिटीज अपार्ट फ्रॉम दिल्ली मुंबई, उनमें वही है कि किसी को अप्रिसिएशन मिल ही नहीं रहा, तो वो लोग मेहनत ही कर रहे हैं कि उसी से होना है जो होना है, कुछ हो रहा है कुछ नहीं हो रहा है। सो यूनिक वॉइसेस अभी भी यूनिक वॉइसेस मेरे को, जैसे कि इस मामले में मुझे गुजरात के 2-3 लड़के मेरे को बड़े पसंद है, लाइक चिरायु मनन और ये अपना क्या नाम उसका नीला क्या, अरे उसका नाम कैसे मिस कर रहा हूँ मैं, माथुर, नीलाक्ष माथुर, हाँ मतलब इनका बड़ा डिफरेंट वॉइस है और प्लस इन लोगों के पास सामान भी और है, मतलब सो जस्ट बिल्डिंग अप मटेरियल इज वेरी इंपॉर्टेंट, यू माइट हैव ग्रेट थॉट्स बट दूसरा मेरे को ये भी लगता है कि दो कैनवस वाली जो बात मैं चैट पे लिख रहा था कि when there is a structure it definitely helps, कि there is a every second you need a 30 second। हमारे यहाँ पे दिल्ली में जब शुरू में हम लोगों ने शुरू किया था, जब मैं विक्रमजीत महीप भाई वगैरह हम लोग जब कर रहे थे, तब उस वक्त सौरभ भाई क्या हो रहा था कि कोई रूल ही नहीं है, कोई बता, कोई गाइडेंस ही नहीं, बेसिकली द लैक ऑफ गाइडेंस हैज इन अ लॉन्ग रन वर्कड इन आवर फेवर, वो भी एक मेरे ख्याल से शायद एडवांटेज रहा। नहीं पर मतलब उस टाइम ये क्या रहता था कि जितना परफॉर्म करना कर लो, लाइक जैसे वो जो था यहाँ कैनवस में कि एवरी 15 सेकंड देयर शुड बी अ लाफ, लाफ पर मिनट कितना है और ये उस तरह के जो रूल्स है वो डेफिनेटली आपको एक स्ट्रक्चर में तो बांधते ही है, जहाँ दिल्ली में स्ट्रक्चर ही नहीं है, ऊपर से यहाँ इतनी टेम्ड ऑडियंस है, दिल्ली में मतलब पब्स में कोई बंदूक ही लेके आ जा रहा है कोई, मतलब कौन सा था यार वो क्या नाम था उसका जो जीवेशु कराता था, बैरल्स वाज द क्रेज, मतलब बुलेवार्ड के बाद अगर कोई क्रेजी वेन्यू रहा तो मतलब वो बैरल्स था, मतलब उसमें मतलब गालियां लोग दे रहे हम दे रहे मतलब बराबर की, तो जब ये करके, अब आप सोचो कि जब हम ये करके आ रहे हैं, मतलब हम एकदम बिखरे हुए बार जिसमें लोग गिर रहे हैं है ना, वो हम किल करके आ रहे हैं, तब जब हम में से किसी को आप कैनवस दोगे, हाँ।
मतलब इतना बैठे हुए लोग, इतना मतलब सलीके से है ना, मतलब ऐसे, और उस दिन कोई आके बोले कि आज का ऑडियंस बहुत टफ है। ओ सौरभ, दिस यूज्ड टू हैपन अ लॉट जब हम लोग यूज्ड टू टेक अ फ्लाइट टू बॉम्बे ना 5 मिनट करने के लिए उस टाइम बाय ट्रेन। तो मैं चाहता था मतलब हर कॉमिक जो इधर ओपन माइक्स में बॉम्ब हो रहा है या जिसको कहते थे यार ठीक है, ऐसा नहीं था कि ये बहुत फनी है, वो अब एक तो रूम इतना अच्छा मिल गया कैनवस बॉम्बे वाला, सब कुछ ऑडियंस वगैरह, वो इतना किल करके वो खुद हैरान होके आता था कि भाई मैं वो शॉक होके आता था शॉक होके आता था कि यार बड़ा यार किल कर दिया यार वो हमको वो देख कर रहा था, होता था कि यार ये दिल्ली की ऑडियंस ही नहीं समझती किल करके आओ। बट हियर्स अ क्वेश्चन, आई इनिशियली थॉट राइट, जब ये स्टैंड अप जो भी बूम जो व्हाटएवर द वर्ड when it started, Mumbai and Bangalore had the most number of open mics. So Delhi mein, there was just nothing happening. And it was very frustrating from the outside POV because you could sense ki itna bekar ka politics chal raha tha us time pe between comedians and I don't know if that's actually what was happening. But I remember there was a long period jahan like Delhi's comedy scene was not really getting the credit or getting the platform in Delhi, in NCR. ऐसा था कि नहीं, or am I just not in the right places? नहीं, ऐसा तो नहीं था. I think what happened was suddenly everyone moved, right? Like, dude, before anyone had put out videos, like, dude, Summer House open mics, जाके को क्या ही बोलूँगा? Summer House open mics legendary होते थे. वो एक ही open mic में जैसे जाकिर आ रहा है, उपमन्यु आ रहा है, जिवेशु आ रहा है. एक के बाद एक किल हो रहा है, किसी कोई फेमस नहीं है, लेकिन नहीं, आई थिंक विक्रम जी इज टॉकिंग अबाउट द प्री 2015 पे, या हां कि उस टाइम नहीं हम तो प्रॉब्लम ये था कि लैंग्वेज शिफ्ट का एक शायद बड़ा असर रहा होगा इसमें कि दिल्ली प्रीडोमिनेंटली बिकेम अ हिंदी स्पेस एंड बिकॉज ऑफ दैट द एक्नॉलेजमेंट फ्रॉम द बॉम्बे कॉमेडियंस और द रीच जस्ट सडनली ड्रॉप्ड बिकॉज देन नोबडी वाज कमिंग फ्रॉम दिल्ली टू डू कैनवस. Really? हाँ, तो वो बैंगलोर से क्योंकि वो इंग्लिश वाले लोग आ रहे थे तो आई थिंक वो एक्नॉलेजमेंट रहा, पर क्योंकि हमको ये महसूस होता था कि हम बहुत किल कर रहे थे दिल्ली में, लाइक आई वाज सेलिंग 300 सीटर्स और जब मुझे किसी फेस्टिवल के लिए कॉल आता था तो मुझे ऐसा वो 20 वाला मिल रहा है और 20 ऑडियंस वाला मिल रहा है और एक मतलब बाकी लोग 9 शो कर रहे हैं, मैं एक ही कर रहा हूँ. तो मतलब मेरे को समझ आता था कि वो इट्स नॉट अबाउट दैट दे वांट टू लाइक दे आर डूइंग रॉन्ग विद मी, वो कुछ वैसा वाला नहीं, पर ये कि उनको मालूम ही नहीं है. उनको पता ही नहीं है कि यहाँ क्या हो रहा है. तो वो आई एम श्योर वो वी प्रोबब्ली वी फेल्ड टू रीच लाइक एज आर्टिस्ट या फिर लाइक मतलब इससे ज्यादा बड़ी बात क्या होगी कि 2015 में जब मैं बॉम्बे आया एंड आई डिड वन ऑफ माई फर्स्ट ओपन माइक्स इन मुंबई व्हेन आई वाज लाइक व्हाटएवर, मतलब दिल्ली से मैं अपना अच्छा काफी स्टिंट करके आया था एंड वन ऑफ द ओपन माइकर्स स्टिल ओपन माइकर्स वॉक्ड अप टू मी एंड सेड कि हे यू गुड, यू शुड डू इट रेगुलरली. तो मैं बड़ा शॉक हुआ था मतलब पहली बार में कि यार हमको बॉम्बे का जो बंदा कॉमेडी करने के बारे में सोच भी रहा है वो भी मालूम है ठीक है कि ये आएगा, ये ट्विटर पे ज्यादा ट्वीट कर रहा है, ये जरूर ओपन माइक पे आएगा, हमको वो भी मालूम है, और इनको मतलब इनको हम नहीं पता है, हम 5-6 साल से कर रहे हैं, मतलब हमारे दो स्पेशल हमने निकाल दिए हैं, उनको बिल्कुल ही अंदाजा नहीं है कि क्या हो रहा है. और एक चीज ये भी होती थी ना, हाँ सॉरी, नहीं मैं कह रहा हूँ, जस्ट टू ब्रिंग दिल्ली इज़ मीटर डाउन अ लिटिल एंड ऐड सम बैलेंस, दिल्ली में एक दौर आया था 6 महीने का, 1 साल का, वेयर एवरी ओपन न्यू ओपन माइकर वाज 1/3 जाकिर 1/3 उपमन्यु. दैट वाज द डार्क एज ऑफ दिल्ली कॉमेडी. फिर वो थोड़े फिर उसके बाद नए और आए, फिर अच्छा हुआ दोबारा से. I heard one comedian take down a heckler by saying अरे यार what is rhino called in Hindi? गेंडा. नहीं गेंडा नहीं था, कुछ और था सब उसका बच्चा, like he said something का बच्चा, and I'm like this is basically Jimenez's entire heckle retort and he did a series of it, like साले S के बच्चे, S के, you know how Jimenez used to do that, like and I'm like this is literally he just ripped out the joke format as a response. आगाज तो कुछ बोल रहा था. हाँ, मेरे को एक चीज ये भी लगती है कि मतलब जब जैसे मैंने 2014 में स्टार्ट किया था तो एक चीज, हमारे वहाँ दिल्ली में कैनवस तो बहुत ही लेट खुला है, आई थिंक 2016-17 में खुला था
तो दिल्ली कॉमिक्स अपने वहां तो जो भी कर रहे थे हम लोग फिर दूसरे शहरों में जाके भी ट्राई करते थे कि हम बॉम्बे खुद से जाते थे, हम बैंगलोर खुद से जाते थे जब हमारी वीडियोस भी नहीं थी, जस्ट टू सी कि हमारा कंटेंट या हमारा मटेरियल दूसरे शहरों में कैसे रिसीव किया जाता है। बट अब बॉम्बे से या बैंगलोर से दिल्ली बहुत कम कॉमिक्स आते थे ये चीज करने। तो जो जाकिर भाई बता रहे हैं कि जब जैसे आप परफॉर्म करने गए वहां पे उस बंदे ने इस तरह रिएक्ट किया, लाइक आपको पता है क्योंकि हम लोग जाते थे ना वहाँ, जैसे मुझे याद है कि मैं खुद ओपन माइक्स करने जाते थे, शोज भी नहीं, स्पॉट्स भी नहीं, हम अपने खर्चे पे ट्रेन में बैठ के ओपन माइक 3-3 मिनट के स्पॉट्स करने जाते थे। मैं बैंगलोर एक हफ्ते ही ले गया था, सब रूम्स में 5-5, 10-10 मिनट के स्पॉट किए। सिमिलरली बॉम्बे 2 बार आए थे, वीडियो तो उसके बहुत बार डाला। तो मतलब ये वाला चीज मैंने बहुत कम देखा था, जब तक कैनवस नहीं खुला था तब तक दूसरे शहर के लोग दिल्ली आते ही नहीं थे, ऐसे शोज करने आते थे पर ऐसे ओपन माइक करने नहीं आएंगे कि हम एक हफ्ता दिल्ली आ रहे हैं और हम सारे वेन्यूज में आज ओपन माइक करेंगे। एक और 2015-16 में जब कैनवस ने कॉमेडी करना, वो कौन सा रूम था, वो मैनहट्टन वगैरह करना चालू किया, तब पता नहीं एक बड़ी बेइज्जती होती थी हम लोग की, ठीक है, कि हम सेम रूम कर रहे हैं, सेम रूम किल हो रहे हैं, किल हो रहे, गंदे किल हो रहे, मतलब ऐसे 3-3, 4-4 मिनट के स्टैंडिंग ओवेशन आ रहे हैं फलाना टाइप का, चलो सही है, बढ़िया चल रहा है। हाँ, कोई बॉम्बे से आता था, ठीक है, पता नहीं कैसे करते थे यार वो लोग, कोई बियर की बोतल फेंक दे रहा है कोई गाली देके शो ही बंद करा दे रहा है, इतनी हर बार कोई नया, हर महीने एक नया स्टेटस दिखते थे, डूड दिल्ली क्राउड इज सो रूड। आई एम लाइक यार हम भी वही कर रहे हैं, हमारे टाइम पे तो कुछ नहीं बोल रहे ये लोग। मेरे को एक स्टोरी याद आई मैनहट्टन की, मुझे याद नहीं कौन कर रहा था, समबडी फ्रॉम बॉम्बे हैड फ्लोन डाउन और वो होस्ट कर रहा था, तो उस टाइम गणेश चतुर्थी थी उस दिन, बॉम्बे में बहुत बड़ी चीज है गणेश चतुर्थी ये गुड़गांव, हाँ। तो उसने होस्टिंग करते हुए शुरू किया, उसने कहा गणपति बप्पा और कोई नहीं बोला आधे लोग कंफ्यूज, आधे लोग मोरे बोल रहे, आधे लोग जय बोल रहे, आधे लोग बोल ही नहीं रहे। But this is a weird thing, man. Like traveling across the country, which I think like everybody who's a good comedian has done it. जब टूर किया था, रियलाइज की किस जोक पे लोग हंस रहे हैं एंड व्हाट पीपल आर चीयरिंग एंड ऑल दैट काइंड ऑफ स्टफ। So do you feel that sometimes like traveling across the world as a comedian, you start almost having like her show ek exit poll ho raha hai. And I'm not saying this politically, I'm just saying culturally, where you're almost getting, trying to understand which direction the world, like this abusive gaadi wale jo log hai, you know what I'm saying? It's a cultural thing. But I'm just saying that do you think that as a comedian, you almost feel like you're a cultural scientist? It sounds like a weird thing, but I'm saying, do you think that? मेरे को sensibility wise तो समझ में आता है कि यहाँ पे क्या sensibility है, यहाँ कितने पे बोल सकते हैं, क्या नहीं बोल सकते, वो तो समझ में आता है। हाँ। जितना travel करें उतना समझ में आता है कि हाँ दिल्ली में ये सब चलता है, बम्बई में थोड़ा सा ध्यान से, छोटे शहरों में थोड़ा सा और ध्यान से, या यहाँ सब कुछ चलता है, तो बड़ा वो ऐसा ये नहीं कर सकते, hierarchy नहीं बना सकते बड़ा शहर छोटा शहर, वो बड़ा डिपेंड करता है geography wise, बट हाँ ये sensibility तो समझ में आती है। मैं तो लोगों से ही बात कर लेता हूँ, जैसे जिन लोगों से शो ऑर्गेनाइज करा रहे हैं जो, तो मैं जैसे जो भी कि भाई तुम्हारे शहर में क्या हिसाब है, यू नो तुम लोग क्या फील करते हो, तो ओपिनियंस तो मैं तो ऐसे पूछ ही लेता हूँ, लेकिन मैंने ऐसे ऑब्जर्व नहीं किया कि अगर मैं बस ऑडियंस को देख के वो जज कर पाऊंगा कि नहीं कि भाई यहाँ क्या माहौल है, यहाँ कौन किसको क्या करता है, तो मैं तो इंटरेक्ट ही कर लेता हूँ सो दैट आपको समझ ही आ जाएगी, क्योंकि आप इंटरेक्ट करो तो आपको सडनली रियलाइज होता है कि यार ये लोग और हम लोग मतलब कितना अलग होता है, कोई इंसान क्या सोच रहा है आपको आइडिया ही नहीं होता है कि आप तो अपने ही उसमें रह रहे हो, फिर जब किसी और से ऐसे बात करो तो उनकी अलग ही, उनकी प्रॉब्लम्स भी बहुत अलग होती हैं, उनके नजरिए बहुत अलग होते हैं, तो मेरे को मैं तो उसी तरह कर लेता हूँ, मैं तो बात ही कर लेता हूँ। जैसे मुझे नॉर्थ से ज्यादा मजा बाकी जगहों पे आता है क्योंकि यहाँ तो सब सैवेज ही है ना हम तो मार ही लेते हैं, हम छूटते ही मार देते हैं सबकी वो वाली वाइब में मैं थोड़ा उतना कंफर्टेबल रहता नहीं हूं, हम तो हीरो हैं, तो मुझे बाकी जगह पे फिर भी लोग सुनते हैं, मजा आता जाता है। पर फिर दूसरा फायदा भी वो है ना, एक ये तो है ही है कि when the stuff you're doing, you try and make it more universal also. फिर वो ही कि अच्छा ये तो फिर सब जगह ही है, चलो this is more. वो ही it's a process.
मतलब वो समझ आता है कहाँ पे नौकरी करनी है कहाँ पे परफॉर्म मजा करना है। 60 मिनट होती है भाग जाऊंगा दौड़ता हुआ यहाँ से खाना छोड़ो रोल करके दे दो मेरा खाना मैं जाओ थैली में डाल दो पन्नी में डाल दो पन्नी में लगे भाई कैनवस गुड़गांव में खाना पैक करा दिया पता है। Do you guys have any stories of fights happening at open mics? Because Delhi, mein, like, I'm not saying that mahol tha, but like I've realized that every city has some place where anything could happen. Like it's not specific to NCR. Like this assumption that you have ki bhai NCR mein hi aisa hone wala hai. Like that guy throwing that beer glass at that comedian happened in Bangalore. Phir Bangalore mein ye hua ki some lady came and threw a beer on some comedian's head. न्यूज चैनल है इसलिए यहाँ का रस्ती में दिख जाता है। गया के पास गाँव था मेरा बिहार। हम लोग जब जा रहे थे ना तो वहां से फोन आता था कि बेटा अभी ना खिड़की के बाहर हाथ मत निकालना, पिछले ट्रेन से एक बारात आ रही थी खिड़की के बाहर से हाथ काट के ले गए थे वो लोग कंगन वंगन चुराने के लिए। तो इसके बाद आपको लग रहा है कि हैकलिंग का फर्क पड़ेगा किसी को हाथ नहीं काट रहे ना हैकल करो हमको दिक्कत नहीं। दिल्ली थोड़ा सा ज्यादा है ओवररेटेड तो यार पता नहीं इतनी तो मैंने लड़ाई नहीं देखी है, इतने अग्रेसिव ऑडियंस तो मैंने हाँ इतना भी कुछ है नहीं ऐसा नहीं देखा मैंने। आपको आपको ना मतलब मुझे ऐसा लगता है कि वो शायद क्योंकि हम लोग वहां रहते थे या हमको अंदाजा है उस मीटर का तो हमको समझ आता है वो कि इसका जवाब क्या है और वो हाँ। बात से हैंडल हो क्योंकि वो भी हाँ। बोल ही रहा है, वो भी मारने नहीं आया वो भी बोल ही रहा है, उसके बदले में आपको भी बोलना ही है हाँ। बात ही हो जाती है ना कि बहुत सारे जब बाहर के लोग जब दिल्ली आके परफॉर्म करते हैं ना वो रूल्स पे चले जाते हैं जबकि रूल्स की बात नहीं हो रही थी यहाँ पे। उसने कुछ बोला तू भी कुछ बोल दे हे यू कांट टॉक टू मी लाइक दिस डूड रियली यू आर एक्टिंग यू आर नॉट मतलब रूल थोड़ी चल रहे हैं तो माहौल है अभी देख ले उसको लग रहा है वो पार्टिसिपेट कर रहा है उसको लग रहा है कि वो भी है शो में तो उसको एक्नॉलेज कर दो या उसको पुट डाउन कर दो इन अ वेरी फनी वे कि उसको भी ऐसा लगे कि मतलब आई थिंक दैट्स एन आर्ट यू लर्न बाय परफॉर्मिंग इन दिल्ली कि इतने ऐसा फनी हो कि वो पुट डाउन भी हो जाए उसको खुद भी अच्छा लगे और बाकी लोग भी एंजॉय करें या फिर पूरी मार लो उसकी कि उसके साथ वाले भी उसका साथ छोड़ दें कि अरे भाई तू चूतिया रहने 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 तो वहां पे भी दब जाता बंदा। पर आप ऐसे करो कि तू चूतिया तेरा ग्रुप चूतिया फिर नहीं चलता ठीक है फिर आप पीछे के दरवाजे से निकलना You have to divide and conquer. Basically, that's the key. Said, yeah. मैं स्ट्राइकर में एक शो कर रहा था. I don't know if you guys remember स्ट्राइकर. Of course. Yeah. तो मैं पहला शो कर रहा था वहाँ पर. And I think this is the fourth or fifth comedy show there. तो स्ट्राइकर में क्या है कि ऊपर यहाँ बालकनी है और people लोग ऊपर से नीचे देख रहे हैं और यहाँ साइड में लोग हैं तो it's spread everywhere. तो मैं शुरू किया अपना कॉमेडी. And I have done shows which are terrible, so I know how to deal with hecklers, right? So I realized we had first half, फिर वो लोग बोल रहे थे कि भाई हम ब्रेक लेंगे F&B बेचने के लिए and then we'll have a second half. So first half, first 5 minutes I tried to do jokes and then I'm like fuck this shit. क्योंकि यहाँ से हैकल आ रहा है, ऊपर से हैकल आ रहा है, इस तरफ से हैकल आ रहा है. So the first half, 1 hour was just spent dealing with hecklers and putting them in their place ताकि वो second half में jokes. Which is a very interesting experience. And every comedian should have to go through it once to realize कि yeah, you should deal with this shit. जाकिर तूने क्रैक कर लिया था ना स्ट्राइकर, मेरे को याद है तूने एक वो तेरा स्टाइल स्ट्राइकर पे ये अकेला था who was not scared of स्ट्राइकर लाइक हां हो जाएगा बाकी सारे की नहीं यार लोग सुनेंगे ये कह रहा जाकिर हैड क्रैक्ड इट उस रूम में जाके सीधा लाइक यार मेरे को याद नहीं यार मेरे को मालूम था कि उनको क्या था कि उन्हें शुरू में चुल होती थी कि हम भी कुछ करने आए यहां पे। मैं 5 मिनट तक बोलते ही नहीं था कि तुम पहले तुम ही बोल लो ना तुम ही बोल लो कर ले फिर मैं बोलता था कि देखो यार ऐसा है ना मेरे को यहाँ पे आधा घंटा काम करना है ठीक है तुम भी आओ तुम भी अपने घर जाओ मैं भी अपने घर जाओ क्यों किसी का मूड खराब करना ठीक है हाँ और मैं बस ऐसे थोड़ा सा एक दूसरा क्या था कि वहां पे ना बेसिकली इनको चुप करा दो ये वाली बालकनी वालों को चूंकि क्या होता था कि ये वाली बालकनी के लोग जो बोलते ना ये सिर्फ हमको सुनता था एज परफॉर्मर्स और ये ऑडियंस को नहीं सुन रहा तो जब ये मरमर करते ना तो आपका बैलेंस हिल जाता है और आप ना अपनी पेस बढ़ा लेते हो कि अरे नहीं यू नो देयर इज अनदर स्टोरी देयर इज अनदर आप ऐसे करने लग जाते हो जबकि जो सामने लोग जो एक्चुअली तुमको ध्यान से सुन रहे हैं उनको अगर तुम उनको उनको स्टेज की सबसे सबसे घटिया बात यह है कि पता चलता है
लोगों को ना स्टेज पे जो भी आप कर रहे हो सब कुछ उनको फील हो जाता है कि उनको उसका मालूम चलता है. तो जब व्हेन यू थिंक द शो इज गोइंग बैड बट द ऑडियंस राइट इन फ्रंट ऑफ यू, इट्स लाइक जैसे बताऊं वो इंसेप्शन जैसा है कि पीछे कुछ और चल रहा है ना, और वो सिर्फ आर्टिस्ट को मालूम है और सामने नॉर्मल है बिल्कुल, बेचारे लोग सुन रहे हैं मजे में. तो बेसिकली आइडिया उसका ये था कि ये वाले क्राउड को इसको बोलो कि प्लीज आप लोग डिस्टर्ब मत करिए, और ये वाले क्राउड को इतना ज्यादा आप किल कर दो कि उनका ध्यान आप पे आ जाए. That's the plan, I think. कि सामने इतना किल कर दो कि वो लोग बोले कि यार क्या हो रहा है वैसे, ठीक है, और आधे घंटे में तो खत्म हो जाएगा, निकल जाएंगे फिर. तो अपन तो आकाश एंड प्रत्युष, आई वांटेड टू आस्क यू दिस बिकॉज़ विक्रम जी तू मुंबई में इतना ज्यादा शोज नहीं करता है ना वैसे भी, लाइक यू कम वंस अ मंथ और समथिंग लाइक दैट, ऐसा कुछ है? या डूड, लास्ट 1 एंड 1/2 इयर्स आई हैव बीन कमिंग एवरी मंथ फॉर अबाउट अ वीक. अच्छा, बट सो आकाश प्रत्युष, लाइक व्हाट आई वांट टू आस्क इज दैट what you guys are discussing about the transition from being in not hostile crowds but like tough crowds and tough environment. So did you actually feel ki when you came here and you performed you were like what? हाँ मैं मुझे याद है मैं पहली बार जब कैनवस बॉम्बे आया था तो ऐसे 3-3 या 4-4 मिनट के स्पॉट्स मिले थे वेदांग से, बहुत मांग मांग के वो भी. तो फिर वो था 200 लोग बैठे हुए थे वहाँ और मैं गया और एकदम 4 मिनट में एकदम वो हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया. तो मैं वापस आया, मैंने कहा यार इतना ज्यादा तो कभी भी नहीं होता था दिल्ली में कि ये लोग ये, और ये मेरी बोलने से ही हंसना शुरू कर दिया इन्होंने, वेट भी नहीं किया, मतलब इनको मेरी हर चीज फनी लग रही है. वहां साला कैनवस बॉम्बे में चम्मच गिर जाए, ग्लास गिर जाए आपके स्टूल से तो लोग हंस देते थे कि एक बार मेरी बोतल गिर गई शो से, तो मैंने ऐसे लुक दे दी, उसी पे लोग हंस दिए यार ये. तो फिर मतलब मेरा ये मानना है अगर दिल्ली में कोई जोक ट्राइड एंड टेस्टेड है वो हर जगह चल जाता है, ठीक है, पर अगर मैंने बॉम्बे में ओपन माइक में एक जोक बनाया ना वो मेरी दिल्ली में आके फट जाती करने में कि यार ये मुझे कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा सडनली यार. यार 4-5 बार तो ट्राई किया था वहां बॉम्बे में, पर वो इसका मानिक का है तो एक बिट है ना इस पे, लाइक आई वोंट डू इट, बट वो एक वो करते हैं कि दिल्ली में ऑडियंस की लाइक तू हंसाने आया हमको. दो तरीके के शो होते हैं, एक होता है जिसमें आपको जोक डिलीवर करना होता है, एक में आपको ऑडियंस भी संभालनी पड़ती है, मतलब सिर्फ जोक नहीं, हथियार भी लेके चलिए आप अपना, वो वर्चुअल गार्ड, तो वो है, मतलब कई जगह पे नहीं जरूरत पड़ती, सिर्फ जोक बोले निकल गया, मजा आ गया, कई जगह पे वो भी संभालो उसको, वो मार तक आपकी, वो दबा देगा आपको, खत्म कर देगा, चलता रहता. और वेट चीज ये होती है कि इवन बॉम्बे में भी जो लोग शोज देखने आ रहे हैं उनमें से बहुत ज्यादा नॉर्थ इंडियंस ही होते हैं. हाँ. तो मैं कह रहा हूँ तुम यहाँ बिहेव कर रहे हो, वहाँ क्यों मिसबिहेव करते हो, ठीक है, नेचुरल हैबिटेट. ये मतलब इवन मतलब मेरे जो दिल्ली के दोस्त हैं जो बॉम्बे में रहते हैं वो यहाँ के एकदम जेंटलमैन बन गए हैं, वो मतलब जैसे हाँ. ना वो सड़कों पर लड़ाइयां रुकवा रहे हैं, यहाँ वही करते हैं लड़ाइयां उतार के बाइक रोक के, और वहाँ वो लोगों की हेल्प कर रहे हैं, किसी को लाइन में आइए आइए आप लगी तुझे क्या हो गया साले, तुझे क्या हुआ है, तुझे क्या हो गया बे यार. दिस डिस्कशन हैज चेंज्ड इनटू दिल्ली बिचिंग, दिल्ली की बुराई करें चेंज कर लो टॉपिक, सबसे ज्यादा टिकट यहीं बिकती है भाई लोग. भाई मैं तो बहुत, मेरी तो बहुत बिकती है भाई, मैं तो जाकिर भाई आपको आपको कहां कोई रोक रहा है, जाकिर तेरा ज्योग्राफी से लेना देना नहीं है आपका तो ऑल ओवर वर्ल्ड. I think I'd let's change the topic. Akash Mehta asked me, he's like, what do you think is the sweetest crowd in India? Like, sweetest kuch audience hai kya? Wait, sorry, I'll just take one super chat and then ye 3-4 log ka kuch aaya hai. Gaurav Kapoor has commented, मुझे भी ले आओ, ले लो यार, बहुत मस्त लाइनअप है, मुझे भी इस पार्टी का हिस्सा बनना है. सबसे बड़ा ही है. Sending him the link right now. पर actually जब आकाश कह रहा था कि वो दिल्ली वाले जो दिल्ली में लड़ाइयां करते हैं वो बॉम्बे जाके वो हो जाते हैं, मुझे गौरव ही याद आ रहा था कि ये नहीं बना वहां पे वो, और ये वापस आ गया फ्रीडम. अभी गौरव कपूर को ना गाली पड़ी है बहुत ज्यादा, पता होगा आप लोगों को, और सबसे अच्छी बात है उस वीडियो के एक दिन पहले भाई ने व्लॉग डाला था, उन्होंने अपने पूरे घर का रास्ता बताया कि मैं अपनी वाइफ को छोड़ने जाता हूँ इस गली से, जाती हूँ इस गली से, मत आइए, मेरा वेस्ट दिल्ली में घर है, वो ये वाला मैट के नीचे चाबी पड़ी होती, सब बताया भाई साहब. Just 3 superchats and we'll continue. Amy Shah has said, keep it up. Thank you, we will keep it up. Abhijit Moore, first stand-up I saw live was Biswa in Manhattan. That dude, Manhattan was a fun place, man. Ankit Agarwal says, big fan of the panel, Pratyush, Akash, Vikramjeet and Zakir, big fan. Thanks a lot, guys. Thank you. Let's continue. I think Abhi Kapoor aayega.
यही बात कर रहे थे कि इतना बड़ा चूतिया यार तो गौरव का शुरू शुरू में लाइक ये अभिजीत और मैं बात करते थे लाइक भाई नया कॉमिक आया गौरव यार बहुत फनी है तो उसके बाद गौरव का फेमस था जब वो स्टेज से उतरता था ना वो पूछता था कैसा गया कुत्ता बना दिया सा सा के कुत्ता बना दिया कुत्ता दिल से ऊपर है ना तो मुझे याद है एक बार गौरव ने कोई स्टेटस भी डाला था कि लाइक ग्रेट शो थैंक यू फॉर कमिंग सोल्ड आउट वगैरह अमित टंडन ऑफ ऑल पीपल अमित ने कमेंट किया कुत्ता बना दिया तूने आसा सा के आ गया है आज का है लंबा हेलो हाय मैं सब सुन रहा हूं प्रति चतुर जितने रहता है और जिसने नहीं देखा या 3,000 लोगों तो और बता रहा है कि उस ब्लॉग में जाके कि जाके देखो हेलो कैसे हो सब लोग कैसे हो जाकिर सब लोग कैसे हो अच्छा आकाश से तो मिला ही था अभी और प्रतिशत तो मेरी रोज बात होती है कपूर तू भी अभी व्लॉग्स कर रहे हैं क्या हाँ मैं तो कर दिया शुरू मैं बनूंगा इधर दिल्ली में तन्मय मैंने सोचा दिल्ली में मार्केट बहुत खाली है हिंदी में ये सब टाइम पास करने वाली तो अब मैं सब कर दूंगा बट यस पर मस्त चल रहा है इधर आज वाला चैट तो यार दाढ़ी बना लिया कर भाई तू भाई तेरे को मेरे से दिक्कत ही कुछ ना कुछ लगी रहती है मैंने देखा है इतना बुरा लगा था ना हम लोग पी रहे थे बैंगलोर में बैंगलोर फेस्ट के बाद हम लोग लिफ्ट में थे ये मेरे मुंह के इतने पास था मेरे मुंह से भाई तू पास है ना बंदर लगता है 3 महीने नाराज था ये मेरे से तू बंदर कैसे बोल सकता है मेरे तेरे और गौरव गुप्ता में सबसे क्यूट मैं लगता हूँ हाँ भाई सबसे क्यूट एक सेकंड ना अभी मेरे को याद है गौरव मैंने जब तक तो गौरव के साथ कोई शो किया नहीं था एक इसने कोई इंस्टा स्टोरी डाली थी इसने अंगद के साथ कोई शो किया था चंडीगढ़ में और आफ्टर शो पार्टी में अंगद की स्टोरी में था ये भंगड़ा कर रहा है मुझे इसके साथ शो करना है मुझे मत दो पैसे मेरे को बस एक शो में डाल दो just keep talking I'm just going to get one of my children into the room lekin ye log kill bhi to itna kar dete hain ye aur gaurav gupta itna kill kare inko follow to kar hi nahi sakte gaurav gupta isko nahi kar sakte kill nahi yaar par aap log aisa nahi lagta ki jab pehle line up shows wagera hote the usme zyada maza nahi aata tha khub ha maine tune kara hai na yaar maine pehli baar show jab kiya tha to bombay mein mera pehla show hi gaurav ke sath tha ha ha mere ko bhi yaad hai are wo jo hum three wise men nahi nahi ek khar ye हफ्ते कुछ उसी पीरियड के अंदर ना बस फिर कहा It's like, a weird question. What is the like? What is the like? When you, it's very interesting to me about because when someone asks that, "Hey, brother, I want to stand up," my advice to them is usually to watch a lot of stand up and write jokes. And what I've realized over a time is that you don't need to watch stand up necessarily. Yeah. मतलब थोड़ा बहुत मतलब अगर आप इन्फ्लुएंस नहीं हो रहे हो तो देखो मतलब वो वाली चीज होती है और मैं तो कहता हूँ कि वीडियो मत देखो आप लाइव स्टैंड अप जाके देखो कोई पूछता है कि मुझे स्टैंड अप करना है मैं कहता हूँ तुम ओपन माइक्स में जाके देखो तुम ये सब अटेंड करो 9-10 तरह की चीजें फिर तुम लिखो सो यार तुम्हें समझ आए कि जो तुम यूट्यूब पे देखते हो वो वैसा नहीं है ना यार मतलब वो लाइव में क्या हो रहा है वो बिल्कुल ही अलग चीज है ना तो मतलब अगर किसी को देखना भी है तो मैं तो ये कहता हूँ कि तुम शो जाके देख लो यूट्यूब से देख के फिर उस तरह से सोचने लग जाते हैं वो दिक्कत हो जाती है One second, can I comment on, I don't understand why Gaurav Kapoor's house looks like a showroom at the back, like a watch showroom. हाँ यार, एक ही तो घड़ी है, एक ही तो घड़ी है। अरे सुंदर है हमारा देख रहे हो, साफ सुथरा बना के रखा हुआ है। और बता दे सब। ये वाला बेडरूम है इधर ही जाके गोली मारनी है सीधा यहाँ I think मेरी जो सलाह है अगर किसी को कॉमेडी करनी है उसकी है कि पहली बात तो ये कि अगर आप ये सलाहबाजी में लगे हुए तो ऑलरेडी लेट हो आप करने वाले लोग कर लेते हैं पहली बात तो ये दूसरी बात ये कि बात देखने की नहीं है बहुत सारे लोगों में
मेरे को जो सबसे क्यूट मोमेंट लगता है जब मैं पहली बार ओपन माइक करने आता है, तो दो बातें जो मुझे सबसे ज्यादा पसंद है, वो है कि वो कभी भी वो बात नहीं कर रहा होता जो उसको करनी है, उसके दिमाग में जो उसको लगता है कि कॉमेडी में चल रहा है वो बातें करते हैं, तो वो बेसिकली 3-4 साल पुरानी बातें करते हैं, मतलब हम जिन बिट से थक गए हैं, हमने जो रिलीज कर दी है वो वही बातें लेके आ रहे हैं अपने, कह रहे हैं यार आपने देखा है कि गाड़ी कैसे चलती है, या फिर ना हाईवे पे देखा कभी, कर लिया हमने इंजीनियरिंग कॉलेज में, पता क्या होता है, हम भाई निपटा दिया सारा, तू अपना कुछ नया बोल। दूसरी बात एक जो सबसे क्यूटेस्ट ऑफ ऑल है वो ये है कि वो शीशे में प्रैक्टिस करके आते हैं, उसमें कंगा पाउडर का डब्बा या डिओड्रेंट का डब्बा एज माइक सर्व करता है, तो उसमें उन लोगों को ये नहीं ध्यान होता कि माइक पास रखते तो ही आवाज आती, ठीक है, तो वो अपनी पूरे जोक की एक्टिंग वगैरह सब फिगर आउट करके आते हैं, और उसके बाद वो लाइव ओपन माइक में ना ऐसे कर देती है कि यार ये पता उसने मुझे क्या बोला, उसने मुझे बोला कि मेरे कॉलेज और स्कूल में और ऑफिस में तो सब हंस रहे थे, यहाँ क्या हो गया। मैंने एक महीने बॉम्ब होने के बाद ना जाकिर भाई से फीडबैक मांगा था एक दिन, और तब मैं पॉलिटिक्स और इंटेलिजेंट जोक्स, तो जाकिर भाई मेरे को बोलते हैं यार सच बताऊं तू स्टेज पे आता ना तो देख के लगता है कि तू अखबार भी नहीं पढ़ता होगा। ब्रूटल तो आपका भी होता है, बस थोड़ा सॉफ्ट होता है। नहीं मैंने एक बार जाकिर पता नहीं कौन से होटल में था था था, और मैं मेरी उस टाइम जॉब थी, मैं एडवर्टाइजिंग में था, तो मैंने जाकिर को मैंने कहा जाकिर यार ये कैसा लग रहा है, मैंने ये लिखा है, तो जाकिर ने इसी टोन में बोला, कहता है यार ये सुन के ना ऐसा लग रहा है कोई कॉपीराइटर ने जोक लिखा है तो इसको मत कर। मैं कहा मैं कॉपीराइटर तो हूं यार, कहता है हाँ इसको मत कर। अरे वो इतना रिटर्न, मतलब वो स्टेज पे है ही नहीं, वो इतना रिटर्न था, मेरे कहने का मतलब दोस्त। हाँ नहीं समझ गया, ऑफ कोर्स किसको परफॉर्मेंस लाइक बना उसको, बहुत पढ़ने लायक था वो। सॉरी प्रत्युष, सॉरी रहा वैसे थोड़ा सा। पर तू उसके बाद तूने पॉलिटिक्स का बंद कर दिया क्या पूरा, लाइक जैसे मैं ऑनेस्टली आई विल नॉट, मैं सच में अखबार नहीं पढ़ता था, वो तो ऊपर नहीं मोटा-मोटा सुनते हो, मैं अभी भी नहीं पढ़ता, मेरे को मजा नहीं आता, कट जाता हूं बिल्कुल। तो वही तो, जब मालूम ही नहीं है तो बेचारा क्यों मतलब मेहनत कर रहा है, तो क्योंकि सब लोग बात कर रहे हैं इसलिए ट्विटर पे जवाब देना चाहिए, वही तो फीडबैक काम किया जाके भाई का। प्रदेश तेरा वो जोक अभी भी है क्या, वो उत्तर प्रदेश में लोग छुपन छुपाई कैसे खेलते हैं? नहीं नहीं, और बोलना भी मसाले। अच्छा वो डालना। अरे बोल बोल भाई, बता तू प्रदेश को बोल पहले जाओ चुप रहो। चला रहा अंदर से, मुझे लगा वो तेरे पॉलिटिकल एरा वाले टाइम का जोक है, तो मुझे बड़ा पसंद था वो जोक। वैसे एक टाइम पे मतलब इन जनरल सबको एक टाइम पे एक बार को फील नहीं आती ऐसे बीच में, लाइक हम अपना अपना स्टाइल सब लोग कर रहे होते हैं और अचानक से किसी को पॉलिटिकल और इस पे कुछ भाषणबाजी में किल करते अगर आप देख लो तो लगता है ना यार मैं भी अचानक से दुनिया बदलूंगा यार। तो मेरे को याद है मैंने करुणेश को देखा था ऐसे किल करते हुए, तो मैंने कहा भाई मैं भी ऐसा करना चाहूंगा यार जिंदगी में, मेरे को भी, मेरे भी ओपिनियन है कुछ, मैं भी जरा संसार को संवार थोड़ा। अरे भाई इतना गंदा गया ना, इतना गंदा, मैंने कहा संसार संवारना छोड़ो, मेरे खुद के जो पैसे आ रहे वो भी चले जाएंगे। भगवान कसम ये YouTube लाइव नहीं होता ना, इतनी सारी चीजें बताने मिलती है। करने के बाद बोलो। ये तो बहुत होता है कि आप दूसरे का स्टाइल कॉपी करने के चक्कर में अपना बर्बाद कर रहे हैं। आई आल्सो मीन समथिंग टू द वर्ल्ड एंड आई खुद को लगता है कि मैं यार मेरे अंदर भी तो कुछ है बातें यार, मैं भी तो मैं भी बदल दूंगा सब कुछ, फिर करने जाओ तो जनता ना हम पे हंस रही ना कुछ कर रही। और मतलब मेरे को लगता है अपना ओपिनियन इतना स्ट्रांग भी नहीं होता है कि मतलब मेरे को लगता है हाँ कोई चल रहा उल्टा सीधा तो चलने दो, मेरा कुछ नहीं जा रहा। लोग लो पॉलिटिकल जोक्स पे लाफ आते हैं, जब हम ट्राई करते तो होता है ओ तो हम भी हो जाते हैं अरे हाय हाय बोल दिया भाई, बोल दिया हो गया। अबे बॉटम लाइन वही है ना कि एक तुम जो भी कोशिश कर रहे हो सेल्फ इम्पोर्टेंस से करने की, बॉम्ब हो गए तो अपने आप अक्कल आ जाती है, बॉम्ब ज्यादा देर तक नहीं हो सकते, कई लोगों को नहीं आती मेरे को। तो तुम्हारा कोई ऐसा हुआ है कि तुमने कोई गंदा वाला बॉम्ब किया है कहीं पे और उसके बाद तुमने ट्रैक चेंज कर दिया अपना? ट्रैक मतलब एग्जाम्पल ही देता हूँ, मेरा वर्स्ट एंड बिगेस्ट बॉम्बिंग एक्सपीरियंस था, मैं विपुल के लिए ओपन कर रहा था।
और उसके बाद जो है विपुल मेरे साथ डिनर करने आता था। पहले मैं बता रहा हूँ, पहले तू बताना अपना। मैं बॉम्ब हुआ था, ये स्टोरी मेरी है। उसके बाद ठीक है प्लीज प्लीज कंटिन्यू। अच्छा तो मैं, मेरे पास कोई स्टोरी नहीं, तू बता अपना। ठीक है तू अब बताना इसके बाद। तो मैं वही यार, नया नया ओपन माइक शुरू किया। अच्छा क्या था, विपुल ने पूछा होगा अमित टंडन या सीजे किसी से कि यार कोई 5 मिनट करने के लिए दे दो, तो उन्होंने मेरा बता दिया, मैं चला गया। अब ये था, उस शो से पहले 3-4 ओपन माइक मैंने किए थे जिसमें मैंने नया ट्राई किया था और वो अच्छे चले गए। तो मैं तो बादशाह कि मुझे पुराना ट्राइड एंड टेस्टेड तो होता ही क्या है 5 ओपन माइक, और मैंने कहा मैं नया करूंगा एपिसेंटर में 200 लोग, मैं कह रहा हूं मैं नया करूंगा बस। मैंने नया किया पर हुआ नहीं। तो मैं बॉम्ब होके साइलेंस फॉर 5 और 10 मिनट्स, पूरा साइलेंस। मैं गया तो विपुल कहता है बाद में, अरे यार ओपनिंग एक्ट का काम होता है कि वो रूम को 0 से 5 पे ले आए, तू तो 0 से -5 पे ले आया है। उसके बाद से मैं कहा नहीं, मैं ऐसी, मैं इतनी चौड़ में कभी कुछ नहीं करूंगा। मैंने एक बार विपुल गोयल के लिए एनसीए ऑडिटोरियम में ओपन किया था, जहां सौरभ भाई आपके लिए भी किया था। तो और वहां ना एकदम भर गया वो ह्यूमरस भी, उसके बाद उनका शो था, एकदम ऑडियंस हाउसफुल है और लाइटें वाइटें सब खराब है। तो मैं विपुल को बोला, मैं कहा विपुल भाई वो देखो क्या, अरे तो तू जाना यार, ये ओपनिंग एक्ट बियर करेगा ना ये सब यार। तो मैं स्टेज पे गया ओपनिंग एक्ट करने और मैं कह रहा हूँ स्पॉट जला दो, लाइट वाला ऑफ कर दो, ये सब मैं किया। फिर मैंने अपना ओपनिंग एक्ट किया और फिर मैं पीछे आया और फिर विपुल का शो देख रहा था, मेरा पीछे बैक स्टेज से फोन चोरी हो गया। मेरा फोन चोरी हो गया और मेरी गान फट गई। मैं कहा यार मेरा फोन, और उस टाइम कुछ पैसे कुछ नहीं होता था, नया नया मेरा मोटरोला का फोन था यार, मेरा फोन चोरी हो गया। और मैं विपुल को बोला, और विपुल ना उस टाइम अपने हाई में था, शो एंड किया फैंस के साथ फोटो खिंचा रहा, विपुल लाइक ओ अच्छा अच्छा अरे हाय गाइस हाय। फिर मैंने भी विपुल एंड में कहता कि चल आ जा आ जा फोटो खिंचवा लेते हम भी ओपनिंग एक्ट। तो मैं कहा ठीक है, और अब कुछ हो नहीं रहा है तो मैं गया और ऐसे विपुल ने हाथ रखा, कहता और करो ओपनिंग एक्ट। मैं कहा यार मेरा फोन चोरी हो गया। यार ये वो बताना डिनर वाला, मुझे कभी विपुल का अदर पर्सपेक्टिव नहीं पता चला, बताना क्या। डिनर पे मिले तो सब लोग, टीवीएफ के बाकी लोग भी थे दिल्ली के। ओ हाँ अरुणब भी था, अरुणब और वो अनंत जो अभी वो बाबा जिनको सब भाटू बोलते हैं, बहुत लेजेंडरी है वो, उनके नाम की मैगी है खड़गपुर में। ठीक है तो ये लोग सब, हम लोग बैठे खाना खाने, विपुल मुझसे पूछते हैं यार ये विक्रमजीत तेरा दोस्त है क्या। मैंने कहा हाँ, मतलब साथ में ही करते हैं सब लोग यार, तो उससे बात क्या करो तुम लोग। वो वाला नहीं बता पाऊंगा। तो कहता उन्होंने बोला कि जैसे कि ओपनिंग, उन्होंने जैसे कहा था कि ओपनिंग एक्ट का काम होता है कि वार्म करना ऑडियंस है ना, ये तो साला आइस कोल्ड करके चला गया। ऊपर से शो के बाद मुझे आके बता भी रहा है कि सॉरी यार मैंने नया कर दिया था। मैं क्यों कर दिया था यार नया। अच्छा मुझे अब याद आया, विपुल ने उसके बाद बोला, अब ये क्या था, ये बड़ा प्रोमोटेड शो था, तो अगले दिन गुड़गांव टाइम्स में उसकी और मेरी दोनों की फोटो आई थी। तो बाद में जब विपुल मिला, कहता है भाई मैं और अरुणव एयरपोर्ट पे थे, हमने एयरपोर्ट पे पेपर उठाया कि तेरी फोटो है। तो हम दोनों इस बात पे हंसते रहे कि भाई कल ऑडियंस में लोग आए थे गुड़गांव के, उसने उसको बॉम्ब होते हुए देखा है और वो आज पेपर में इसकी फोटो देखेंगे और वो अपने आप को सोचेंगे कि भाई ये जर्नलिस्ट वगैरह किसी की भी फोटो चाहते थे। उनका जर्नलिज्म से भरोसा उठ जाएगा कि यार ये क्या चलता रहता है कुछ भी। Can I tell you a story about watching Vipul bomb? मुझे बड़ा ऑडियंस चाहिए, तो दे लाइक अरे हाँ सर कोई टेंशन नहीं, आपको आउटडोर हम अरेंज कर लेंगे। तो आई थिंक इट वॉज मी एंड आई डोंट नो मे बी सपन आतोल व्हाटएवर। तो हम लोग ने 300 सीटर का ऑडिटोरियम किया एंड फकिंग कॉलेज शो, तो ऑब्वियस स्किल। एंड देन वी गो आउटसाइड, तो दे हैड अ मेटल बैंड और समथिंग आफ्टर विपुल। तो उन लोग ने क्या किया था कि दे पुट अ बैरिकेड 35 feet away from the stage. So stage itna itna bada, itna lamba, and 35 meters later is when the audience starts. So Vipul is trying his stand-up and it's impossible for the stand-up to work. And before going on stage, Vipul told me like, main bade bade audience ke liye perform karunga. And he's thinking. And I'm standing on the side of stage. Because I love to watch Vipul and he just looks at me like, Daj
जी की भी यही इच्छा है ना, दादा जी की भी यही इच्छा है ना, गो फॉर इट कह रहे हैं। अरे विपुल की तो एक और लेजेंडरी लाइन थी, पता नहीं कौन था, लाइनअप शो था कोई, तो कोई परफॉर्म करके आया ग्रीन रूम में, तो विपुल कहता है हाउ वाज इट, कहता है आई हैड फन, बट ऑडियंस आल्सो हैज टू हैव फन। नो हां ये बहुत चलता है। अरे यार लोग बॉम्ब करके जा रहे, गंदा बॉम्ब, मतलब खतरनाक टैंकिंग, और वो ऑडियंस के सर पर मर के चले जाते थे। तेरा ही तो काम है उसको समझाने का यार, क्या कर रहा ये था तो मेरी, और मुझे ये समझना था मेरी ऑडियंस नहीं थी, अरे हाँ। भाई ऑडियंस है वहाँ, शुक्र मना, तेरी मेरी के क्या चक्कर, तो क्या घर से मौसी जी को ही लेके आएगा क्या अपनी। ये जब ऐसे खुद बॉम्ब हो जाएंगे और फिर अगर आपने परफॉर्म किया और आपने किल किया तो आप पे डिस मार जाएंगे, अच्छा तुम्हें वही चाहिए, वो जो कर रहा था अभी, तुम्हें वही चाहिए। अरे तू करते ना, मैं भी ना, तो मैं भी नाचू क्या करके। अरे यार एक तो मुंबई में पता, ये आप लोगों को लगता है, मेरे को तो ऐसा लगता है मुंबई में, तो यार जब भी ऑडियंस में ओल्ड लोग आते हैं ना, जैसे 50-55 से ऊपर वाले आते हैं, उनको अलग ही जजमेंट चल रही होती है उनके लिए कि इनको तो ये जोक पक्का समझ नहीं आने वाले। हाँ, जबकि वो बहुत जबकि ज्यादा जबकि ज्यादा एंजॉय वो लोग करते हैं। फिर मैं और मयंक पांडे कॉर्पोरेट शो में गए जिसमें सिर्फ बुड्ढे थे और हम दोनों किल करके आ गए और हमें लगा हमारा कंटेंट कहीं डायरेक्शन में कंटेंट तो नहीं बना रहे, हम उसी के लिए कंटेंट बना रहे थे जिसको डिस किया जा रहा है। भाई साहब वो जो अंकल आते हैं ना जो छाती पे पैंट पहनते हैं, हाँ। वो शो टाइम से चालू कराते हैं, एक तो मुझे ये पता चला। उनके दवाई का टाइम रहता है तो उन्हें वापस जाके दवाई लेनी होती। गुड़गांव में बहुत होते हैं अंकल ना, गुड़गांव में रिटायरमेंट वाले लोग बहुत, तो हम आईएससी में भी बहुत आते हैं, टाइम में भी बहुत आते हैं, उनके मेंबर्स होते हैं ना वो, यहाँ तक पैंट बंदी होती है उनकी, ठीक है। 6:30 बजे शो में, वो 6:30 बजे मतलब वो अंदर बैठ के वो हो जाते हैं चलो म्यूजिक कर देते हैं वो म्यूजिक। ये निजान भाई एमसी जार्विस क्या है भाई, ये किसी और का लॉग इन अच्छा करके, क्या हाल चाल, बढ़िया बढ़िया, कैसे हैं? बढ़िया, मैं बोल रहा हूँ थोड़ी थोड़ी, हाँ सही आवाज आ रही, हेलो हेलो हेलो, क्या आ रही है आवाज आ रही है? See, this is already hostile takeover of Delhi comedians in Mumbai. Mumbai comedian show taken over. सौरभ तो चुप ही हो गए, सौरभ कह रहे कर लो ये, तो मुझे कुछ बोलने थोड़ी थोड़ी देर में सौरभ को निकाल दे क्या, मानव जरा होस्ट चेंज कर यार। ये क्या हाल चाल, क्या हाल चाल भाई लोग, क्या हाल चाल, क्या हाल चाल, मस्त मस्त मस्त। अरे सौरभ क्या हाल चाल, वेलकम टू सौरभ भाई, अभी वाईफाई ऑफ, वेलकम टू लाजपत नगर। सौरभ सही में चले गए, नहीं सौरभ एक क्वेश्चन, आप एक क्वेश्चन पूछ लो फिर जाओ बस। हाँ। मेरा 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 क्वेश्चन नहीं था, मेरा बस ऑब्जर्वेशन था दैट आई लाइक निशांत वेयरिंग अ कैप एट होम जस्ट टू इंप्रेस अस राइट नाउ, विद महा कूल रिटर्न ऑन इट। पर आपके घर में किसी ने मास्क क्यों पहना हुआ है? अरे क्योंकि कोई है यहाँ पर इसलिए। अच्छा अच्छा ओ, क्या गौरव बहुत ही बढ़िया काउंटर क्वेश्चन मेरे टोपी के जवाब में, ये दिल्ली गैंग, थैंक यू। वैसे व्हाट अबाउट द मास्क इन योर हाउस, हां फर्स्ट द बॉम्बे पीपल नीड टू आंसर दैट, दूसरे के घर में ताड़ है शर्म। सो आई गॉट टू आस्क, ये गौरव कपूर का कुछ लेजेंडरी स्टेटस है दिल्ली कॉमेडी की सीन में, लाइक एवरी टाइम द टू नेम्स दैट ऑलवेज पॉप अप इन एवरी कन्वर्सेशन इज विपुल गोयल एंड गौरव कपूर, सो आई एम क्यूरियस व्हाट दिस गौरव कपूर लेजेंडरी स्टेटस इज रिलेटेड टू। अरे तो हमने भी दोस्ती बना के रखा है सबसे, पहले भी नहीं सुना ये तो सबसे दोस्ती बना को, अरे हमारी दोस्ती, अच्छा हां दोस्ती बहुत है इसकी, इसकी इसके व्यवहार अच्छा है, इसकी लगा किसी के साथ दिए, ये क्या किया, ये हाथ में क्या किया, मच्छर को मारा, ओह ओह चैलेंज देखा, ये देख रहे हो, ये मेरे को भी लगा कील बिल पे कुछ चोट वोट खा गया है वो दिखा रहे, मुंबई पीपल एंड वायलेंस।
देखो जब तक मुंबई में रहना है तब तक मुंबई ठीक है, बढ़िया है, वरना दिल्ली तो बेस्ट है ही. सौरभ अपने घर में अनसे फील कर रहा, देखो उसको शक्ल देख रहा है. क्या पता एक दिन हाँ ऐसा हो जाता है ना कि मतलब जैसे एक बार मैं निशांत भाई, महीप भाई और चार पांच लोग और आ गए दिल्ली से, और हम लोग सब ऐसे बस ऐसे बैंडर में खड़े हुए थे. तो ही हमें इतनी वो आ रही थी कि चाटा मार देंगे किसी को. मतलब ऐसा लग गया क्या है रे, क्या रो रहे किरे. हाँ मतलब बैंड स्टैंड अकेले जाओ तो बड़ा सुंदर लगता है, दिल्ली वाले के साथ जाओ तो अबे देख वो देख क्या चल रहा है. चिप चिप मौसम हो रहा है यहाँ पे यार, ये क्या है, शाहरुख खान के घर के बाहर खड़े हैं, यही नहा रहे, यही धो रहे, देख कैसे चिपक रहा है, देख. अरे तो ना एक बार श्रेया ना मेरी मदर इन लॉ जब वो पहली बार मुंबई आई ना, मतलब शादी से पहले, तो ये था कि मुंबई आना है, मुंबई देखना है वैसे, तो उसको पहली बार लेके गई आपको समुद्र का वो दिखा के आती हूँ बैंड स्टैंड. और बैंड स्टैंड तो मतलब फेमस रहता है ना कि ये कार्टर रोड बैंड स्टैंड की सबसे सुंदर एक व्यू के लिए हर जो भी आया टूरिस्ट वहीं जाता पहले. तो उनको लगा मम्मी बहुत अप्रिशिएट करेंगी बैंड स्टैंड और वो फोर्ट वगैरह, तो लेके गई और वहीं वहां चल रहा था पूरा कपल का सीन वीन सारा. मम्मी मम्मी पूरी, तो मम्मी ने कही ये दिखाने, तू ये दिखाने लाइए मुझे यहाँ पे, चले ऐसे यही कर रहे तुम लोग मुंबई में आकर के. इतना नेगेटिव एक्सपीरियंस. ये तो मेरे साथ भी होता, पापा के साथ ड्राइव पे जा रहा था घर से, ऐसे सीलिंग का वो चक्कर है ना जो वो सीलिंग नहीं जा रहा भाई, वो तो क्या उधर तो लाइन से बाइक लगी होती खुले में, बाइक खड़ी और ऐसे. और मुझे समझ नहीं आता वो झाड़ी के पीछे क्यों नहीं होते. अरे झाड़ी है झाड़ी, अबे झाड़ी के सामने खड़े होते, वो झाड़ी है यहाँ वो खड़े और यहाँ सड़क है, तो किससे छुप रहे हो तुम, उस तरफ तो वैसे भी दरिया है, तो तुम उधर हो जाओ ना झाड़ी के. यार तब बैचलर में को बहुत दिक्कत है नहीं कपल लोग से, तुम लोगों साला रहना. हाँ यार सॉरी प्रत्युष भी बाइक पे था उस दिन, मैंने देखा था कीड़ा हो रहा है. प्रत्युष साइकिल साइकिल लेके खड़ा था. प्रत्युष ने छतरी खोल ली थी ताकि चेहरा छिप जाए, ऐसे ऐसे लगा ली थी. By the way, ये दिल्ली का टेकओवर अभी और बढ़ने वाला है. I'm getting messages from lots of comedians saying मुझे भी ले आओ. अरे फन, ये तो ऐसे ग्रीन रूम टाइप लग रहा है मेरे को, तो बहुत दिनों बाद ऐसे ग्रीन रूम वाली फीलिंग आ रही है. तो ऐसा ये गौरव वो वाला नहीं, जब अपन जब शो के बाद अपन खाना खा लेते हैं सब लोग. हाँ हाँ उसके बाद बस अब 6300 रुपए मिल जाए मजा आ जाएगा फिर. शुरुआत में रिमेम्बर लाइक जब हम लोग मतलब वेन्यूज को कन्विंस करने की कोशिश कर रहे थे कि भाई कॉमेडी करो. हाँ बोलना निशांत सॉरी. हाँ आई हैव अ वेरी लेजेंडरी ऑर्गेनाइजिंग स्टोरी बिकॉज़ इन दिल्ली इनिशियली इन द बिगनिंग डेज एवरीबॉडी वाज अ ऑर्गेनाइजर. या बिकॉज़ वी डिडंट हैव रूम्स टू रूम्स, यहाँ पे वो था नहीं कॉमेडी क्लब अपना वो कैनवस और जो भी उस टाइम पे वो सब था नहीं दिल्ली में, तो सभी ऑर्गेनाइजर थे यहाँ पे जितने भी उस टाइम थे मेरे ख्याल से सबने ऑर्गेनाइज कर रखा, विक्रम जितने भी कर रखा है. तो मैं और जाकिर हमने शो कराया कि हम भी खुद शो करेंगे ऑर्गेनाइज, क्या मतलब ऑडिटोरियम बुक करके करना ही तो होता, क्या होगा LTG ऑडिटोरियम एक दिल्ली में. तो हमने वो बुक कराया और फिर बोले अब इसकी वो परमिशन लेनी पड़ती थोड़ी बड़ी, जो हमें पता ही नहीं था कि वो प्रोड्यूसर क्या करता है. तो हमने खुद करने की जब वो शुरू किया तो भाई साहब हम लेने परमिशन पहले जाते हैं, तुम्हें NOC लेनी पड़ती है किधर फायर डिपार्टमेंट से, फिर लेनी पड़ती है पुलिस डिपार्टमेंट से, फिर तुम्हें जाना पड़ता है MCD के ऑफिस कि हम सब ये शो कर रहे हैं और सब सही होगा, ये करके एक एक परमिशन लेनी पड़ती है. तो भाई साहब हम ऐसे कर करके परमिशन, जाकिर वो भाई वहां से आगे थोड़ा सा बताना. एक वो होता है कि शो जब आप करा रहे होते हैं तो क्योंकि शो ना बड़े बड़े लोग कराते हैं ठीक है, तो उनके शो में बहुत प्रॉफिट भी होता है, तो थोड़ा सा एक जो है जो भी जो साइनिंग अथॉरिटी होती है उसका भी अपना एक हिसाब रहता है. तो हुआ ये कि उनको नहीं पता था कि ऐसे गरीब के लोग भी आएंगे. कहानी की इस दुनिया को जरूरत नहीं है, स्वयं साक्षात परम पुरुष पूरा कॉमेडियंस का पूरा यूट्यूब Amazon Netflix सब आ गया. कपूर वाला व्लॉग बताना. देखो मैं इस चैट में पता क्यों आया हूँ, क्योंकि मेरे अंदर ना मैं चाय बना रहा था और मेरे खुजल हो गई जैसे ये क्वेश्चन रेज हुआ ना कि जब भी कोई कमेडियंस की बातचीत होती है उसमें विपुल गोयल और गौरव कपूर का नाम क्यों आता है,
तो मुझे विपुल का तो नहीं पता आंसर, मैं गौरव का आंसर मेरे को पता, और वो ना मेरे अंदर फुलमिलाहट हो रही थी कि मैं बताऊंगा इसराम कौर का हृदय के नाम क्यों आता है। तुमने महाभारत में महात्मा विदुर का नाम सुना है? वो कौरवों के घर भी खाना खाता था और पांडवों के घर भी खाना खाता था और युद्ध में मरा भी नहीं खाता। इसकी सबसे बढ़ती हरामदा देखी ये भाई, ये सबका दोस्त है। और मेरे मामा जी कह रहे थे जो सबका दोस्त होता है बेटा किसी का दोस्त नहीं होता। सबसे भाई इसकी सबसे बात हो रखी है, कुछ तो शर्म कर ले। कल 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 रात को 8-11 बजे हमने साथ में शराब पी, आज देख कितना गंदा बोल रहा है। मैं बस ये बता रहा हूँ, अगर कभी ऐसी ऐसी प्रलय वगैरह आई ना कि सारे कमेडियंस मर जाएंगे और एक कमेडियन होगा जो जनरेशन को आगे बढ़ाएगा, तो भगवान आई थिंक गौरव कपूर को चुनेगा। मनु है ये, मनु मनु नहीं था, मनु ये भाई ये वो, इसकी सबसे बड़ी। सौरभ भाई बताओ ऐसे रेफरेंस बॉम्बे कॉमेडियंस कहां से लाएं? कोई चांस नहीं। ये महाभारत के, ये माइथोलॉजी के, ये वो है रमानंद सागर। ये स्ट्रीम खत्म होने के बाद मैं गूगल करने वाला हूँ कि जोक क्या था। तो अगर तुम्हें मुंबई कॉमेडियन से बोला उन्हें विदुर नहीं पता, लेकिन बाकी माइथोलॉजी कैरेक्टर पे इनपे जोक करते शर्म नहीं आता। को विदुर नहीं पता इनको, सोनाक्षी सिन्हा के भाई है सारे कॉमेडियन। यू नो व्हाट द बेस्ट पार्ट वाज, दैट आई टोल्ड माय वाइफ कि यार हां 12:45 ज्यादा से ज्यादा हो जाएगा, एंड आई टोल्ड हर 1:30 एंड शी इज लाइक टेक केयर ऑफ द किड्स व्हाइल डूइंग योर लाइफ। आई एम लाइक ठीक है, सो नाउ वी आर कलरिंग, इट्स वेरी एक्साइटिंग लाइफ। खाना बनाना है मुझे भी वैसे तो। कुत्ता कैसा है यार, तू क्या चल रहा है? बस सर यही सब है, घर पे बैठे हैं घर पे। गाइस मैं आपको एक बताना चाहता हूँ, गुप्ता की चोरी, अगर आप में से कोई हॉस्पिटल में एडमिट हुआ है तो आप क्या करोगे? अपनी सेहत का ध्यान दोगे? है ना, कि सेहत का ध्यान दे, रिकवर हो जाए फिर काम धंधे पे जाए। शायद कॉमेडी इंडस्ट्री में एक बंदा है जिसने हॉस्पिटल के अंदर एडमिट होकर के भी ग्लूकोज लगा हुआ था और शो आ गया कॉर्पोरेट। और गुप्ता ने एक हफ्ते पहले हॉस्पिटल से शो करा, ग्लूकोज लगे ग्लूकोज में, बेशरम जैसे। ये नहीं कि रिकवर जाए, कह रहा नहीं यार 50-60 हज़ार का सीन है आजकल, ग्लूकोज नहीं लगा। वैसे ही धंधा बहुत खराब चल रहा है, मैं थोड़ा कर लेता हूँ। हाथ ऐसे करके पूरा शो करा इसने बनियों के लिए। यार ये क्या गुप्ता, यार ये क्या ऑडियंस क्रैक हुई है एकदम अलग है। हाँ भाई समाज, अग्रवाल समाज, ये बड़े ये थोड़ा अलग ही ऑडियंस है। ये एक ने तो फोटो खिंचवाई थी मेरे साथ शो में, उसने अपनी दुकान पे लगा दी। यहाँ मनमोहन सिंह के साथ फोटो, यहाँ फिर मेरी, और फिर होती नहीं ऐसे देते हुई। एक ने मेरे को मैसेज करा, एक बनिया ने मेरे को मैसेज करा। एक तो बनियों को ये होता ना कि जो पूरा मतलब ये होता ना, तो केले ले जाएंगे तो दो कितने की दिया, अगर पूरे ले लूं तो कितने, उनको लगता है बल्क में ले लेंगे तो ज्यादा मिल जाएगा। तो मेरे को एक ने बोला कि आपका ना बार बार शो अटेंड करना पड़ता है, आप पूरा मटेरियल मेरे को भेज दो, कितने में दोगे? लोग भाई हमें तो नेटफ्लिक्स को दे रहे मटेरियल, मैं राम प्रसाद अग्रवाल को। डील साइन हुई है अग्रवाल साहब के साथ, डील साइन हुई है। कह रहा पूरा मटेरियल कितने में दोगे आप बता दो। तो आप दे दो ना, नॉन एक्सक्लूसिविटी वाला कॉन्ट्रैक्ट रख लेना उनके साथ। अरे ये सब वर्ड समझ में नहीं आता, नहीं एक्सक्लूसिविटी और ये सब। उनको ये बोलते भाई साहब बायना कर दे जरा। उनको ये कहना है कि मैं आपको भी दूंगा, पर ये मेरा जो है ये मैं बनाता रहता हूँ, और गौरव कपूर, गौरव गुप्ता की स्टोरी में कहां बीच में आप ला रहे हो, तो बेसिकली हमें परमिशन दी नहीं, उसने परमिशन नहीं दे रहा वो हमको ना, और वो हमको वो सब कर रहा है कि नहीं कल आ जाना। हाँ वो 2-3 दिन तो लगेंगे, मतलब एकदम उसने रोक दिया मतलब माहौल ना पूरा। और हमारा शो आ रहा है संडे को, शो है वो कह रहा है मंडे को हम गए तो कह रहा है बुधवार को आना, बुधवार को कह रहा है फ्राइडे को आना, फ्राइडे को तो मतलब ऑफिस बंद हो जाएगा, संडे को तो शो ही है, मतलब क्या कर सकते हैं हम। तो हमने उस पर सारे हथकंडे अपने, मैंने उसको बोला, मैंने कहा सर आप क्या हमको इसलिए नहीं दे रहे हो क्योंकि हमारे पास पैसे नहीं, क्या आप हमको इसलिए नहीं दे रहे हो क्योंकि हम गरीब हैं? फिर भी नहीं माना। फिर मैंने बोला क्या सर आप इसलिए नहीं दे रहे हो क्योंकि मैं मुसलमान हूँ? वो किसी बात में नहीं आया यार। ऐसा ऐसी कोई बात, उसको चाहिए थे 500 रुपए, हमारे पास वो भी नहीं थे यार, थे ही नहीं। लेकिन वो शो हो गया, वो लेटर आज तक नहीं आया बाय द वे। उसने हमने फोटोकॉपी, हमने एक किसी और को 200 रुपए देके फोटोकॉपी ली थी, किसी और भले मानस ने फोटोकॉपी निकाल के दी कि वो तो देगा नहीं, ऐसा करो मैं फोटोकॉपी देता हूँ, वो दिखा के हमने शो करवाया भाई साहब।
आज तक वो कागज हमारे तो पते पे नहीं पहुंचा भाई। और लेटर सामने, जैसे लेटर तैयार है, उसने बोला ये कुरियर होगा। मैंने बोला ये जिसका नाम है मैं यही हूँ, मेरा ही एड्रेस है वो, ये रहा मेरा आईडी कार्ड, मेरे को दे दो। बोले नहीं सर, रूल है पोस्ट ऑफिस से जाएगा वैसे ही जाएगा, आपको हाथ में नहीं दे सकते। तो भाई साहब हम खड़े, और हमने तब पहली बार एक्सपीरियंस किया था। वो हमारा ऑर्गेनाइजिंग का स्टार्टिंग का ये था। फिर हमें थोड़े ऑर्गेनाइजर्स की इज्जत थोड़ा करना ज्यादा शुरू कर दी। उसके बाद मैंने भी अक्षरा थिएटर खुद से बुक करा आगे शो करने की कोशिश की, तो उन्होंने कहा एनओसी लाना पड़ेगा। तो मैं गया वो टैक्स ऑफिस, और ये मतलब 5-6 साल पुरानी बात है। तो अब मैं अभी ऐसा दिखता हूँ तो आप सोचो तब तो कोई भी सीरियसली नहीं लेगा ना मुझे। वो भी टैक्स के ऑफिस में अकेला, तो मैं डॉक्यूमेंट वॉक्यूमेंट लेके घूम रहा हूँ और मैं लोगों से पूछ रहा हूँ। फिर तो उसने कहा परसों आना, वो सेम चीज की ये दे जाओ। फिर और मैंने कहा परसों करने क्या आना, आपने ले तो लिया आज सब, मैंने परसों फिर आना ठीक है। फिर मैं आया, फिर उसने पूरे दिन बिठाए रखा मुझे, कुछ बता भी नहीं रहे, बताते भी नहीं ना कि आप मतलब हमें तंग करना चाहते हो, हमें बता दो तो हम बाहर समोसे खाएं 3 घंटे। हम बैठे हैं वहां, उतरे में रोहित गौर आ गया वहां पे ठीक है। तो वो कैनवस की रिश्वत देने आया हुआ था ठीक है। तो वो उनका उसको वो जानता था रोहित, कैनवस वाले कहीं पैसे देते थे। आज मैं चैन की नींद सोऊंगा कि कहीं तो उनके भी पैसे लग रहे थे। तो रोहित का परमिशन लेने आया हुआ, तो मैं रोहित को बोला, मैं कहा भाई मेरा अक्षरा बुक करना है वो। तो रोहित ने कहा अच्छा मैं बात करता। तो रोहित ने उसको ऐसा किया कि, और रोहित ने भी ऐसे किया, सर ये नया लड़का है सर, सर प्लीज इसको दे दो सर, सर ये बेचारा, सर ये बेचारा। तो उन्होंने कहा अच्छा जानते हो क्या, हाँ ये ले। तो उन्होंने इस तरह से लेटर दे दिया था मेरे को। ओ भाई। पर लकीली हम लोग को ये फायदा रहा ना, मतलब मैं गुप्ता प्रतीश वगैरह, हमने आई थिंक अभी ऑर्गेनाइजिंग, हम 4 साल बाद आए मतलब इस सीन में, 3-4 साल बाद ना। मतलब आप लोगों ने कितना 2010-11 से स्टार्ट करा था ना, 2011 और तब तो, और मैंने तो 14 में किया। अच्छा 2009 हाँ, तो हमें तो मतलब ऑर्गेनाइजिंग वाला अभी तक तो कभी नहीं, वो प्रेशर लकीली किसी भी सिटी में नहीं आया ना, दिल्ली में आया। देखो एक दिल्ली में एक बहुत क्यूट ऑर्गेनाइजर है ठीक है, वो इतने शोज खराब कर चुका, वो इतने शो खराब कर चुका। पंचलाइनर मैं नहीं, नाम मैं नहीं ले सकता, मतलब वो इतने शो खराब कर चुका और वो बहुत कैजुअल है इस बारे में ठीक है। तो उसने मुझे एक बार फोन किया कि हाँ जाकिर भाई वो एक शो करना है, मैंने वो पैटियो, पैटियो नहीं क्या नाम था उसका, इम्परफेक्ट वो ऑस्कर्स विलेज में, क्या वहां पे मैंने शो बुक कराया, आप आके कर दो। हाँ, तो मैं, तो मैंने बोला, मैंने कहा मैं तो उसके पहले किसी और का शो था, मैंने बोला पहले मैं वो शो देखूंगा ठीक है, उसके बाद मैं तेरे को बताऊंगा ठीक है। तो मैंने देखा शो में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स और कुछ भी नहीं, अरेंजमेंट और सब ना ठीक है, और किसी का भी शो था 10 मिनट में शो खत्म हो गया और ये सब सब। अगले दिन उसने मुझे पूछा कि फोन किया कि सो मैं 9 तारीख बुक कर दूं आपकी। मैंने कहा देखिए मैंने कल शो देखा है और बहुत ज्यादा वो नहीं था, कुछ भी उसमें हुआ नहीं, मतलब कुछ अरेंजमेंट नहीं थे ये सब वो सब। तो इसका जवाब क्या है कि आप बोलोगे नहीं नहीं मैंने बात कर ली है ना, इस बार सही हो जाएगा, सब हो जाएगा। उसने बोला, मैंने लगा यार इतने खराब अरेंजमेंट तो मैं शो नहीं कर पाऊंगा। तो उसने बोला हाँ भाई मेरे को भी लग ही रहा था। मैंने कहा अरे वो मेरे से पहले कन्विंस था कि हाँ वो तो उसे हर डूबती पंचलाइन पे आपका चेहरा दिख रहा होगा, अरे गया कल का बुकिंग गया, पक्का गया। अरे पंखा टूट गया क्या, अरे जाके क्या कह रहा है इसको। यू आर इन कहां, गाजियाबाद में क्या, तू कहां पर है? कौन मैं? नहीं गुप्ता सॉरी, मैं कौशाम्बी हां गाजियाबाद। अच्छा तो बट यू स्टार्टेड इन दिल्ली ओनली नो, मतलब स्टैंड अप पहला शो वगैरह तो वहीं पर था। मेरा वही है, दिल्ली वही है पूरा है, वो एनआरसी है, वो मतलब एनसीआर सॉरी। हां बट आई एम सेइंग इन प्रॉपर स्पेसिफिक्स राइट, इट्स लाइक सेइंग ठाणे एंड मुंबई। ए निशांत ये एक ही चीज है उधर। मेरा तो पहला ओपन माइक बहुत ही गंदा था, वो तो मतलब वो माइक भी नहीं था, वो मैं पता नहीं क्या करके आ गया था। वो मैं एक्चुअली ना अपने खानदान वालों को हंसाता रहता था, सनसनी वाली कैरेक्टर बन के कोई और से देखिए। तो मेरे को पहला ओपन माइक मिला समारोह उसमें, और मैं अंजाम से बेखबर कि ये सब नहीं करना होता स्टैंड अप में। और मैंने देखा कि वहां का ऑर्गेनाइजर मानिक माना है, और मुझे ये भी नहीं पता मानिक माना ऐसा अजगर है भाई, अगर तुमने उसको छोड़ दिया तो वो तुम्हें पूरा लपेट के तुम्हारा गला घोट सकता है। तो मैं चढ़ गया स्टेज पे, मैंने कहा ऑर्गेनाइजर पे जोक मारूंगा ताकि सब हंसे ठीक है। मैं ऑर्गेनाइजर पे शुरू किया, गौर से देखिए मानिक माना को, ये हर ट्यूसडे ओपन माइक करता है, सब कुछ कर रहा है, सन्नाटा। चार दोस्त में लेके गया था उस समय, ब्रिंगर था, चार लोग लाने थे आपको समारा उसमें। तो माने क्यों देख रही हूँ कि इसका करियर कैसे तबाह करूंगा मैं, ये फांसी लगाएगा ये क्या करेगा आगे, देखता हूँ मैं इसकी कैसे नियति तैयार करता हूँ। कोई बात नहीं, तू ये आखिरी 3 मिनट होंगे तेरे, मैं कर आके आया, एक दो लाफ थोड़ी बहुत आई, और उसके बाद मेरे को सब लोग यही समझा रहे कि बेटा ये नहीं होता स्टैंड अप। वहां अमित शर्मा जी थे, मनीष त्यागी, जितने भी कमेडियन थे, पहला था आपका? मैंने कहा हाँ।
मतलब मेरी परफॉर्मेंस दिख रही थी कि पहला ही है मतलब और मैं पूरा कोट वोट पहन के आया, मुझे लगता क्योंकि मैंने देखा था लाफ्टर चैलेंज उसमें सब लोग कोट पहन के आते थे और पूरे एकदम माइक को ऐसे, तो मेरी अगर तुम फोटो देखोगे आप समझ आओ उसमें वो माइक मैंने ऐसे लगा के स्टैंड पर पूरा यूं कोट वोट पहन के एकदम यूं तो मेरे को रजनीश कपूर जी बोले, रजनीश कपूर जी बोले इस तरह से मत ड्रेस हुआ करते पागल, यू हैव टू ड्रेस कैजुअली, इट्स अ क्लब, तो क्या कोट वोट पहन के आ गए हो, प्रूव योरसेल्फ। उन्होंने मेरी और मार ली और वो तो मतलब खुद रजनीश के लिए जो ओपन करते थे वो बेस्ट स्टोरीज होती थी। रजनीश कहता बैक स्टेज जब वो एडवाइस देते थे लेकिन ऐसा वेरी न्यू नर्वस कॉमिक तुम्हारे लिए काम नहीं करता था, तो मैं एक बार ओपन कर रहा था उनके किसी शो पे, तो कहते हैं तू क्या कैसे शुरू करेगा, मैंने कहा मैं यही पता करूंगा मेरे पास 5 ही मिनट है वही करूंगा, वो मत कर, मैंने कहा पर मैं क्या करूँ फिर, कहते हैं वो यहाँ बॉम्ब हो जाएगा, तो मैं ये करके फिर अगली बार स्टेज पे जा रहा हूँ बॉम्ब करके। उसके बाद रजनीश ने कहा कि नहीं तो पहले ही बोला था मैंने फिर को मत करिए। एक बार एक शो था जिसमें रजनीश और कोई और कॉमेडियन ठीक है और जो उनके पहले कॉमेडियन थे वो बिल्कुल फ्लैट बॉम्ब हो गए ठीक है, एकदम फुल सन्नाटा ठीक है, बिल्कुल मतलब पिन फकिंग ड्रॉप साइलेंस कि लोग पिन भी नहीं दिख रहा है कि कहीं ऐसा ना हो कि इसको लगे यही हमारा रिएक्शन है ठीक है, इतना साइलेंस। उसके बाद बीच में कोई आया और उसके बाद रजनीश ने बहुत किल किया, उन्होंने बहुत किल किया, अब हम लोग सब वापस जा रहे हैं और ना इतना बॉम्ब होने के बाद भी कॉमेडियन ना फ्री हो जा रहा है रजनीश से, बार बार कुछ कुछ बोल दे रहा है, कुछ बोल दे रहा है, कुछ बोल रहा है, रजनीश बिल्कुल इग्नोर कर, रजनीश अगर आपने टैंक हो ना उसके बाद रजनीश का आप अटेंशन डिजर्व नहीं करते ठीक है, जीरो जीरो तो रजनीश अपना इधर देख रहे हैं, वो बोले जा रहे हैं रजनीश इधर देख रहे हैं और क्योंकि रजनीश अटेंशन नहीं दे रहे तो वो और ज्यादा मतलब ना और ओवर ट्राई कर रहे हैं, तो सडनली पलट के रजनीश कहते हैं आपकी बातें भी बिल्कुल आपके जोक्स की तरह है, किसी को समझ नहीं आती। काली मेट्रो में मैं तीसरा आदमी, मैं कब डूड रजनीश वाज़ आई रिमेम्बर रजनीश वाज़ सेइंग कि आई डोंट नो हु प्लेड अ गिटार ऑन स्टेज एंड डिड अ सॉन्ग एंड ही इज लाइक ऑल दिस इज गुड बट व्हेन विल ही स्टार्ट राइटिंग जोक्स, लाइक व्हाट द फक डूड। रजनीश कपूर जी पता कैसे करते थे, कभी कभी उनके साथ क्या होता था कि एक तो हमें पता नहीं, जैसे रजनीश कपूर जी ने मुझे देखा एक दो ओपन माइक में तो अच्छा हो गया था, और हो रहा था, तो वो क्या करते थे जैसे हम सब्जी सिलेक्ट करते हैं तो एक आलू को उठा लेते हैं और फिर उसको थोड़ा सा घुमा के रखते हैं फिर वापस नीचे रख देते हैं, तो वो ऐसे ही करते जैसे तुम देखेंगे तो एकदम से तुम्हें प्रेस करने शुरू कर देंगे, अच्छा यू आर अ न्यू गाय आई गेस, अच्छा करता है तो वो जो तेरा मम्मी पापा वाला जोक है उसको थोड़ा सा शार्प कर, उसको और शार्प कर जोक को, यू विल डू गुड ओके, और मैं भी एक ओपन माइक करा बोहेम में, यू कैन कम डाउन देयर पूरा हे कॉल मी रजनीश ये सब हो रहा था उनका ना, मैं रजनीश सर भी नहीं, कॉल मी रजनीश मेरा नाम रजनीश है, और फिर भाई तुम सोचते हो वो तो दोस्ती है, फिर तीसरे ओपन माइक में तुम जाते हो हाय सर तो उनके हाथ में एक बियर का ग्लास रहता है तो तुम हेलो करो ना, वो कभी कभी हाथ नहीं मिलाते उनको पता नहीं तुमसे लगता है, तो तुम हाय सर हे अरे सर भाई दिल में और भी काम थे यार, अरे यार आपने यार आज के यही करने के अरे मेरे को मैच है भाई, हमारा मैराथन स्ट्रीम होने वाला क्या शाम के रात के 8 बजे तक, सुबह 11 बजे तक। सौरभ मेरे पास एक आईडिया है सौरभ, हाँ बोल, इतने लोग इकट्ठे हो गए तो किसी चीज के लिए फंड रेज कर ही लेते हैं। Guys, please donate. Vipul, I don't know if you've seen my Jim Gaffigan video yet, but मेरा Jim Gaffigan का video जाके देख लो। तो वो ऐसा लगता था, मतलब ऐसा लगता था एकदम से क्यों दुत्कार दिया इन्होंने, मतलब अरे गुप्ता तेरे को आवाज नहीं आ रही क्या बाकी लोगों की, सौरभ भाई कोई आपको वरना कुछ भी समझ नहीं आएगा, सब ओवरलैप है क्योंकि सबको अपनी पंचलाइन पहले मारनी है तो कुछ भी नहीं होगा। क्या तो टीम बना देते हैं विपुल 11 वर्सेस जाकिर 11 करके। विपुल भाई मैं आपकी 11 में ही हूँ। ऐसे मैं बोल रहा हूँ या तो हाथ खड़ा करके करते हैं वरना कुछ भी नहीं, आपका पूरा वेस्ट हो जाएगा। नहीं भाई हम तो ओपन माइक कर रहे हैं, आप तो हेडलाइनर हो। जाके ओपन माइक करेगा ना ये सब हैंडल। लिसन आई गिव अप कंट्रोल ऑफ द स्ट्रीम अबाउट 1 आवर बैक। गाना गा दिया, सब आ गए हैं। प्रत्युष यार अब तो गाना गा
यार तू वीडियो ऑफ करके गा दे कर, तो शर्म आ रही है, पर गा दे भाई। अचानक से आवाज आएगी, वीडियो ऑफ हो अचानक से। अबे एक घंटा हो गया तेरी अचानक से आवाज नहीं। मैं गा दूंगा, लग रही शर्म आती है, क्या बोले अब थोड़ा सा। मतलब वीडियो अपलोड करते हुए शर्म नहीं आती है, ऑडियो है, ऑडियो। अच्छा क्या गाना गाते हुए वीडियो अपलोड हुआ है? अरे विपुल भाई आपने देखा, मैं बताऊं, मैं भेजता हूं आपको अभी व्हाट्सएप पे। अभी अभी लाइव लाइव फीडबैक देता हूं मैं भाई, क्या चल रहा है। अरे नहीं मुझे ऐसा लग रहा है आगे मानी जाएगी अब थोड़ी सी। दो दो पंक्तियां, बिल्कुल दो पंक्तियां। ये निशान तलवार यहाँ पे तन्मय नहीं है, तू क्या कर रहा है? चौबे गाने वाने गा रहा भाई, क्या कॉमेडी का क्या हो रहा है भाई? ये कौन से दिन स्टार्ट हो गए? मेरे चैनल पे पहला वीडियो अभी वही है, लेटेस्ट में। अरे इस पे शेयर करके प्ले कर दो ना। अरे तू गा देना प्रत्युष, स्क्रीन शेयर करके प्ले कर दो यूट्यूब से। मेरे चैनल पे पड़ा है पहला। हाँ तो वही कर दीजिए, बेस्ट है। अरे लैग आ जाएगा उसमें, लैग आ जाएगा। यहाँ पे आदमी अपनी बच्चोदी चुप कर ले रहा है कि गांड मार ली जाए। प्रत्युष अगर हम सब तुझे पैसे दें तो तू गा देगा? नहीं, चला दी पहला वीडियो मेरा वही है। यूट्यूब पे अपलोड और किया, मोनेटाइज और किया इसको तुझे। ए, ये क्या कॉन्फिडेंस चल रहा है मार्केट में यार? मोनेटाइज ना किया है, मोनेटाइज नहीं किया। कमेंट्स डिसेबल्ड है क्या? सब ऑन है, सब ऑन है। वो स्ट्राइक आ जाएगा ना किसी और का गाना, हम कैसे? एक सेकंड, आई ट्राई एंड डू अ शेयर स्क्रीन। नहीं तो मैं डालूंगी, नहीं ट्राई का आएगा उस पे? अरे नहीं आएगा, नहीं आएगा। अरे होस्ट इज डिसेबल्ड। ए मानव, आई एम सेंडिंग यू द वीडियो, जस्ट मेक मी द होस्ट फॉर 1 मिनट सो आई कैन शेयर द स्क्रीन। देखो आई थिंक चल रहा है, पता है दिल्ली में कभी नहीं होता, खुद के लाइव स्ट्रीम में खुद ही होस्ट नहीं बन पा रहे वो लोग। मैं बोल रहा हूँ कि इंटरेस्टिंग चीज ये होगी कि सब कॉमिक ने, हम सब ने एक साथ काम किया हुआ है, तो अगर अच्छा लाइव चल रहा है, चलाओ देखते हैं, शुरू से चलाओ, तो और अब हर तरह से पैसे चूस लेंगे आज। सारा आवाज नहीं आ रही, आई थिंक अगर लाइव स्ट्रीम हो रहा है तो निशान तनवर, निशान तनवर टेक ओवर। आवाज आ रही है, सब लोग चुप हो जाएंगे, शुरू से चलाओ ना। अरे वो सौरभ, वो ऑडियो एनेबल नहीं किया आपने शेयर के उसमें ना? क्या क्या नहीं किया शेयर के? जब आप क्लिप करते हो तो उसपे एनेबल ऑडियो करना पड़ता है, वो नहीं किया आपने, इसलिए ऐसा है क्या? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। ये स्ट्रीमिंग का, स्ट्रीमिंग का वाइस कैप्टन है निशांत। अरे क्या कहे जाने दे, ये जो है कम से कम ये रहे के जाने दे, क्यों न रोक कर खुद को एक मशवरा सा कर ले, मगर जाने दे। आदतन तो सोचेंगे होता यूं तो क्या होता, मगर जाने दे। वो जो था ख्वाब सा क्या कहे जाने दे। यही इच्छा है, क्या बात है, क्या बात है। विपुल, विपुल भाई बताएंगे ना एक्सेल तो। ये मैं जो बीच में तूने स्पीड ली थी ना, वो जो वेरिएशन था बहुत ही डिसअपॉइंटिंग था मेरे लिए। नहीं नहीं सही था, अभी मस्ती कर रहे हैं, तारीफ है ना, तारीफ सुननी नहीं है। तारीफ करने के लिए ऐसे तो यार हम भी गा सकते हैं, इस लेवल का तो हर कोई गा ही रहा है मार्केट में। मैं गालू अभी क्या इसमें, इस लेवल का तो क्या है। और मैं तो शक्ल के साथ गाऊंगा, मतलब मेरे को वो भी नहीं है कि पसंद नहीं आएगा मुझे। मैं पेड़ की आड़ में छुपूंगा भी नहीं। हो गया मुझसे पाप। लेकिन उसमें जो पैसा आएंगे उसका 50%। अच्छा विधायक तू में भी तो कोई बात ही नहीं हो रही उसकी। मैं गाऊंगा, जाकिर सितारे क्या उधर है ना, है ना। भाई मैं तो क्या फ्यूजन फ्यूजन होगा भाई, ये तुम्हें क्या लगा मैं हिंदी गाना गाने वाला हूँ? निशांत कुछ बोलने की कोशिश कर रहा है, बोल। ये फ्यूजन हम 4 साल पहले कर चुके, 5 साल पहले।
मैंने गलती से इन लोग को हाँ कर दिया कि मैं सितार के बजा लूंगा इन लोग के साथ। जाकिर का सितार का वीडियो एक है बहुत ही सही, तो जो भी राघव मंडावा के घर में रुकता है ना वो उसको सुबह कोल्ड कॉफी के साथ दिखाता है। वो रूटीन है और मैंने भी देखा हुआ है और वो बहुत ही अच्छा है और वो बिल्कुल मार्केटिंग करता है। इट्स प्योर ब्लिस, यू विल गो इनटू अ ट्रांस विपुल सून यार। और मैं बैठा आधा घंटा और मैं मतलब ट्रांस में तो नहीं जा पाया लेकिन बहुत ही सही था। सही है मतलब कॉर्ड जॉर्ड अरे नहीं है भाई, पॉलिटिक्स कॉमेडी में इतनी मानव अरुण आपका नंबर दे रहा हूँ, अरुण आपको भी ले ले यहाँ पे अभी हो जाए। Okay, we have guys, we have one more entrant into this because this is going to go on. Please give a round of applause to Mr. Anubhav Singh Bassi. ये कॉमेडी फेस्टिवल है या स्ट्रीम है? बस्सी लग रहा है पासपोर्ट साइज फोटो की दुकान पे बैठा हुआ यार। ऑस्ट्रेलिया यूएस के वीजा के लिए फोटो खिंचवा रहा है क्या? जहर जहर रखता है मेरे को वो मैप वाला वीडियो ना रह रहे के सामने आता है, ये मैप देख रहे हैं आप लोग? दुनिया का मैप लेके बैठा था ये साल की शुरुआत में। यार वो बर्थडे गिफ्ट मिला था बेंच तो खोलने का, उस दोस्त से ही बात करने का मन नहीं कर रहा। I'm thinking what to call this video eventually. What is the name of this fucking video? Avengers. Green Room video leaked. Vipul, Vipul take over. Vipul take over is good. Vipul taking over Delhi comics. Vipul Goel, Zakir Bassi and friends. Vipul, मेरे साथ से रहना चाहिए Zakir Bassi, Vipul and friends. Totally agreed. Akash and Pratyush, remember when this was your interview with Vikram? Yeah. कुछ भी हो पर सर्किट कॉमेडी फेस्टिवल मत कहना। आकाश को वैसे हो गया कि कंटेस्टेंट है और जाकिर जज है। आपने देखा जैसे जब से भीड़ बढ़ी है ना, प्रत्येक 3-4 बार अपना वीडियो ऑफ कर चुका है। अरे पेशाब करने गए थे चल। अरे इसको ना भीड़ में देख रही है ना, अकेले बहुत खुल कर है, पर जहां भीड़ आ जाती है ना वो डरता जाता है थोड़ा। वो गाने वाले वीडियोस के व्यूज चेक कर रहा होगा ना, अभी बढ़ गए होंगे, सबने मेंशन किया। एक दिन पता ही मेरे घर पे आया और ये बैठा होता सोफे पे, इस साइड सोफे पे बैठा होता इधर किचन, ठीक है ना, तो लोग आते गए 10-12-15 लोग हो गए ना, थोड़ी देर बाद में किचन में सामान लेने गए, वहाँ किचन में बैठा होता ये। मैंने कहा तू खसकता कैसे पहुंचा वहां पे? अरे इसको जहाँ भीड़ दिखती है ना, मतलब ये एकदम ही किनारे में दुबक करके बैठ जाता है। हम वैसे बात किसकी कर रहे हैं? मेरे ख्याल से इंटरेस्टिंग चीज होगी, हर कॉमिक एक दूसरे के साथ काम कर चुका है ना, तो अगर एक दूसरे के इंसिडेंट्स या एक्सपीरियंस कोई फनी है एंबैरेसिंग। सॉरी उसके पहले देयर इज पीपल गोइंग मैड ऑन चैट, आई जस्ट रीड आउट। फैट गाय सेज सारे मेरे फेव्स है, थैंक यू सो मच। शान अरोरा गिव्स 99 रुपीज फॉर 11 रुपीज ईच, बांट लो, बहुत अच्छा। बिग फैट पांडा सेज मोस्ट एपिक स्ट्रीम एवर, सुपर चैट भी पढ़ लो, सौरभ पंत बस्सी को भी बुला लो, बुला दिया यार वो आ गए। एंड तुषार भंडारी सेज अमेजिंग लाइनअप, थैंक यू तुषार। एरो टेक एस जे सी आई व्हाटएवर सेज सॉरी आई कांट वॉच दिस फॉर फ्री एनीमोर एंड गिव 100 रुपीज, थैंक यू। क्या बात है भाई, ईमान। इसको एक घंटे का स्पेशल दे देते हैं। वैसे विपुल भाई सॉरी, बट आपका भी मैंने देखा जैसी थोड़ा सा बिलो द बेल्ट चुकता आप यू कर रहे ये मेरा कोड है, कुछ भी घटिया गंदी बात बोल के नहीं ऐसे जिम निकाल देता हूँ। और अभी मेरा फॉलोअप भी है, अभी फॉलोअप और जो गया है कि मैं अच्छा आदमी हूँ, कुणाल कामरा हरामी है। तो सारे बीजेपी वाले पागल हो जाते शो में मेरे।
इनका डिफेंस है ये मेरा स्टेज कैरेक्टर है तो आप ही कहते हैं ना नहीं पर आप हमको क्यों बोल रहे हो हम तो आपको वैसे भी पहचानते हमारे को तो मत बोलो कि ये मेरा स्टेज कैरेक्टर है तो बहुत सालों से जान रहे हैं आपको मैं अगर अगर हिंदुस्तानी भाव फनी होता तो वो विपुल होता और क्लीन होता पैसे बहुत ज्यादा जीभ निकालनी पड़ जाती है यार बट पता है हिंदुस्तानी भाव इसलिए चला क्योंकि वो हम सबके मन में जो भड़ास रहती ना गाली वाली शुरू शुरू में फिर बाद में पता चला बहुत ही पहले उसने लड़कों से चालू किया और फिर रॉन्ग टर्न चले गया एकदम से विपुल को बता दो ये स्ट्रीम लाइव हो रही है विपुल को लग रहा फोन कॉल चल रहा है अबे बाद में विपुल स्ट्रीम बंद करके ये करेंगे वैसे मैं ये बोलना नहीं चाहता था लेकिन वो मुझसे पूछे जा रहे थे कॉमेडियन बहुत ओएमएल के कॉमेडियंस मुझे लग रहा है विपुल वर्सेस रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड 11 हो रहा है जब तक विपुल नहीं आया था सब लोग कितनी अच्छे से बात कर रहे थे प्रत्युष भी बोल रहा था जब से विपुल आया प्रत्युष की तो जमाना ऐसी हो गई है मेरे को पता क्या लगता है प्रत्युष का मेन गेस्चर पता क्या रहता है प्रत्युष हमेशा रेडी रहता है कि वो कब जमीन पे बैठ जाए वो नहीं होता जैसे एकदम से मालिक क्या गलती हो गई मालिक नीचे बैठ मालिक कर लो आराम से आराम जाते तू हमेशा मैंने कहा तू नीचे बैठ रही है हमेशा तैयार कर रहा था अरे यार शो अच्छा नहीं है पेमेंट मांगे क्या ठीक लगी यार रे Okay, I'll take some super chats. I don't know if there's a question coming in there. ये यार ये आदमी सिर्फ धंधा कर रहा है इधर यार. तू नहीं क्या डांटते हैं मुझे क्यों नहीं पढ़ा? यू नहीं 10 इंटेलेक्चुअल आदमी इकट्ठा हुए हैं कुछ सीखे. क्या करो यार आप इसे. See, I'm just happy you included me in the tent. That's Amit Thakur says I don't mind listening to you guys all night. All night तो नहीं होगा ये पर we can try. Hiren has said attended Vipul's show online this weekend from San Francisco. Great work. Others please do it. Love to attend. Sab kar rahe hai na waise shows. It's not like nobody's doing. Yaar hum bhau bhau ke mar jate hai ghante pehle. Tonight is the night guys. Tab kaha mar jate tum. Yahan par bol rahe ho please do. Yaar ye galat lagta hai bada. Nahi main to aajkal har show ke baad bol raha hu ki Gaurav Kapoor, Amit Tandon, Atul Khatri jo bhi kar rahe hain ki unke show mein jao. क्योंकि अपना तो वही है ना एक बार लिख लिया हो गया शो तो डेढ़ साल तक तो कुछ है ही नहीं कंटेंट नया तो मैं तो प्रमोट थैंक यू दिस अ गुड क्वेश्चन व्हिच इज कमल अग्रवाल बाय द वे आई जस्ट थैंक पीपल सो दैट आई मूव ऑन बिफोर पीपल स्टार्ट शिटिंग ऑन मी अगेन व्हिच इज दीपांशु सक्सेना थैंक यू बिग फैट पांडा थैंक यू कौस्तव गोसल अभिषेक राव आकाश चौधरी थैंक्स तरन एस के थैंक्स कमल अग्रवाल आस्क आर देयर एनी अपकमिंग न्यू कॉमिक्स इन दिल्ली सीन दिल्ली सीन रहने दो यार आई थिंक ओवरऑल ओवर द अपकमिंग कॉमेडियंस आई थिंक देयर क्वाइट अ फ्यू दिल्ली सीन मींस इंडिया सीन हां तो मतलब मैं यहां पे ये बोलना चाहूंगा कि मैं मुंबई सीन में था शुरू में और मुंबई सीन जो 2008 से 12 हमारे पास कैनवस क्लब था इतना लॉकडाउन कर देता ना दिल्ली कॉमिक्स में कि क्या आके हिंदी बोल देते हैं यार ठीक है नहीं, आप भी थे उसमें EIC, EIB, सब आप लोग कल्पित हो सौरभ और मैं वो कॉमिक था जो मैं प्रीमाइस इंग्लिश में बोलता था और पंचलाइन हिंदी में बोलता था कि भाई दोनों तरफ एक एक टांग रहे कि मुझे कोई हेट नहीं करे ठीक है यस विदुर भाई इस पे भी करेक्ट कर देते थे कि प्रीमाइस नहीं प्रेमिस इट्स प्रेमिस बॉम्बे में मैंने सीखा कि प्रेमिस दिल्ली में तो प्रीमाइस ही चल रहा था भाई अभी फिर 2015 के बाद में दिल्ली वालों ने आगे जो 2012-13 में आगे जो सीन पलटा है उसके बाद सारे इंग्लिश कॉमिक्स बिल्कुल आप हमारे लाइफ हो जाता है आओगे क्या एकदम सीन चेंज हो गया मेरे क्या था कि मेरे दोस्त दिल्ली के थे तो मेरा लहजा दिल्ली वाला है कि लोगों को लगता है कि हिंदी स्पीकिंग है लेकिन मैंने जे इंग्लिश में दिया है तो मैं दोनों तरफ कर पाता था मैं बता दूं पैनलिस्ट पे एक ही है जिसने ITJEE क्लियर किया है तो बेसिकली तब मैंने वो ट्रांजिशन मैं ग्रीन रूम में था तो मैं तो ग्रीन रूम में बकचोदी चलती थी तो मैंने दोनों बिचिंग सुनी है
कि पहले बिल्कुल ऐसे दिखते थे यार कि फार्मर आया है दिल्ली से, साहब गवर्नमेंट के पास साहब हमें थोड़ी सब्सिडी दे दो, अरे बड़ा गाड़ी आ रही है, अगर अगर 5 साल से बारिश नहीं हो रही तो जॉब चेंज कर दो ना, क्या एक ही चीज लटके वो हमारा वो रहता था। लेकिन फिर जो टिकट सेल्स बढ़े, हिंदी कॉमिक्स ने जो स्टोरी टेलिंग और कुछ नए फॉर्मेट लेके आ गए, हमें पता ही नहीं था कि दिल्ली गुड़गांव फरीदाबाद भी पंचलाइन होती है, हमारा एक ही जो चलता था। आप लोग मलाड में ही रह गए। हाँ, और वहां पे भी टैग होता था ईस्ट या वेस्ट, उधर ही रह गए, सेंटर तक पहुंच ही नहीं पाए हम लोग। फिर दिल्ली वालों ने आके पूरा सीन ही बदल दिया, और पहले जो अपने प्रोग्रामिंग करते थे कैनवस पे, वो भी है ना दिल्ली वालों को नीचा देखते थे और ये बोलते थे भली किल भी किया तो आप थोड़ा इंग्लिश में कर दो, ये कर दो। और मैंने टेक्निक सीखी थी, मेरे को भी बोला गया था इंग्लिश में बोलो, और मेरे साथ प्रॉब्लम ये होती थी कि अब हम सोचते हिंदी में और इंग्लिश में कन्वर्ट करते थे, है ना, तो जो पंच होते थे वो कन्वर्ट नहीं हो पाते, पंच लैंग्वेज स्पेसिफिक होते थे, और मेरा कंटेंट उसमें मेजर हैवी ऑन पंच होता था, तो मेरा 5 मिनट का 2 मिनट ही ट्रांसलेट हो पाता था। फिर मैंने एक दिन खंबा को देखा, और खंबा साला सारी प्रीमाइस प्रेमिस सारी प्रेमिस इंग्लिश में बोल रहा है, पंचलाइन हिंदी में बोल रहा है, क्योंकि वो दिल्ली का है, पंजाबी है। तो मैं खंबा के पास गया ग्रीन रूम में, मैं बोला यार ये क्या सही स्कैम था यार। तो खंबा बोले आइए चूतिए कहने साले लंदन से, इनको पता नहीं इंडिया में तो इंडिया का होगा ना। तब से मैंने तब से, और खंबा उसमें वो पावर इक्वेशन में था, क्योंकि एआईबी एंड एआईबी में था ना, और एआईबी मतलब माफिया पावर, और टीवीएफ मतलब यार ये कैसे, ये मतलब अंडरडॉग्स। पहले पहले 10 मिलियन किसके हुए, पहले 1 मिलियन किसके हुए थे, अरे वो कैसे हुए, रो रहे के वो हमें पता है यार। नहीं पर हुए किसके थे, टीवीएफ के हुए थे, जिसमें मेरे कोई शेयर नहीं। तो मतलब माफिया मैंने रॉन्ग यूज किया, मतलब एआईबी वाज द मोस्ट पॉपुलर फोर्स कलेक्टिव ना, मतलब दे वर बेसिकली दे वर द ड्राइविंग द कॉमेडी सीन इंडस्ट्री उस समय, स्टैंड अप वाला, ये प्रेस रिलीज वाला जवाब देने। हां ये प्रेस रिलीज, मेरे मेरे वाइफ का मैसेज आया, थोड़ा औकात में कुछ भी मत बोला कर। फिर लोगों को लगता होगा तू घर पे भी कुछ भी बोलता है। तो मैं खंबा के पास गया, मैंने बोला यार ये सही है, तो खंबा ने, और उसके बाद में मैंने भी ये स्कैम चालू किया, प्रेमिस इंग्लिश में पंचलाइन हिंदी में, और फिर धीरे धीरे, और फिर दिल्ली वाले ने आके तो फिर प्रेमिस किया, इन्होंने अनाउंसमेंट, इन्होंने हिंदी में लेने स्टार्ट किया, पूरा गेम हो गया हिंदी में। और दिल्ली में मैं सक्सेस स्टोरी जो मेरा था कि पहले जाकिर का जो वायरल हुआ, तब मुझे लगता था यार इससे फास्ट क्या वायरल होगा, इससे बड़ा क्या होगा, मतलब इतना जाकिर को फिर भी कितना जाकिर 4-5 साल 6 साल कब वायरल होने से पहले, हाँ 2011 भाई 6 साल। फिर आया उपमन्यु, उपमन्यु की स्टोरी ये है, उपमन्यु ने टीवीएफ, उपमन्यु ने टीवीएफ में भी 2 महीने काम किया और एआईबी में भी काम किया। फिर और उपमन्यु का केस, उपमन्यु का 2 से 3 साल, अब लगता था भाई इससे फास्ट क्या होगा, बस्सी आया 1.5 साल, और मैं अपना टाइम देख रहा हूँ, मेरे को 11वां साल चालू है। तो यार ये अभी मुझे लग रहा है कोई बस्सी से भी तेज आएगा कि सारा 6 महीने में ही हो जाएगा, कुछ होएगा भाई, सब होएगा, सब होएगा पक्का। मैं तो पहले दिन से तैयार हूँ, जाकिर भाई ने पहले दिन ही बोल दिया था मुझे कि अब तेज से तेज आने वाला कोई। मतलब ऐसे ही तो होता है। अरे सौरभ सच कहाँ है, हाँ अच्छा है, वो ढूंढना पड़ता है सब जगह, मैं जब कोई बोल रहा है देखता है कि किसने बोला, विक्रमजीत ग्रेट परफॉर्मेंस, अब वो बॉम्बे टाइम्स का देखिए, मुझे कंफर्म हो गया कि एडवर्टाइजिंग में बहुत सही कर रहा है आदमी, किसी ने ब्रीफ भेजा क्लाइंट को, अरे सीजे लेट मी टेक केयर ऑफ द यू नो द मेरे कॉन्टेक्ट्स हैं, मैं एडवर्टाइजिंग करा दूंगा। और विक्रमजीत ना मेरे ख्याल आप पंजाबी नहीं करते ना, बिल्कुल पंजाबी हिंदी आप मेनली इंग्लिश सब करते हो ना, उस टाइम तो ज्यादा ही इंग्लिश था, फिर भी थोड़ा, तो मैं मैनहट्टन में इनके साथ कोई तो शो कर रहा था, और मैनहट्टन वही साइड में जो बेंच लगी दीवार में बैठते हैं, मैनहट्टन गुड़गांव में क्लब है कहीं, वो वाला मत जाना, हाँ तो उधर साइड में बैठा था, और विक्रमजीत स्टेज पे परफॉर्म कर रहे और फुल इंग्लिश 15-20 मिनट हो गया, और अच्छा चल रहा, सही चल रहा, पर ना मेरे टेबल के साथ में एक पंजाबी फैमिली बैठी थी, तो वो लोग आपस में डिस्कस करे, यार मुंडा पंजाबी गल नहीं करता यार, ऐसा होता है थोड़ा। नहीं तो मैंने इनफैक्ट और जो जो भी मैं थोड़े पंजाबी जोक्स हैं लिटरली उन्हीं के लिए, बिकॉज कभी सरदार फैमिलीज आ जाती है बस ये सुनने के लिए कि पंजाबी बोलेगा, मैं कहा तुम पंजाबी तो घर में बोलते हो ना, मुझे क्यों पैसे दे रहे हो उसके लिए। फिर मैंने कहा ठीक है यार, तुम दो लोग खुश हो जाओगे तो मैं कुछ बोल देता हूँ।
आकाश की आफ्टर मूवीज तो बड़ी सही बनी भाई। अरे इज्जत दे दी इन्होंने तो यार। नहीं तुझे पता नहीं चला सार्कास्टिक है। आफ्टर मूवी तो नहीं नहीं आफ्टर मूवी तो इतनी सही बनाई जैसे कॉमिक सन 3 आने ही नहीं वाला है। आकाश अरे चलो दिस इज गॉन ऑन फॉर 3 hours गाइस इट्स बीन अ लॉट ऑफ फन थैंक यू सो मच। अरे हमें तो मजा आ रहा आप निकल जाओ यार हम लोग तो कर रहे हैं। मैं तो I have no problem मैं चलेगा आधे घंटे के लिए चलेगा बट एवरी 1 minute अच्छा मैं सौरभ के लिए बता दूं पहली बात तो यार ये हम जोक्स करें जो ठीक है लेकिन सौरभ पंत और वीरदास ये दो ही थे जब शुरू में हम लोगों ने स्टार्ट किया था मतलब 2010 की बात कर रहा हूँ तो सौरभ मैं अभी मस्ती कर रहा हूँ लेकिन मैं आपकी रिस्पेक्ट करता हूँ। जिस दिन मैंने एमआई भर दी उस दिन विपुल सिर्फ जीभ निकालना बंद कर देंगे फिर। मैं सही में रुका हुआ मेरे 5 साल में ईएमआई खत्म होगा होम लोन का उसके बाद मैं बिल्कुल गाली गलौज वाले कंटेंट पे उतराऊंगा। फिर मैं जो मन में जो करूंगा स्टेज पे मैं जो ये कोई डेकोरम और ये जो मर्यादा और ये सब कुछ नहीं चलेगी बिल्कुल रॉ अनफिल्टर्ड एंड वल्गर। हाँ तो सुनो मेरे लिए बहुत जरूरी है कि ये स्ट्रीम मेरी एम्बैरेसिंग स्टोरी पे ना खत्म हो। एक और सुनाओ किसी की और फिर जाते हैं। मैं विक्रमजीत सर की सुनाता हूँ रुको एक बार एक बार प्लेग्राउंड में इनका शो चल रहा है और अच्छी खासी मतलब 35-40 लोग आ गए लास्ट में दो लोग बाद में आए और ये स्टेज पर जाने वाले थे तो मैंने उनसे बोला कि आप अभी इन्हें जाने दो उसके बाद बैठ जाना तो वो बाहर स्टेयर्स पर खड़े होकर देखने लगे। जब विक्रमजीत पहुंचे स्टेज पे तो उनमें से दूसरा वाला कहता अबे ये वो वाला नहीं है उसका तो कुछ और नाम है। जसदीप सिंह जस्ट जॉइंड द कन्वर्सेशन। मजा आया बहुत आज तो यार आई रियली हैड फन आई थिंक दिस इज ग्रेट यार मैं वापस करेगा यू नो व्हाट अभी अरे चलो अरे जाकर तुम लोग भी बताओ ना यार क्या मैं ही बोला जब से आया हूं मैं यार विपुल सर को आज विपुल सर आप रहो मैं हूं आपके साथ टेंशन मत लो और अभी तो सब पता है देखो यार शादीशुदा आदमी है मैं बार भी थोड़ा लुकआउट करना पड़ता है एंटरटेनमेंट के लिए। अरे वो किधर गया अपना गुप्ता नई आईपी बना रहा है। By the way, मैं गौरव कपूर के साथ प्लान कर रहा था कि who should I get next. So what I usually do is I WhatsApp and ask, I'm like, hey, which comedians are you comfortable with? And Gaurav is like, हाँ, Zakir will do. Of course, I love Vipul, I love Zakir. And he gave the list of every comedian that's ever existed in India. Vidur. Vidur कौन है? अरे वो जो उसने रेफरेंस मारा था कि सबसे बनती है ना इसकी ऑफ कोर्स याद है हाँ। पर ये कि हाँ कि गौरव के साथ शो करो मजा बहुत आता है ये हाँ, मैंने ऑलमोस्ट सबके साथ शो किए हैं ठीक है इस पैनल पे मैं और गौरव हम पुणे गए थे ना शो करने हाँ। स्ट्रगलिंग डेज में जब 7,000 रुपए मिलते थे विपुल मेरे को साथ मिल रहे थे आपको तो 30-40 ही मिल रहे होंगे नहीं साथ ही मिल रहे थे यार मुझे पता है मेरे को 30-40 मिलते उधर मैं अलग गाड़ी में आता तेरे साथ नहीं बैठता साले विपुल भाई रहने दो आपको 2014 में बताते कि आपने 1,00,000 रुपए लेना चालू कर दिए चौके पर माचुदाने के लोग देख तू तो 7,000 में भी हम तो वही करते लाख में भी हम वही करते मेरे तो जिस दिन अकाउंट में पैसा आता है मेरा शो वही खत्म हो जाता है। That show is done. इसके बाद अब उनकी किस्मत में उन्हें क्या मिलेगा उस दिन पर ये सवाल है कंटिन्यू करें कि एनीवन वांट्स टू ड्रॉप ऑफ इफ यू मुझे जाना है मुझे जाना है आई थिंक
निकलते। अरे मुझे जाना है भाई, मेरे को मैंने अपने अभी मैं बोलूंगा फिर आप मजाक बनाओगे। नहीं नहीं अब तो बोल दे, बोल दे, बोल दे। नहीं, नाना नानी से मिलने जा रहा है, मैंने उनको बोल रखा था 1 बजे, अब 2 बज गए, उनको सोना होता है, बूढ़े लोग हैं। मेरे पेरेंट्स आए हुए हैं, मेरे को खाना वाना बनाना है यार। अरे भाई सब ऐसी कहानियां ले जाओ जाओ ये तो मेरे नाना नानी की बेइज्जती, मेरे को बहन की शादी और मम्मी की आंखों का ऑपरेशन, मेरे बुआ अस्पताल में एडमिट है, उनको टिफिन देना जाना। मेरे बूढ़े नाना नानी ने खाना नहीं खाया मेरे इंतजार में। This has been the most fun life by a long shot. अभी वैसे 10,000 लोग हैं, if anyone wants to plug anything, please do it. कुछ हो रहा है अगर, कुछ शोज वगैरह चल रहे हैं, प्लीज रोज सुबह 11 बजे सौरभ के लाइव पे आओ, आओ यही है यही। वैसे और अभी और अगर आपने इनका जिम गैफिकन वाला इंटरव्यू वीडियो बस प्लीज आखिर तुम लोग बोलो तो बहुत व्यूज बढ़ जाएंगे हमारे बोलने से, तो वही इनका प्लीज सब लोग सौरभ का जिम गैफिकन वाला वीडियो जरूर देखें। बस्सी तू भी बोल दे यार, कौन सा वीडियो, मैंने नहीं देखा। अरे एक सेकंड, एक सेकंड तू जिम गैफिकन ये बोल दे बस, सब लोग जिम गैफिकन का सौरभ वाला इंटरव्यू देखें। यस यस, निशांत तू ये तन्मय की स्ट्रीम पे भी बोलना। ए दिस इज अ ग्रेट आईडिया विक्रमजीत, पंजाबी में बोल दे यही चीज। ऐसे विपुल भाई मेरे भी 1 मिलियन हो गए हैं सब्सक्राइबर, मतलब मेरा भी इस लिस्ट में नाम जोड़ सकते हो आप, मतलब। हाँ हाँ मेरे तो 4 लाख ही यार, वही तो मैं हीरो बनता रहता हूँ यहाँ पे, लेकिन मेरी असलियत बहुत ही कम है। लेकिन विपुल ने मुझे उस बॉम्ब होने वाले शो के पैसे दिए थे पूरे, मैं बहुत हैरान हुआ था। विपुल अगली बार दिल्ली आया, कहते मुझे आपको 5,000 रुपए देने, मैंने कहा रियली, कहते हैं हाँ। चलो ठीक है, कितना मन मार के दिया था विपुल, सच्ची बात ने तो मांगे भी नहीं थे शर्म के मारे यार। हाँ मैंने नहीं मांगे थे भाई, मैं प्रत्युष की तरह ही बैठ गया था ऐसे, क्या नहीं। मुझे एक बार थॉट आया था कि पापा चीजें से लेके रख लूं। तो के मामले में बहुत ही वो हूँ यार, क्लियर मेरे को लगता है। एक मेरे को खराब अ मैन्स कैरेक्टर इज डिसाइडेड बाय हाउ ही डील्स विद मनी, मेरा ये बहुत लाइफ का एजेंडा है। कोई बहुत ही अच्छा आदमी हो, बहुत ही पुण्य करता है, लेकिन अगर उसने किसी के 5,000 रुपए भी रुके हुए हैं तो मेरे को हो जाता है कि भाई इससे संभल के रहना है, क्योंकि काम हो गया ना। हम भी खराब शो करते हैं, खराब डिश निकल गई, रेस्टोरेंट में रिफंड मांगते हो क्या, नहीं आना अगली बार और क्या बात करते हो। लेकिन ये मैं पैसे, और मेरे पापा को यही खुलने से कि तू मारोड़ी होके बिल्कुल पैसे दे देता लोगों। एक मुझे खराब शो, अच्छे शो का एक मुझे ये लगता है कि जिनका जिस बंदे ने तुमको एक बार किल करते हुए देख लिया ना, ठीक है, उसका डिसीजन डाइसी है, वो श्योर नहीं है, वो मतलब वो और टेस्ट करना चाहेगा। पर जिसने तुमको बॉम्ब होते हुए देख लिया ना, उसको तुम फांसी दे दो कि भाई ये बंदा फनी है, तुम मान जाओ, वो नहीं मानेगा, वो मरने को तैयार हो जाएगा, वो कह रहा हो ही नहीं सकता भाई। मेरा जब वो डेलीगल वाला वीडियो चला था, उसके ठीक 2 दिन पहले एक शो में गंदा बॉम्ब हुआ था, सबसे पहले 2,000 कमेंट उन लोगों के थे कि इतना फनी कैसे हो गया यार ये। हमने परसों देखा था यार ये, बहुत बुरा। ये बस्सी तो हम लोगों ने दिल्ली में एक शो करा था, और बस्सी मतलब मैं कर रहा था, बस्सी उस टाइम ओपन कर रहा था, तो बस्सी ओपन करके गया और ओके मतलब पूरा रायता ऑलमोस्ट फैला ही दिया था। तो मेरे 3-4 लगता है कि बस्सी से अनफनी कोई है ही नहीं, और उसके 1.5 महीने बाद बस्सी पट गया। वो लोग आज तक कहते हैं, मतलब कभी दारू भी कह रहे हमें बाकी सब समझ आते, बस्सी पता नहीं कैसे यार ह्यूमर कैसे इसका चल रहा है। एक बस्सी की कहानी मेरे पास भी है, नाना नानी थोड़ी देर भूखा रह सकते हैं। कैंसिल हो गया क्योंकि वहाँ कोई बैंड का शो था, तो वो लास्ट मिनट पे मून शाइन कैफे में कहीं हॉस्कास में शिफ्ट हुआ शो, और बस्सी वाज को प्रोड्यूसर ऑफ द शो, जिस कंपनी करवा रही थी उस शो के लिए बस्सी काम करता था। हाँ जिसका चिड़िया सिंबल। हाँ जी हाँ जी हाँ जी। और बताओ है ना, और तो मैं रुक जाना, मैं इसीलिए तो आया हूँ, ओरियल एंटरटेनमेंट इसीलिए तो आया हूँ यार। तो बस्सी ओपन भी कर रहा था, तो हम वहां पहुंचे, वहां लोग आ गए और वहां कुर्सियां सोफे कुछ नहीं है, तो मैं खड़ा हूँ बस्सी खड़ा हम, और हम लोगों को हम खुद सोफे उठवा रहे हैं, और लोग देख रहे हैं कि अरे इसने तो अभी ऐड कर रहे हैं सोफे के उठा रहा है, और वो स्टाफ कह रहे हैं कि हमारे पास सिर्फ 50 कुर्सियां हैं, हम उससे ज्यादा है ही नहीं। तो मैं कहा लोग क्या खड़े होकर देखेंगे। ये सब हुआ 1.25 घंटा लेट शो हुआ शुरू, अनस गया मौत फैला के आ गया, ठीक है। फिर बस्सी गया स्टेज पे, बस्सी ने लड़ाई ही कर ली लोगों से, एक कोई कपल आ रखा था,
मतलब भसड़ अच्छी लड़ाई होगी। हाँ तू देख, तू बताएगा गाड़ में ले ले, ये चल रहा है वहां पे। और मैं ऐसे खड़ा हूँ और मेरी बहन बहन आई हुई है पहली बार शो देखने, और सब ऐसे स्कैंडलाइज हो गए कि ये क्या हो गया यार। उस बंदी ने कुछ बस्सी को ऐसे टोक दिया, तो बस्सी कह रहा है ठीक है फिर आकाश को बुला लेते हैं, और उतर गया स्टेज से गिवड़े बार आकाश, और ऐसे उतर गया और मैं ऐसे स्टेज पे गया हूँ। मैं सॉरी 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 पापा ज्यादा बोल के चले गए और बस्सी वेन्यू छोड़ के चला गया यार, ठीक है। अब मैं स्टेज पे हूँ और कोई भी क्लब में आ रहा है और कोई फर्श पे बैठ के शो देख रहा है कुछ। अरे भाई ये बस्सी ने मेरे साथ भी किया, जो तेरे साथ किया ना, बस मेरी ऐसी कोई जो ऑडियंस थी वो बहुत ज्यादा बोले यार थी, बस्सी को इंटरप्ट कर दे, दो लड़के आ रहे, वो पियानो मैन कैफे है ना उस पर जो उधर एक वो बालकनी भी है ना, एक बालकनी वाला जो हाँ ऐसे झुक के देखते हैं, तो वहां पर दो लड़कियां थी वाइन वाइन पी रही थी और बिल्कुल एकदम भंड हो रखी थी, और वो बस्सी से पंगे ले जा रही है। तो बस्सी ने ऊपर देखा यार गुप्ता की ऑडियंस तो बहुत बगचौद है, जाने तुम्हें संभाल लो इसे, तो आपसे संभलेगी ये लो, और माइक दे दिया कह रहा आपसे संभलेगी ये लो, मतलब माइक देते कोई गाय हो, ऑडियंस कोई गाय हो, कह रहा आपसे संभलेगी ये लो। मैं बस्सी के साथ कानपुर गया था वैसा, ठीक है, शो करने। मैंने बहुत सारे शोज में ओपन किया बस्सी ने, ठीक है। तो क्या वो शो चल रहा है और क्या बोल के तू बताना मेरे को, मैं तेरे को मैसेज ब्लास्ट का मैसेज बता दूंगा। मैं क्या क्या किया था तूने वहाँ पे कानपुर में बता? मैंने चीटिंग वाला मैं ब्लास्ट का मैसेज बताना आपको? नहीं नहीं पहले शुरू का बता ना, तूने किया क्या वहाँ पे? तो कॉलेज में तो रूल पता ही, आपको गाली वाली नहीं देनी होती पहले। मुझे बिल्कुल नहीं पता था कि मैं शो करने गया था 700-800 सीटर वाला जब लखनऊ में ओपन किया था, वो तो बहुत बढ़िया। तो जाकिर भाई ने बोला कि आगे भी आ जाएगा, मैं कहा ठीक है। उसके बाद एक और शो दिल्ली में ओपन किया, दिल्ली में तो रैली थी भाई, 5000 लोग थे, ये नहीं समझ में आ रहा था किधर मुकर के बोलना है। मैंने अपने 7-8 मिनट काट के इन्हें बुला लिया, और 5000 लोगों में किसकी आवाज आ रही है, कोई गाली दे भी रहा है तो ठीक है कोई दिक्कत नहीं है। IIT कानपुर के लोगों ने बिल्कुल मतलब मेरे ही जैसे हरामजादे, वो मेरे स्टेज पे जाते ही उन्होंने बोला वी वांट जाकिर, मैंने कहा हां ही विल कम। जाकिर भाई एक तो जाकिर भाई ने टेस्ट लेते रहते हैं, इन्होंने जाने से जस्ट पहले बोला था 10 मिनट, जैसे ही मैं चलने लगा बोले 15। मैंने कहा अरे साइड वाला तो मैं फिगर आउट करता हुआ जा रहा हूँ। मैं स्टेज पे गया, पहले मिनट में उन्होंने बोल दिया वी वांट जाकिर, मैंने कहा रुको फिर थोड़ी देर करते हैं। 2-3 मिनट हुए तो सामने से कोई बोला चुप बोल छोड़ गया। अरे बाप रे, मुझे वो इग्नोर करना चाहिए था, मैंने पलट के बोल दिया हट तेरी मार्क्स। अरे पर वो कॉलेज है और वो पर्सनल कैपेसिटी में बोल रहा है, पर्सनल कैपेसिटी में बोल रहा है वो, ठीक है। ये माइक लेके डीन जिला अधिकारी पहली बार ऐसा हुआ कि राइट हैंड साइड पे फैकल्टी थी, लेफ्ट पे स्टूडेंट्स थे, मैं पूरा लेफ्ट में घूम गया। मैंने कहा हाँ बता बहन जो कौन सा बोला था। अंकुर कौशिक मेरे बगल में दूसरा माइक लेके खड़ा है, मैंने कहा ये क्या कर रहा है, कह रहा है कि बस्सी जाओ। अगर ये 2 मिनट और रुकता इसका वाला सीन हो जाता, जो इंजमाम को नहीं होता ऑडियंस में घुस गया था मारने के लिए। ओए बॉस ये किसने बोला माइक से मार रहा है। कमेटी का बंदा आया, उस कमेटी के बंदे ने आके बिल्कुल मुझसे प्यार से कान में कहा कि सर आप उतर जाओ। मैंने पर मुझे ये था कि पता नहीं जाकिर भाई तैयार होंगे नहीं होंगे, और ये हमारे शर्ट पहनते हुए क्या इनने कांड ऐसे कर दिया। मैंने कहा दो भाई जाए अब करें क्या हुआ है देखे जरा। मेरे को लगा बस्सी तो अच्छा करता है, कर लेगा संभाल लेगा, क्या ऑडियंस संभाल जाती है उसको, ठीक है। मेरे को खबर ही नहीं की क्या हुआ, ठीक है। फिर ये मैं ये उतर गया, मैं स्टेज पे चढ़ा, मैंने संभाला, अच्छा गया शो, सब बढ़िया हुआ, ठीक है। अब होता है कि हर बार खाने वाने खाते हैं, बकचोदी करते हैं, ऐसा और भी जो 2-4 लोग हम इकट्ठे कर लेते हैं हर शो के बाद। वो मैं देख रहा हूँ बस्सी नहीं है, बस्सी नहीं है। मेरा फोन ऑफ था, मैं फोन ऑन किया कहीं से, मैंने वो पावर बैंक मांग के, तो बस्सी का मैसेज आया कि भाई मैंने शो बहुत खराब किया, मैं बस पकड़ रहा हूँ। एक होता ना वेन्यू नहीं छोड़ा, इसने शहर छोड़ दिया। इतना खराब शो गया, इसने शहर छोड़ दिया। इतना भी बुरा मानने की बात नहीं होती बेटा, चलता रहता है ऊपर नीचे। शुगर है बस्सी वायरल हो गया, शुगर है वायरल हो गया, वरना बहुत और ओपनिंग एक्ट्स खराब हो जाते। इसको समझ आ गया कि ऑडियंस से प्यार करना चाहिए। हमारी ऑडियंस को माखी चुत बोल के निकल जा रहा था ये। हॉस्टल से चला गया ग्रीन पार्क में दूसरा ओपन माइक करने, मेरे को अकेला छोड़ के स्टेज पे। मेरे को बियर तक पैसों से खरीदनी पड़ी अपनी, मैं उसके बाद बियर मांग रहा हूँ किंगफिशर दे दो, कह रहे नहीं हम तो विक्टी ब्रो देंगे क्योंकि वो स्पॉन्सर। मैं कहा नहीं पीनी तुम्हारी बियर सालो। अच्छा एक बात बताओ, किल करने के बाद भी क्या होता है? कपूर का शो था प्लेग्राउंड में, कपूर नया कर रहा था, ट्रायल कर रहा था, तो इसने बोला कि तू जाके ओपन कर लियो, और जाते जाते मुझसे कह रहा है कि किल मत करियो ज्यादा।
ठीक है तभी यार मैंने जाके कोई जोक भी नहीं किया, इसकी ऑडियंस बकचोदी थी, किससे बात करी वो बहुत ज्यादा किल हो गया। तो ये जो स्टेज पे मैंने बुलाया है ना, तो माइक मेरे हाथ से लेके गया, बहन के लड़ इतना किल करते हैं सब सुन रहे हैं। चलो मेरे ख्याल से ऑन दैट नोट सौरभ सौरभ हाँ बोलना यार, इसके बाद तू रामचंद्र गुहा को तो नहीं बुला पाएगा। oh थर्सडे को there is वीर सांगवी, okay? भाई उनके साथ आप विपुल गोयल को बुला लो प्लीज। आ, नहीं भाई वीर सांगवी के साथ भाई। नहीं नहीं भाई मैं उन्हीं लोगों के साथ चलता हूँ जो मुझे 3 साल से जानते हैं। कोई मेरे कैरेक्टर से फैमिलियर नहीं है तो बहुत ही रूड और लगता है कौन छूते है कुछ बोल रहा था। चलिए गाइस आज मुझे तो बहुत खुशी है भाई, इतने बड़े बड़े लोग टीवी में फाउंडिंग मेंबर्स तक हमारे साथ आज ज्वाइन कर लिए। चौबे जी चले गए गाना सुनाए बिना, लेकिन कॉल छोड़ा। अरे चौबे जी कहां गए? निकल गए निकल गए। चलो गाइस चलो बाय बाय एवरीवन। हेलो भाई लोग बाय बाय। जागीर को तुम जी जागीर जागीर भाई जागीर को स्पॉट पे डाल देना। जागीर कविता अरे गौरव जाकिर का करना बहुत सही करता है जाकिर वाला। मेरे ख्याल से कभी और दिन करेंगे। मैं ये इतना आरामी है ना सारे कॉमेडियंस, ये साले मेरे से एक्टिंग करवा करवा के मेरे सबसे बिगड़वा देंगे आराम को। ये तो ट्रिब्यूट है यार, ट्रिब्यूट है। हाँ ट्रिब्यूट आपका देता भी ट्रिब्यूट अभी आपके विपुल की करता हूँ। मेरी तो हिंदुस्तानी भाव करी रहा यार। विपुल के कई जोक ना आराधना मूवी का जो राजेश खन्ना था ना उसकी तरह हो गए थे। कोरा कागज था वो थे पापा नाम बाइक वाले राजेश खन्ना ये तेरा। अच्छा एक बार चैट देखो, इतना किल होने के बाद मैनेजर ने मानव ने मैसेज किया एक बार लाइक द स्ट्रीम भी बोल ही दो। हां लाइक द स्ट्रीम प्लीज गाइस, लाइक द स्ट्रीम प्लीज शेयर इट। थैंक यू वेरी मच। थैंक यू गाइस। चलो थैंक यू यार, बाय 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 गाइस। यू मारा थैंक यू मेरे को बुलाने के लिए यार, बहुत मजा आया यार। चलो सौरभ भाई बाय बाय। यू गाइस किल्ड इट मैन एंड आई वांट टू थैंक ओनली 3 पीपल हु स्ट्रीम द शो। विक्रमजीत दिल्ली टेक ओवर कंप्लीट गाइस, दिस इज ग्रेट फन। थैंक्स अ लॉट टू एवरीबॉडी हु केम। आई सीरियसली I think we need this every few days. Thank you Basi, thank you Vipul, thank you Vikramji, thank you Gaurav Gupta, Pratyush Chaubey, Zakir Khan, Akash, Nishant Tanwar, kitne log the yaar, bahut maza aaya. Thanks a lot for everybody watching, really appreciate it. I know there were a few chats I didn't listen to, I'll just read them out. Moiz Mansoor, thanks a lot. Priyanka Arya, thank you so much. अंकित अग्रवाल, कमेडियन रोज बाय विपुल गोयल, वो तो हमेशा होता ही है। सिद्धार्थ गुगलानी, थैंक यू फॉर योर 5 pounds। प्रियंका आर्या, 100 bucks। प्रत्युष बिग फैन, रोहित चापिया, सुपर मॉर्निंग, काम छोड़ के बस हंस रहे थे, अच्छी बात है यार भाई। अभिजीत शर्मा, जीवन निश्वार हो गया, धन्यवाद, ऑफिस कब छोड़ के ये बकचोदी देखने आया हूँ, थैंक्स अ लॉट मैन। कमल अग्रवाल, थैंक यू। विशाल दांगड़े, लव यू विपुल सर, एवरीबॉडी डज। शुभम शर्मा, 1000 bucks, वन ऑफ द बेस्ट एंसेंबल, थैंक्स अ लॉट। विश्वा बंधु, 10,000 कोरियन, विच इज 600 rupees, आई नो। एंड डूड थैंक यू। स्वाति बवेजा, थैंक यू। राघव पात्रा, थैंक यू। रोहन मानव, थैंक यू। गुलशन सिंह, दीपिका, बहुत लोग हैं। आई टेल यू क्विकली, टुमारो सॉरी ऑन 1st and 2nd August आई एम डूइंग शोज, टिकट्स आर ऑन saurabpant.com। 1st इज अ शो, 2nd इज अ शो एज वेल एज अ वर्कशॉप ऑन राइटिंग, तो उसके लिए जरूर आ जाना। लॉट्स ऑफ अदर शोज कमिंग अप, saurabpant.com इज द डिटेल्स। थर्सडे वी हैव वीर सांघवी and Kumar Varun and one more person I'll figure out. Dude, this was easily the craziest live, and I want to thank all the comedians, and I think this is what I love about the lockdown, the positive side is that comedians are always awesome to come in and always just come and say stories. So thanks a lot to you guys, all of you who supported. And again, if you want to support this podcast, Insta Mojo PayPal link is below. I'm not going to unlist this. Just keep watching it for the next 24 hours at least. Maybe we'll cut videos later, but whatever it is. Thanks a lot, guys. Goodbye. Take care of yourselves.